وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. ایک میں نے بھول گیا تھا آپ سے پوچھنا محترم وقار زکا صاحب، یہ جو ویڈیو ہماری آج چلی ہے کیا یہ مجھے اجازت ہوگی نا اپنے چینل پر اپلوڈ کرنے کی؟ ہاں لے لے، ڈاؤن لوڈ کریں، یوز کریں، کوئی اور یہ ویڈیو مونیٹائز بھی نہیں ہوگی، آپ اس ویڈیو کو لے کر استعمال کریں، کچھ بھی کریں. لیکن یہ رپورٹنگ فیس بک پہ اور اس وقت یوٹیوب پہ آپ لوگ کر رہے ہیں، یہ تو صاف ظاہر کر رہا ہے نا کہ آپ لوگوں کو پرابلم ہے اس ویڈیو سے. اس ویڈیو میں کون سی ایسی بات ہوئی جس سے پرابلم ہے، جب اتنا کھلا موقع کوئی پاکستانی میڈیا پہ نہیں. میں کہہ رہا ہوں جی آپ کی یہ ویڈیو میں اپنے چینل پہ اپلوڈ کروں گا. ہاں تو میں یہ کہہ رہا ہوں میں ایک منٹ رکے گا، میں شامل کر لوں ایک اور ساتھی کو تاکہ بات ہو سکے. جی ایک منٹ رکے گا پلیز. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی، اپنا تعارف کرائیے گا. جی خاکسار کا نام ڈاکٹر محمد یحییٰ ہے سر. کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ میں لندن سے میرا تعلق ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ بہت. جی جی میں چاہوں گا کہ ہمارے ساتھ صدیق صاحب موجود ہیں اور ہم ایک یہ چاہتے ہیں کہ دیکھیں کہیں بھی اگر آپ دونوں کو یہ لگے کہ وقار زکا نے اس شو کو اس لیے ترتیب دیا ہے کہ سبسکرائبر گین کرے، فیم گین کرے، یا کوئی ایسی چیز ہو، یا کوئی لڑائی یہ پھپے کٹنی ٹائپ کا ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے بی جوالو ٹائپ کا، تو آپ اسے بتائیے گا لوگ ٹرانسمیشن روک دیں گے. ٹھیک ہے، پہلی چیز یہ. ٹھیک ہے، آپ کا یقینی طور پہ جماعت احمدیہ سے تعلق ہوگا؟ الحمدللہ. ٹھیک ہے، اچھا میں چاہوں گا کہ ایک کر کے ڈائلگ کریں گے اور ایک علمی ڈسکشن کا کرتے ہیں تاکہ کوئی وہ نہ لگے، جہاں آپ کو لگے کوئی پرابلم ہے اس لیے میں بیچ میں سے ہٹ جاؤں گا تاکہ وہ ہوسٹ کا وہ جو کام ہے نا وہ نہ لگے، ایسا لگے کہ آپ بات چیت کر رہے ہیں. اور ٹھیک ہے، اس سے پہلے کہ زکا صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں، اس سے پہلے کہ آج کی بات شروع کریں، کل کے پروگرام میں آپ نے بعض ایسی باتیں کی ہیں جو کہ مناسب لگتا ہے کہ میں اس کے اوپر تھوڑا سا ٹچ کر دوں اگر آپ اجازت دیں تو. آف شور کمپنیوں کے حساب سے میں آپ سے ریکویسٹ یہ کرتا ہوں کہ اس کے بعد یہی ہے، کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہے، کوئی ٹائم نہیں ہے کہ آپ نے 30 منٹ بات کرنی ہے. ہمارے ساتھ صدیق صاحب ہے، آپ بات کریں، اس کے بعد آپ کا جو بھی ریزرویشن ہے آپ بول سکتے ہیں. اور میں بھی پوچھنا چاہوں گا وہ جو جیسے مجھے کل ایک صاحب نے بتایا حق مہر جو رکھا ہوا ایک وہ جو بہشتی مقبرے کے بارے میں، میرے سوالات وہ ہیں، میرے سوالات جو ہیں فائنینس سے ریلیٹڈ زیادہ ہے، اور کیونکہ اس کے ایکسپرٹ جو ہیں وہ صدیق صاحب ہیں تو یہ بات کر لیتے ہیں. آپ نے بات کرنی ہے یا صدیق صاحب نے بات کرنی ہے؟ صدیق صاحب موجود ہے نا، وہ آپ سے دیکھیے بات یہ ہے کہ میں نے کچھ سوالات رکھے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان سوالات کے جوابات دیے جائیں. پہلا سوال جو میں نے رکھا ہے وہ یہ ہے کہ قادیانی پوری امت مسلمہ کو جو مرزا قادیانی کو نبی نہیں مانتے اسے کافر کیوں کہتے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے، یہ آپ کا سوال ہے؟ جی. اچھا محترم اس کے دو جواب ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جماعت احمدیہ مسلمہ نے کبھی بھی جو حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کو نہیں مانتے ان کو غیر مسلم نہیں کہا. جہاں تک کفر کی بات ہے تو آپ عالم لگتے ہیں مجھے، آپ کو ضرور اس ٹرم کا پتہ ہوگا کفر دونوں کفر، کہ ایک انسان مسلمان ہوتے ہوئے بھی وہ کوئی ایسی بات اسے ہو جاتی ہے کہ وہ مسلمان بھی ہے لیکن اس کے ساتھ ہی ایک لحاظ سے اس کے اوپر کفر کا اطلاق بھی ہوتا ہے. دوسرا اس کا جواب یہ ہے جناب کہ آپ کو ہمارے بارے میں تو آپ کو میرے بھائی آپ کو ہو گیا کہ ہم نے کہا کفر، وہ جو آپ کے جو دیوبندی بریلوی اہل حدیث شیعہ دن رات ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں، میرے بھائی اگر آپ مجھے برا نام نہیں مجھے بتائیں گے آپ کا مسئلہ کیا ہے، آپ کس فرقہ سے آپ کا تعلق ہے؟ میں تو مسلمان ہوں. نہیں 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 میرے بھائی مسلمان تو سب ہی ہیں. آپ کیا یا تو آپ یہ کہیں کہ آپ کے نزدیک دیوبندی مسلمان نہیں ہے، بریلوی مسلمان نہیں ہے، اہل حدیث مسلمان نہیں ہے، شیعہ مسلمان نہیں ہے، تو کھل کے بات کریں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا کس فرقہ سے تعلق ہے.
अच्छा देखिए, आपने कहा कि वो मुसलमान है लेकिन काफिर नहीं है, यही कह रहे हैं आप? मेरी मेरी बात का जवाब दे मेरे भाई, मैं आपको आपका फिरका पहले पूछ रहा हूँ। आपने मेरे मैंने जो क्वेश्चन किया अभी तक आपने उसका जवाब नहीं दिया। मैंने दे दिया हुआ है, मैंने दो इसके जवाब दिए हैं। पहली बात तो ये, मेरा सवाल दोबारा सुनिए आप। जी जी सुना, बताए। मेरा सवाल दोबारा सुनिए। जी जी बताए। मिर्ज़ा कादियानी को जो नबी ना माने, आपके नजदीक वो मुसलमान है या नहीं है, वो काफिर है या नहीं है? मैंने इसका जवाब आपको दिया है, हर वो शख्स जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहता है वो मुसलमान है, ठीक है। लेकिन चूंकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये फरमाया है कि जब वो आने वाला आएगा तो उसको तुम मानना, तो आप लोगों का जो अकीदा है कि जब आप मिर्ज़ा साहब को बेशक ना माने मेरे भाई, लेकिन जो भी आने वाला आएगा आपके नजदीक ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा जिस्म समेत जब आसमान से नीचे उतरेंगे, तो उनको मानने वाले, उनका इंकार करने वाले को मेरा जवाब खत्म नहीं हुआ मेरे भाई। मेरे भाई हौसला रखें, जवाब मैं आपको जवाब अभी दे रहा हूँ, हौसला रखें, तस्करा भी देख लेते हैं। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, आप असल में मेरे भाई बुनियादी बात का जवाब नहीं दे रहे ना मेरे भाई। आपको मेरे भाई ये आवाम डिसाइड करेगी कि मैं जवाब दे रहा हूँ कि नहीं। आपका जो जवाब है वो मुकम्मल हो गया तो मैं अब आगे बात करूं। देखें आप तो नुज़ूले मसीह नहीं हुआ जा रहे हैं ना मेरे भाई, मुकम्मल आपने नहीं हुआ। जवाब दे दिया मेरे भाई, आपने जवाब दे दिया नहीं, तो मेरा जवाब है मुकम्मल नहीं हुआ, मेरा जवाब मुकम्मल नहीं हुआ। मेरी बात सुन लेना अभी, मैं ये कह रहा हूँ मेरा मुकम्मल जवाब ये है कि आपका जो अकीदा है कि आने वाले ईसा अलैहिस्सलाम, क्योंकि हम हजरत मिर्ज़ा साहब को मसीले मसीह मानते हैं, आपका जो कीता है कि आने वाला जो होगा उसको ना मानने वाला उसका क्या वो काफिर होगा या मुसलमान? हम वही दूसरों को समझते हैं, तो जहां तक दूसरों को देखें आपने ये भाई एक दूसरा मौजू शुरू हो गया ना याहिया साहब, ये दूसरा मौजू शुरू हो गया ना। आपने कहा वो मुसलमान रहेगा, यही कह रहे हैं आप? जो मिर्ज़ा कादियानी को नबी ना माने वो मुसलमान रहेगा? वो एक लिहाज से मुसलमान है, और यही बात 74 की असेंबली में ही हमने बार बार कही थी। 74 की असेंबली में हमारे मैं एक बात कहना चाहूंगा, एक मिनट रुकिएगा, देखें एक एक करके बात करते एक एक करके देखें। उन्होंने एक सवाल पूछा, अब उसके बाद वो 73 के आइन में, इसके आइन में, और वहां की बात यहाँ की बात नहीं, ये ज्यादती हो रही है थोड़ी सी। उन्होंने जो सवाल किया है आप उसका जवाब दे दें और उसके बाद वो आगे बात करेंगे। अगर हमने ये बात करनी है जी फलाना ये बोलता है, अभी तो बात हमारे दरमियान हो रही है ना, तो काइंडली वन बाय वन करें ताकि अच्छा लगे, और उसमें तंजो मजा मत लेकर आए। मैं ये बड़ी रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं ये कहूंगा कि जी डॉक्टर साहब ये अगर आप ये करेंगे ना, अच्छा जी सही है, देखिए लहजे से बड़ा फर्क पड़ता है, प्रेजेंटेशन से एकदम बात कुछ की कुछ हो जाती है, तो वो टू द पॉइंट रखें। हम 1973 के आयन की बात नहीं कर रहे, अभी उन्होंने एक सवाल पूछा है उसको बात करते हैं। और मैं सदीक साहब आपसे भी कहूंगा कि ठीक है सदीक साहब आपको ले रहा हूँ, मैं ले रहा हूँ, लेकिन एक एक करके ना, एक एक सवाल और एक एक बात। जी मैं बिल्कुल टू द पॉइंट बात कर रहा हूँ। याहिया साहब ने अभी ये कहा है कि जो मिर्ज़ा कादियानी को नबी ना माने वो एक वजह से, एक जिहत से मुसलमान रहता है। ये तस्करा है सफा नंबर 519, ये मिर्ज़ा कादियानी की वही शूफ और मुकाशफात है, ये उसका मजमू है। इसमें सफा 519 पर लिखा है, खुदा ताला ने मेरे ऊपर जाहिर किया है कि हर एक शख्स जिसको मेरी दावत पहुंची है और उसने मुझे कबूल नहीं किया वो मुसलमान नहीं है और खुदा के नजदीक काबिल मुआखजा है। इसी तरह से जब आप इसी किताब के सफा नंबर 280 पर जाते हैं तो वहां भी ये लिखा हुआ है कि जो शख्स तेरी पैरवी नहीं करेगा और तेरी बैत में दाखिल नहीं होगा, तेरा मुखालिफ रहेगा, खुदा और रसूल की नाफरमानी करने वाला और जहन्नमी है। इसी तरह से जब आप मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद की किताबों का मुताला करते हैं तो उसमें वाज़े तौर पर यह बात लिखी हुई है, यानी गैर अहमदियों के बारे में जब उन्होंने अपने अकीदे की वजाहत की है तो वाज़े तौर पर उन्होंने ये बताया कि गैर अहमदियों के बारे में उनका अकीदा क्या है। आप उनकी किताब उठाकर देख लीजिए, उनकी किताब है आईना सदाकत, और उसमें लिखा हुआ है यानी अनवारुल उलूम जिल्द नंबर 6 सफा नंबर 110, कुल मुसलमान जो हजरत मसीह मऊद मुराद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की बयात में शामिल नहीं हुए, ख्वा उन्होंने हजरत मसीह मऊद यानी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी का नाम भी नहीं सुना, वो काफिर और दायरा इस्लाम से खारिज हैं, मैं तस्लीम करता हूं कि ये मेरे अकायद हैं। फिर इसी तरह अनवार खिलाफत अनवारुल उलूम जिल नंबर 3 सफा 148 पर लिखा है कि हमारा ये फर्ज है कि हम गैर अहमदियों को मुसलमान न समझें और उनके पीछे नमाज न पढ़ें,
क्योंकि हमारे नजदीक वो खुदा ताला के एक नबी के मुनकर हैं, ये दीन का मामला है, इसमें अपना कोई इख्तियार नहीं है। तो वाजे तौर पर अब ये याहिया साहब बताएं कि ये याहिया साहब सही कह रहे हैं या मिर्जा कादियानी ने सही लिखा है या बशीरुद्दीन महमूद ने सही लिखा है, या ये दोनों गलत कह रहे हैं और आप सही कह रहे हैं। जी अब मैं बोलूं, अब आपने मिडल में नहीं बोलना, ठीक है जी, आपने टू द पॉइंट बात करनी है कि वो मुसलमान है या नहीं है, काफिर है या नहीं है। मैंने नहीं बोला, ये फैसला अवाम करेगी, आपका कोई हक नहीं मुझे कहें जी आपने इस तरह करना इस तरह करना, मैंने आपकी बात का जवाब देना है, ठीक है। हौसला रखें, हौसला रखें। आपको मेरा, अगर आपने मेरे जो सवाल, मेरा जवाब था, अगर आपने उसको गौर से सुना हो तो मैंने कहा था कि हजरत मिर्जा साहेब को ना मानने वाला आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक वो एक लिहाज से वो मुसलमान रहता है, एक लिहाज से वो मुसलमान नहीं रहता। आपने इंतहाई बदयानती करते हुए मौलवी साहब वो हवाले यहाँ पे दिखाए हैं और उनमें से भी डंडियां मारी हैं। मैं आप तो लफ्ज़ गलत इस्तेमाल कर रहे हैं भाई, मैंने आपको बदयानत तो नहीं कहा, आप मुझे बदयानत क्यों कह रहे हैं? ये तस्करा आपकी किताब नहीं है मेरे भाई, ये तस्करा आपकी किताब नहीं है मेरे भाई, ये तस्करा आपकी किताब नहीं है भाई। बकार भाई ऐसे तो बात नहीं हो सकती, बकार भाई देखें ऐसे बात नहीं हो सकती। या तो ये बताएं, या तो ये कहें कि मैंने किताब का हवाला गलत दिया है। डॉक्टर साहब देखिए बात सुने, डॉक्टर साहब बात सुने, कल भी जो आपके यहाँ आ रहे थे ना, एक तो एक बात ये कर लेते हैं कि हम जुगतबाजी नहीं करने आए, ठीक है। दूसरी बात ये कि हम तंज करने नहीं आए, ठीक है। अगर ये तंज करना है ना तो फिर हर कोई कर सकता है बात, फिर तो वो सालों से इसी तरह ही डिस्कशन हो रही है। ओ भाई तुमने जो मुझे बोला है ना, तुमने ये बोला है, ये जरा तरीके का गलत है प्रेजेंटेशन का। वकार साहब देखिए मेरी बात सुने, आप प्रोग्राम के होस्ट हैं, इंसाफ से काम लें, इंसाफ से काम लें, मेरी बात सुने। उन्होंने जो हवाला जात पेश किए हैं, हौसला करे, देखे ये जो है ना, हौसला करे, ये दूसरा, फिर आपने ये बोलना बददियानत। देखिए इसके जवाब में उन्होंने तो आपसे कोई बदतमीजी नहीं की, उन्होंने कहा ये बुक है, पेज नंबर ये, अगर वो जब करेंगे तो एज अ मॉडरेटर ये मेरी जिम्मेदारी है कि उनको मेरा, तो मेरा जवाब सुन ले, अगर बदयांती साबित ना हो तो मैं मुजरिम हूं। तो भाई डिस्कशन में ये तो नहीं होता, अगर डिबेट हो रही है ये तो नहीं होता। आप लोगों को ये सिखाया गया कि जी डिबेट में आए और आके आते साथ बोले तुम बदयानत हो, उसने आपको काफिर नहीं बोला, उसने बदतमीजी नहीं की, उसने कहा कि भाई ये बुक है, ये सफा नंबर है, आप जवाब दे दे। अब आप जब ये शुरू हो गए, हौसला करो भाई, हौसला करो, तो ऐसा लगता है कि लाहौर का कोई जुगतबाज है वो लगा हुआ है। ये ज्यादती वाली बात है, वो टीवी होस्ट भी कर सकता है इस तरह। तो मैं चाहता हूं कि आप जो भी बात करें इल्मी डिस्कशन आराम से, उसमें तंज मारने की जरूरत नहीं है कि जी हौसला करे। कल भी वो इसी तरह कर रहे थे तो मैंने कहा भाई ये तो मैं भी कर सकता हूं कि जी हौसला करे। ये अल्फाज का चुनाव जो है ना, पूरी जमात को आपके गलत करार दे देगा। आप अपनी इल्मी डिस्कशन पे बोले नहीं जी ये गलत बोल रहे हैं आप, ये है। अब किसी को बोला तू झूठा है, तू ये है, देखिए ये वाली बात जो है ना, ये ज्यादती वाली बात, जहां वो गलत होंगे मैं उनको भी इसी तरह टोकूंगा। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि अगर इनकी जगह वो दूसरे मौलाना साहब, जिन्होंने हल्का सा बीच में बोला ना कि जी मार देना चाहिए, मैंने कहा अच्छा भाई इनको अभी नहीं करते बात, ये ज्यादती करिए, हेट स्पीच हो जाएगी। तो आराम से एक नयापन लेकर आते हैं, प्यार से बात करते हैं, चाय पे बात करते हैं, जबरदस्त। अच्छा जी मोहतरम, मेरा जवाब सुन ले। बात ये है मोहतरम मौलाना साहेब कि आपको या तो मेरा जवाब ही समझ नहीं आया, ठीक है। वो मैंने आपको ये बात की थी कि हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने के वो ना मानने वाला जो है वो एक लिहाज से मुसलमान है और एक लिहाज से मुसलमान नहीं है, ठीक है। आपने जो हवाला जात पेश किए, आपने उसमें से वो बातें पेश की उन हवाला जात में जहाँ पे ये बयान किया जा रहा है कि वो एक लिहाज से मुसलमान नहीं है। मौलाना साहेब आपने वो हवाला जात क्यों छुपाए हैं? हमारी जमात के ही वो हवाला जात हैं जिसमें ये वाज़े तौर पर माना गया है कि हर कलमा गो मुसलमान है। और ये बात कि कोई बंदा एक लिहाज से मुसलमान हो और एक लिहाज से ना हो, ये आपके भी अपने मुसलमान से है, आपके बड़े ये मानते रहे हैं, एक बात। दूसरी बात ये है, मैंने जो आपको कहा ना कि आपने हवाला जात में डंडी मारी है, अभी आपने आईना सदाकत का मसला, मैं एक मिसाल दूंगा, और वो कहते हैं ना वो देग को, चावल को एक को चक लें तो देग का अंदाजा हो जाता है। आईना सदाकत का सफा नंबर 610 का आपने हवाला पेश किया ना मौलाना साहेब, सफा नंबर 612 निकालें, 610 की तशरी, 612 के ऊपर हजरत मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहेब ने वाजे तौर पर की हुई है। आपने वहां पर लिखा है कि मैं जब कहता हूं कि अगर किसी ने हजरत मिर्जा साहब का नाम भी ना सुना हो
तो फिर भी वो काफर है। मेरा ये मतलब है कि बिल्कुल उसी तरह जिस तरह वो गैर मुस्लिम यानी इस्किमो की वहां पे मिसाल दी है, वो इस्किमोस वो जो शुमाल में रहते हैं, जो कुतुब शुमाली पे रहते हैं, उन्होंने अगरचे इस्लाम का नाम नहीं सुना लेकिन हम फिर भी उनको मुसलमान नहीं मानते। तो हजरत मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब ने जो बात 610 सफा पे की उसका एक्सप्लेन किया, उसके एक दो सफे बाद आपका एक बात को जहां पे उन्होंने ब्रीफ बात की है उसका बयान करना और उससे अगली बात को छुपा लेना, मेरे भाई अगर मैं अगर इसको बददियानती ना कहूं तो क्या कहूं? क्या ये इस्लाम में इजाजत है? कुरान पाक तो हमें ये फरमाता है और उलमाए यहूद का ये तर्ज अमल बताता है कि वो कुछ छुपाते हैं और बाकी जो है वो कुछ दिखाते हैं बाकी छुपाते हैं। मैं आप मुझे उलमाए यहूद में से कह रहे हैं मेरे भाई, मैं आपसे नहीं, नहीं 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 मैं कुरान पाक की बात कर रहा हूं। कुरान पाक में आपकी बात का जवाब है। जी जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब देखिए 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 थोड़ी सी ना मैं अब आपको बताऊं जुगतबाजी में ना फिर हमसे तो ऊपर है ही नहीं, हम तो टीवी होस्ट, हमारा काम ही ये आग लगाना इधर की बात उधर करना रेटिंग के लिए। अच्छा, ये रेटिंग के लिए सुने मेरी बात डॉक्टर भाई, मेरी बात सुन ले, आप बताएं मैंने कौन सी जुगतबाजी की है मेरे भाई। लेट मी कंप्लीट, ये शो मैं बोल पे भी कर सकता हूँ कहीं और भी कर सकता हूँ रमजान पे जिसके पैसे भी मिलेंगे, और प्लस ये मैं आपको ये क्लियर कर दूं पहले कि यूट्यूब के ऊपर इस किस्म का शो जो है ना मोनेटाइज नहीं होता, यानी अगर एड होता है बाद में वो हटा देते हैं कि जी ये तो एक इस्लामिक डिस्कशन थी या इसके ऊपर कोई डिस्प्यूट था। ठीक है, तो मेरी अर्ज ये है इसका खालिसतन मकसद जो है, और मैं मशहूर ऑलरेडी हूं, आजकल मैं फ्लॉप नहीं हूं कि जी मैं मशहूर होने के लिए एमडीओ को यूज कर रहा हूं। ठीक है, तो ये खालिसतन इसका मकसद है कि हम एक नई जनरेशन के लिए हेल्दी डिस्कशन की तरफ आए, मारना पीटना काटने पीटने से निकले। तो तंज को ना आप देखें, ये पूरे कमेंट सेक्शन आप देख लें यूट्यूब का, उसके नीचे मैं नहीं काफी सारे लोग ये लिख रहे हैं कि डॉक्टर साहब जरा तंजिया लहजे में बात कर रहे हैं, वो गलत है, वो गलत है। आप चाहे अपनी दलील दें लेकिन वो दूसरे को कहना मौलाना साहब ये करें, अब मैं आपको बोलूं जी अंकल अंकल चाचा इमली तो अजीब सा लगेगा ना, अजीब सी गंदी बात लगेगी ना, ज्यादती लगेगी। तो इल्मी डिस्कशन करते हैं, मैं बार बार आपसे अर्ज कर रहा हूं, और आप मुझे छोड़िए, आप आवाम की बात करें कमेंट सेक्शन में देख ले किस तरह आपके बारे में लोग लिख रहे हैं, कोई गाली नहीं कह रहे हैं। कुछ बोल लूं, मैं कुछ बोल लूं बकार साहब, बात ये है मैंने कौन सी ऐसी बात की है जो आप बार बार आप कह रहे हैं कि गोया मैं कोई बहुत गलत बात कर रहा हूं? अगर एक हवाला आधा पेश किया गया और आधा छुपा लिया गया तो ये मेरा बाहसियत मुसलमान, ये मेरा इखलाकी फर्ज है कि अवाम को ये बताएं कि आप बताया जाए कि आधी बात बताई गई है आधी छुपाई गई है। अगर मैंने किताब से आधा हवाला वो बता रहे तो आप बोले हजरत ये हवाला नहीं यूं है, लेकिन साथ अगर आप ये बोलेंगे ना मौलाना साहब ये तो ऐसा लग रहा है जी वो उमर शरीफ का इस्लामी का एग्जैजरेट नहीं करें मेरे भाई, आप एग्जैजरेट कर रहे हैं, मैंने आराम से उनको मौलाना साहब भी कहा है। देखें ये आपकी ज्यादती है, आपको कमेंट मैं कमेंट सेक्शन में जितने कमेंट आए वो आप देख लीजिएगा, मैं फिर कह रहा हूँ क्योंकि डिस्कशन नीचे लिख रहे हैं अहमदिया जिंदाबाद, मैं देख रहा हूँ साथ साथ डिस्कशन कहीं से कहीं निकल जाएगी, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बात करें आप बोले हाँ जी गलत दिखाई देखो ये ले खत्म कोई बात आप बात करें। वकार भाई अब मैं कुछ गुजारिश कर दूं, देखिए मैंने जितने हवालाजात पेश किए हैं वो अपनी जगह कायम हैं, याहिया साहब ने जो हवालाजात पेश किए हैं उसमें कहीं भी ऐसा नहीं लिखा हुआ कि जो मिर्जा कादियानी को नबी ना माने वो मुसलमान है और वो काफिर नहीं है, और जो हमने इससे पहले बात की थी वो दुरुस्त नहीं है, हम अपनी बात से रुजू करते हैं। मैं यहाँ पर कलिमतुल फसल रिव्यू ऑफ रिलीजन्स मार्च अप्रैल 1915 सफा 125 ये मिर्जा बशीर अहमद का मैं एक हवाला दे रहा हूं, यानी लिखा हुआ है कि मिर्जा की इस राय को कि यानी बास किताबों में मिर्जा कादियानी ने अपनी बास किताबों में मुसलमान भी लिखा है, तो लिखा हुआ है कि मिर्जा की इस राय को अल्लाह ने अपने इल्हाम से बदल दिया था, क्योंकि मिर्जा कादियानी ने जो खत लिखा है डॉक्टर अब्दुल हकीम पटियालवी को तो उसमें लिखा है कि हजरत मसीह मऊद यानी मिर्जा कादियानी की इस तहरीर से बहुत सी बातें हल हो जाती हैं। अव्वल ये कि हजरत साहब को यानी मिर्जा कादियानी को अल्लाह ताला ने इल्हाम के जरिए इत्तला दी कि तेरा इनकार करने वाला मुसलमान नहीं, और न सिर्फ इत्तला दी बल्कि हुक्म दिया कि तू अपने मुनकरों को मुसलमान न समझ। दूसरे ये कि हजरत साहब ने अब्दुल हकीम खान को जमात से इस वास्ते खारिज किया कि वो गैर अहमदियों को मुसलमान कहता था। तीसरे ये कि मसीह मऊद यानी मिर्जा कादियानी के मुनकरों को मुसलमान कहने का अकीदा खबीस अकीदा है। और फिर उसके बाद जो बात जहां तय हो जाती है यानी कलिमतुल फसल के सफा 127 पर ये बात यानी तय कर दी है मिर्जा बशीर अहमद साहब ने
कि बस ये एक यकीनी बात है कि हजरत साहब यानी मिर्जा कादियानी ने जहां कहीं भी गैर अहमदियों को मुसलमान कहकर पुकारा है वहां सिर्फ ये मतलब है कि वो इस्लाम का दावा करते हैं, वरना आप हस्बे हुक्म इलाही अपने मुनकरों को मुसलमान नहीं समझते थे। फिर आप देखिए कि कहीं उन्हें जुर्रियतुल बगाया लिख दिया जाता है। इससे पहले जो हवाला पेश किया गया, यानी आप अंदाजा कीजिए कि जो मिर्जा कादियानी पर यानी ईमान ना लाए तो उनके बारे में ये कहना कि वो जुर्रियतुल बगाया में से हैं, और जुर्रियतुल बगाया का मतलब क्या? जी मेरे ख्याल से उनकी लाइन में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो सिद्दीकी साहब अपनी लाइन आप ठीक कर लें। मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूं वकार जिया खान साहब। जी बात ये है कि देखें ये आपकी तरफ से एक तरह से जाती है, अगर आपने कोई बाकायदा कोई इल्मी डिस्कशन करनी है आप मौजू तय करें, ठीक है। अब एक तरफ से आप एक साहिब को ले आए जिनको आपने मौजू या आपने बताया या वो लेके आए जो भी मौजू इन्होंने तैयारी करनी थी, वो हवाला जात की पूरी किताबें लेके आए, ठीक है। एक तरफ से आप एक अहमदी मुसलमान को एज ए कॉलर ले रहे हैं जिसको यही नहीं पता कि आप किस मौजू पर गुफ्तगू करना चाहते हैं। मेरी बात सुनिएगा, आप मेरी बात सुनिएगा। जी जी, अभी आपने क्या कहा कि आपको पता ही नहीं, आपको ये लिंक कहां से मिला कि आपको यहाँ है? मेरे भाई आप क्या, ये जो लिंक मिला है उसमें ये कहा गया था कि आज आपने हजरत मिर्जा, मेरी बात सुन लें ना, जवाब जवाब सुन लें। मेरा सवाल ही जी जी ना, पहले लिंक कहां से? जी लिंक मुझे मुझे किसी दोस्त ने भेजा है। मैं आपके वैसे एक बात सुने, ये आप लोग ना गलत कर रहे हैं। मैंने यहाँ पर कहा कि जी जिसको भी लिंक, जो बंदा यहाँ पर पूरी ट्रांसमिशन देख रहा होता है उसको लिंक मिलता है कि भाई अगर तुम्हें मालूमात है तो आना मेरे भाई। कल भी इसी तरह हुआ, एक बंदा आ गया जी मुझे मेरे फलाने दोस्त ने भेजा है। क्या अहमदियों में जो बाकी लोग उनको मालूमात नहीं है? तो आप लिंक आगे आप मौजू रखें, मैं आपको दावत दे रहा हूँ, आपको मौजू ही नहीं पता तो आप यहाँ क्या करने आए सर? आप जिसने उसे पूछते मेरे भाई आज की स्ट्रीम को आपने एडवर्टाइज क्या किया गया था? आपने एडवर्टाइज किया कि आपने हजरत मिर्जा मसरूर अहमद साहब को चैलेंज दिया है और वो आज ही आ रहे हैं, तो आपने मौजू तो आपने फिर गलत मलत किया मेरे भाई। मैंने आपको दिखाया कि जी उनके सेक्रेटरी को, अच्छा आपने देखा सब कुछ है लेकिन अब बीच में आके कह रहे मुझे पता ही नहीं था, मैं ऐसे ही आ गया। भाईजान पहले उनको फोन किया उनके सेक्रेटरी को, उन्होंने कहा ईमेल कर दें आप हमें, ईमेल कर दें। मैंने कहा आपके यहाँ लिखे खत लिख कर भेजे, तो खत ईमेल लिखे हम रात को कुछ ना कुछ देख लेते हैं। और यही मैंने वीडियो में अपनी बोला भी है कि ये मैंने, उन्होंने ईमेल कहा है, मैंने ईमेल किया और उन्होंने कहा इम्कान है तो मैं देख लेता हूँ। कोई कंफर्मेशन उन्होंने भी नहीं दी ना, मैंने कहा जी कंफर्मेशन के तौर पे वो आ रहे हैं। उसके बाद मैंने कहा जी मैं लाइव जाऊंगा 11 के बाद 11:30 बजे, अब वो सेक्रेटरी उनके फोन नहीं उठा रहे जो शाम को उठाया था जब पहली दफा कॉल की थी। मसरूफ होंगे, वैसे मुझे बताया गया था 24 घंटे वो अवेलेबल होते हैं। अच्छा अब वो नहीं उठा रहे, कोई मसला नहीं है जी, मसरूफ हो गए होंगे। यहां पर आने से पहले एक बात हुई, और ये जो अभी साहब आए ये भी अभी आए हैं, अगर प्री प्लान्ड करके आना हो तो मैं भी अपने पास किताबें रख सकता हूं। मैं तो अपनी हाइप बनाऊंगा कि वकार जगह को नॉलेज है, मैं तीसरे बंदे को क्यों मशहूर होने दूंगा भाई? मुझे पता ही नहीं है और मैं किताबें नहीं है भाई, ये तो फिर आपका कसूर है कि आपको पता ही नहीं बात क्या होनी है। नहीं मैं बोलू वकार साहब, देखें सिर्फ एक मौजू नहीं होता जिसके ऊपर डिस्कशन होती है, जो वजह इख्तलाफ है, ठीक है। अब किसी बंदे का एक मौलवी साहब ने जिन्होंने मौजू शुरू किया वो जाहिर है वो उसकी साथ उसके हवाला जात साथ लेके आए हैं, ठीक है। अब मेरे पास हवाला जात यहाँ बेशुमार पड़े हैं, मैं इनमें से किसी एक मौजू को उठा लूं और मैं कहूं इसके ऊपर मौलवी साहब आए मेरे साथ गुफ्तगू कर लें। ये देखिए मैं आपको मिसाल देता हूँ, ये मेरी बात सुने, ये एक आला हजरत का रसाला है अल कवारे अल कहार अल मुजस्मत अल फुजार, ठीक है। इसमें आला हजरत ने जो बाकी फिरके जो कि अल्लाह ताला की जिस्मियत के कायल हैं उनको यहूदी का है, उनको काफर का है, उनको बहुत कुछ सुनाया है। मैं भी इन मौलवी साहब को कहूं कि जनाब इसके ऊपर मेरे साथ मुनाजरा कर लें अभी बैठे बैठे, और मौलवी साहब तो तैयार ही नहीं होंगे, मौलवी साहब को तो पता ही नहीं होगा मैंने किस मौजू पर बात करनी है। मेरी आपसे इसलिए दरख्वास्त है मेरे भाई मेरे मोहतरम, बड़ी मेहरबानी आपकी कि आप मौजू तय करें,
मौलवी साहब को लेके आए, ठीक है, आप अभी अभी मौजूद तय कर लें इसी मौजूद के ऊपर। जी जी ऐसा कॉमन चले हवाला जहाज से निकल के मैं कॉमन सी बात आपसे पूछ रहा हूँ। जी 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 एक ठीक है जी। सवाल मेरा यह है, अब इसके अंदर आपके पास जो भी कवानीन मौजूद है उसके लिहाज से पूछ रहा हूँ। ये आपके अहमदी हजरात जो कन्वर्ट हुए हैं उन्होंने ही बताया हुआ है, जिनके इंटरव्यूज कर लिए, ठीक है। सवाल मेरा ये सर कि क्या आपकी अपनी कम्युनिटी आपका अपना हुआ है? जैसे अगर फर्ज करें एक एग्जाम्पल मैं इसलिए क्लियर कर रहा हूँ ताकि आपको ये ना लगे कोई तंजिया बात हो रही है। अगर मैं शराब पीता हूं आप उसे बोलते वकार देगा तुम शराब पीते हो, और मैं बोलू आपने मुझसे पूछा क्यों, ये गलत है, ठीक है। अब मैं इसलिए आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं, क्या आपकी जमात में मिर्जा मसूर साहब ने हक महर फिक्स किया हुआ है कि जी $10,000 होंगे $10,000 होंगे तो ही शादी होगी वरना नहीं होगी, क्योंकि तलाक हो रही है जो भी है ये? अच्छा, बहुत अच्छा सवाल है जनाब। बात यह है कि अगर किसी ने आपको कहा है कि हजरत मिर्जा मसूर साहब ने हक महर को फिक्स कर दिया है 10,000 के ऊपर, तो आपकी जो इंफॉर्मेशन है ना सिर्फ ये कि गलत है बल्कि 6-7 साल पुरानी है, ठीक है। एक वक्त में चूंकि आप तो पहले एमडी रहे हैं मुझे पता है आप जी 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 मैं कह रहा हूं जी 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 आप आपकी फैमिली गालबन एमडी रही है, ठीक है। मेरी फैमिली एमडी रही है। अच्छा ठीक जी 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 हाँ जी हाँ जी मैंने कुछ ना, अच्छा चले कोई बात नहीं आप आपसे पहले जो साहब उन्होंने कहा बकार जका फंडेड है और आपको फंडिंग करके पीछे लगाया गया है, अब आप आए आपने फैमिली, ये दो टॉपिक जो है ना ये हमेशा रखते हैं, कभी भी ये बात नहीं होती कि टॉपिक पे बात हो रही है, बोलते आपको फंडिंग आपके टॉपिक पे बात कर रहा हूँ, अब टॉपिक पे बात कर रहा हूँ सुने। हमारी जमात अल्लाह के फजल से बहुत ही ऑर्गेनाइज जमात है, ठीक है। हमारी जमात में जो यूके के मसलन जो कपल हैं, ठीक है, हमारी जमात पे ये होता है कि जो हाकमार है उसकी ये शरह मुकर्रर की गई कि मिनिमम 6 महीने की तनख्वाह और मैक्सिमम 12 महीने की तनख्वाह। यूके में जो एवरेज जो तनख्वाह है वो 1,000 pounds के करीब है, ठीक है, 1,000-1,500 के करीब। इसलिए पहले 10,000 मुकर्रर किया गया हक महर, लेकिन फिर हमारी हर साल शूरा होती है अल्लाह के फजल से, उसमें ये जो है वो एक तजवीज़ आई कि 10,000 बहुत ज़्यादा है तो अब इसको 6,000 कर दिया गया है। लेकिन इसके बावजूद अगर किसी शख्स के पास इतनी रकम ना हो तो उसके पास ये ऑप्शन मौजूद है कि वो अपने हालात जमात को बताकर वो इजाजत ले सकता है। हक महर की वजह से आज तक किसी एमडी का निकाह नहीं रुका मेरे भाई, ठीक है। अब आप रुके, अगर मैं आपको लंदन के ही किसी ऐसे इंसान से मुलाकात करा दूं जिसका निकाह इस वजह से रुका है तो फिर आप उसे डिनाई कर देंगे या आप कहेंगे नहीं सही जी, बात है उसकी। देखें मेरी बात सुने, जब आप किसी एक खास मैंने शरीयत जो है आप आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फॉलो कर रहे हैं तो उसमें हक महर फिक्स करने की किसी तरह भी कहीं भी कोई ऐसी बात हुई है? मेरी बात सुने, क्यों नहीं हुई जी हक महर, क्यों नहीं फिक्स हुआ? देखें हक देखें मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, हक महर को फिक्स करने में पहली बात तो यह कोई इतना बड़ा कोई इशू नहीं है कि आप इसको इस तरह से डिस्कस करें। दूसरी वजह यह है, अच्छा मैं आपको क्लियर कर देता हूँ थोड़ा सा, एक और साहब भी ज्वाइन करेंगे, यानी आपने ये कहा कि एक तो हक महर फिक्स करना जो है ये कोई शरीयत के अगेंस्ट नहीं जा रही, ठीक है, एक ये बोला आपने, बिल्कुल नहीं। दूसरी बात आप ये भी मानते हैं कि कब्रिस्तान बहिश्ती कब्र का जो चक्कर है वो भी सही है? बिल्कुल ठीक है, मैं आपको उसकी वजह बता देता हूँ, अच्छा किया आपने, कर दिया। देखिए आपका ताल्लुक, आप बाय बॉर्न अहमदी हैं या कन्वर्टेड है? जी मेरे भाई, मैं जब 15 साल का था, मैं अगरचे अहमदी फैमिली में पैदा हुआ हूं लेकिन मैंने 15 साल की उम्र में महज अल्लाह ताला के फजल से उस साल ज़ियाउल्लक़ा ने आर्डिनेंस जारी किया था तो मेरा दिमाग थोड़ा सा घूम गया था कि ये हमारे साथ क्या हो गया है। मैं आपको ऑनेस्ट बता रहा हूँ, मैंने घर वालों को बताए बगैर अल्लाह के फजल से सारी तहकीक खुद की, मुझे कोई तकरीबन 1.5 साल लगा है, इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि मैं महज अल्लाह ताला के फजल से मैं खुद अहमदी हूं, इसलिए नहीं हूं कि मेरे वालदैन मेरे अहमदी थे। फिर मैंने जब 35 साल का हुआ हूं फिर मैंने दोबारा तहकीक की है महज अल्लाह ताला के फजल से
और मैंने जमाते अहमदिया को 100% सच्चा पाया है, मैंने खुदा को जवाब देना है। ठीक है ठीक है ठीक है, है। ये जो आपसे पहले जो कल एक साहब आए थे जो इसी तरह बात करते, उनका ये कहना था जो कहने लगे कि वकार जका आपको फंडिंग मिली है, ये ऑन रिकॉर्ड है, फंडिंग मिली है कि जी आप कादियानियों को इस तरह बुलाकर जलील करें, ये अल्फाज है। आज आप आए, आपने कहा जी मैंने थोड़ी रिसर्च की, आपकी फैमिली तो कादियानी है और क्योंकि अब आप नहीं है तो इसलिए आप उनके अगेंस्ट बात कर रहे हैं। तो ये जो जातियात वाला जो एक बात करने वाली होती है, चलो फंडिंग मिली भी है, चलो जी कादियानी भी है, चलो जी सब कुछ है, चलो भाई मैं क्रिश्चियन था यहूदी था, तो ये टॉपिक बीच में लाने का लॉजिक क्या होता है मेरे भाई? मैंने अब वो बात छोड़ दी है, आपने डिनाई कर दिया ना, आपने डिनाई किया, मैंने छोड़ दिया, अब आगे चले, अब आगे आगे पहले सुने ना, सुने सुने, किसी की फैमिली को आप बोलते थे जी आप तो पहले कादियानी थे, फिर ये जो शरारत होती है ना, दैट इज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, अल्लाह ना करे किसी का ऐसा हो, लेकिन इस किस्म की शरारत रबुआ से लेकर हर जगह होती है, जिसके ऊपर रिएक्शन में फिर वो मारम पीटना गलम गलोच ये शुरू होती है। कहीं भी ये डिस्कशन का हिस्सा नहीं था। जो कल एक साहब थे उसने भी ये बोला, सुने कल जो साहब थे, वकार तक आपको फंडिंग मिली है, पैसा मिला भाई ये करने के लिए। अच्छा फिर मैंने कहा भाई कुछ सबूत बात, या उसने आगे चले, अभी आपने भी एक शरारत की, यार मैंने रिसर्च की भी आपकी फैमिली जो है ना, अब ये शरारत हल्की फुल्की नहीं है, मेरी जगह कोई और होता तो लड़ पड़ता गाली दे पड़ता, लेकिन मुझे पता है कि ये यूजुअल शरारत जो है ये टॉपिक ऑफ डिस्कशन नहीं था कि मेरा जो है मैं क्रिश्चियन हूं हिंदू हूं, टॉपिक ऑफ डिस्कशन तो ये था ना कि आप बात करें, करते करते शरारत जो करते ना इस वजह से फिर कत्लो गारत होती है। आप दोबारा कर रहा हूं कि ये शरारत ना किया करें, डिस्कशन किया करें। जो लड़का शरारत अल्फिया बयान दे दें कि आप नहीं रहे एमडी, आप अल्फिया बयान दे दें, अल्फिया बयान दे दे, बात खत्म जी। मैं हेलो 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 जी आए आए दोबारा। आप ये मत बोलिएगा कि वकार जका ने आपको काट दिया है, क्योंकि ये वाली जो चक्कर है ना, ये बड़ी ज्यादती वाली बात है कि बात होते। अकबर चौधरी साहब आवाज कट रही है आपकी, आवाज नहीं आ रही, ही कट एम ऑफ नहीं, उनको खुद आना पड़ेगा, कोई कट ऑफ कुछ भी नहीं है, कोई कट ऑफ कुछ भी नहीं है। हेलो हेलो आवाज आ रही है आपको? वो कह रहे थे कि आप हल्फिया बयान दें। हाँ एक मिनट, वो क्या कह रहे थे? वो जो आखिरी बात करके गए हैं ना, वो ये कह के गए हैं कि आप हल्फिया बयान दें। मैं बयान दें कि आप कादियानी नहीं है और आप एमडी नहीं है और आप एमडी, आपकी फैमिली एमडी नहीं थी। ये चेक करें आप, ये कॉन्सेप्ट चेक करें कि कल वाला बंदा कह रहा था वकार जका को फंडिंग मिली भी है, पैसे मिले चौधरी को लाकर उसने पानामा लीक का उठाया, आज उन्होंने बोला वो बात तो नहीं चलेगी, चलो कि नहीं बात करते हैं। तो मैं भाई पहली बात तो ये मैं अभी साबित कर देता हूं कि मैं, मेरी फैमिली या दूर दराज कहीं भी, हम लोगों का ताल्लुक कोई चक्कर नहीं रहा। और अगर आप कहते हैं आपके लिए ये देखें जी, मैं कहता हूं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी जो है वो सबसे बड़ा काफिर है मेरी नजर में, ये मैंने अभी कह दिया। अब इसके बाद कोई दूसरा टॉपिक आ नहीं सकता। मैं कहता हूं जी, अब मुझे करना नहीं था, मुझे बोलना नहीं था, लेकिन मैं फिर भी बोल रहा हूं कि देखें मैं मॉडरेटर की तरह चल रहा था, लेकिन वो होता है ना एक शरारत बीच में, अच्छा टॉपिक नहीं है, एकदम एक शरारत करनी ताकि बात हो जाए। वो नहीं, मैंने आपको कहा था कि वो पर्सनल होंगे, वो पर्सनल होना वो एक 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 आदत बन चुकी हुई है कि पर्सनल होना जो है ना वो देखना कि अगला क्यों कर रहा है, क्योंकि उनको इतना ज्यादा यकीन है, असल में बात यह है कि इतना उनको यकीन है कि ये चीज हम मुकम्मल तौर पर सही है, तो वो हमेशा अगले की। चाहूंगा डॉक्टर साहब दोबारा आ जाए, एक दफा दोबारा कनेक्ट डिस्कनेक्ट करके कनेक्ट कर लें, कहीं ये ना लगे कि उनको हटा दिया गया या मेरी तरफ से हटा दिया गया, वो इंटरनेट का कनेक्शन है। एक दफा दोबारा डॉक्टर साहब आप यहाँ नजर आ रहे हैं मुझे, आप एक दफा डिस्कनेक्ट करके दोबारा क्लिक करके दोबारा आ जाए। और ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जातियात पे जो जाने वाली बात होती है ना, आप हल्फिया बताएं तो हम भी तो ये बोलते हैं, हल्फिया बोले कि आखिरी नबी मानते हैं, हम भी तो ये बोलते हैं। इनको पता है कि ये वाली बात करते करते जो एकदम बात कहीं कहीं निकल जाती है। मैं फिर कह रहा हूं, हर कादियानी से मैं ये कह रहा हूं कि आप डिस्कशन में जब भी आते हैं तो आप करते हैं शरारत, उस शरारत के रिएक्शन में फिर आपको पकड़ के मौलाना जब पकड़ लेता है तो आप कहते हैं देखें जी हमारे साथ क्या जुल्म हो रहा है। ये ज्यादती आप अपनी कम्युनिटी के साथ खुद करते हैं, कहीं दूर दूर का टॉपिक नहीं है वकार जका का,
वकार जका सुने आप फंडेड है, वकार जका हमने रिसर्च की आप एमडी, मतलब एक टॉपिक ही और निकल जाए ना, कहीं और बात चली जाए। ये उनका मैसेज आया है कि मैं दोबारा वही आया, मैं दोबारा ही आया हूँ। अच्छा चलो ठीक है, डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट करें, दोबारा कनेक्ट करें ताकि लोगों लगे कि भाई आपको डिस्कनेक्ट नहीं किया गया। आ जाए तो आप डिस्कनेक्ट करें अपना अपनी जो ट्रांसफर। एक और बात, उन्होंने जो कहा जी मेरे पास ये किताबें नहीं है, हवाले नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, मगर जो बंदा डिस्कशन मैं कहता हूँ कि मुझे किसी हवाले की जरूरत नहीं है, जिस मर्जी टॉपिक पे बात करें, क्योंकि मेरा कई सालों की ये एक्सपर्टीज है। तो वो ये कि दूसरी बात मैं ये करना चाहूंगा, चले डॉक्टर साहब आगे। जी डॉक्टर साहब आप बताए, जैसे हम कहते हैं हल्फिया आप बोले आखिरी नबी माने और आप कहते हैं मैं अपनी कथा जिम्मेदार हूँ, तो ये जातियात में ना जाए तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि जातियात में ना फिर बात कहीं निकल जाएगी, क्योंकि कल भी डिस्कशन कहीं मुझे लगता है बुरा मना गए हैं। चले कोई बात, हेलो अच्छा वही गुरुबाजी है, रहे हैं बात नहीं, अब बात कर लें, बात को आगे बढ़ा लें थोड़ा सा। बात आगे नहीं बढ़ेगी ना, रुक तो जाए, मैं आपको ये बता रहा हूँ। जी फरमाइए। मैंने कल भी ये बोला था, जो आपका बंदा है ना, पहले उसने शरारत की कि वकार तक आपको फंडिंग मिली हुई है, ठीक है, ये सवाल है। अच्छा ये अभी नहीं, हमेशा होता है, फेसबुक पे भी, हर जगह जहां पर भी बात करने लगे, जहां पर कोई बात, कोई डिस्कशन है ही नहीं यार। क्रिश्चियन हूं मैं, हिंदू हूं, कादियानी हूं मैं, जो भी हूं, इसका इस डिस्कशन में बात करते करते शरारत का क्या लॉजिक। मैंने तो नहीं बोला डॉक्टर साहब आप ये बताएं आप किस चीज के डॉक्टर हैं, डॉक्टर हैमी है लिखा हुआ है। जातियात पे ना कादियानियों को जाने का बड़ा शौक होता है, और ये मैंने अपने बचपन से लेकर आज तक देखा है कि बात होते होते, मैं बीवीएस पारसी स्कूल में था, तो बीवीएस पारसी स्कूल में कुछ कादियानी दोस्त थे, उन्होंने बोला जी मस्जिद बराबर में सदर के आ जाए, यहाँ चलते हैं। हम गए तो उन्होंने मुझे भारी रोक लिया कि जी मस्जिद में आप नहीं जा सकते, आप कादियानी नहीं है। मैंने कहा ठीक है जी, तो बाहर ऐसी से जो आपका खड़ा हुआ बंदा था बात होने लग गई, वो भी बात करते करते उसने लंबे बाल थे मेरे, तो मुझे लगा यार लंबे बाल जो तुमने रखे हुए ना ये किस चक्कर में रखे। मैंने कहा ये बात ही टॉपिक ऑफ डिस्कशन ही नहीं है भाई, तो जातियात पे ना जाया करें। ये इसी वजह से मौलाना दूसरी तरफ से भड़क जाता है कि यार हम आपसे इल्मी डिस्कशन कर रहे हैं, आप कह रहे हैं जी तुम्हारे घर में क्रिश्चियन है, तुम कादियानी हो, तुम फंडेड हो, ये ना किया करें, और फिर बाद में आप बुरा मान गए, ये शरारत है, शरारत की लॉजिक नहीं है कोई। ठीक है डॉक्टर साहब, अब मैं बोल लूं? नहीं, मैं जो कह रहा हूं वो कह रहा हूं जातियात पे मत जाए। चले ठीक है, चले बात आगे बढ़ाते हैं फिर। हाँ जी अच्छा, बात ये है अल्फिया, अल्फिया मैं आपसे नहीं पूछ रहा कि जी आप जो है माने पहले के नबी पाक, ये वाली जो बातें ना माने आप अल्फिया दें, ये वाली बातें सूट नहीं करती। आप बात करें जी कि हमारी किताब ये है, और ये जो आपने कहा ना मुझे पता नहीं था, पता आपको सब था, आपने जो ट्रांसमिशन देखी है दिया, जिसने आपको लिंक दिया उसने सब कुछ बताया हुआ था। जहां जवाब नहीं होता कहते हैं मुझे पता ही नहीं है डिस्कशन क्या हो रही है, मुझे क्या पता, जब पता ही नहीं है भाई तो कर दे क्या आए हो यहाँ पे। मैं बोल लूं जी अकबर साहब आए, अकबर मैं अब लाया वो साहब हूँ जी आ गए, जो अहमदी थे अब हट गए हैं। जो आप मुझे बात की है, मैं उसका जवाब दे दूं थोड़ा सा। वकार जका साहब आपने इतनी ज्यादा मेरे बारे बात की है, मैं आप थोड़ा सा बात कर लूं। बात यह है आपने अभी मुझे कह दिया, आप कह रहे थे कि टॉन्ट करके बात नहीं करनी, आप मुसलसल मेरे बारे में टॉन्ट कर रहे हैं। किसने किया? अच्छा अच्छा, शुरू किसने किया? क्या क्या मतलब कि जी आप मुझे, आपकी फैमिली है कादियानी है रिसर्च, ये इतनी बड़ी बात करके ना कैन नॉट गेट अवे विद दैट। आपको ये बात करने के अंदर कोई सवाल हुआ था? कोई सवाल था जिसका जवाब मैं आपने ऐसे बोला है? चले अगर आप बुरा मना गए हैं चले मैं माजर खा हूं, लेकिन दूसरी बात ये है, मेरी बात सुने, ये जो आपने बात की है ना कि मौलवी साहब के, ये क्या टॉपिक ऑफ डिस्कशन था कि वकार जका का मजहब क्या है? यार मेरा मजहब अगर डिस्कस हो रहा है तो आपका क्यों नहीं हो सकता मेरे भाई? अपनी बुरा मना गया मेरे भाई, हम कम्युनिटी के सोच अप्रोच पे, मैंने तो आपको नहीं बुलाया कि आप आए, मैंने बुलाया आपको, आप खुद आए ना डिस्कशन में, तो भाई आप खुद आए हैं, खुद ही आके कह रहे हैं जी बात करते करते कल जो साहब आए उन्होंने कहा वकार जका फंडेड है। अब वो क्लिप और ये क्लिप उठा के देखें यार, मतलब इतनी दफा आपने दोहरा लिया मेरे भाई, बात आगे चले, इतनी दफा ना करें, मैं आपकी बात करा रहा हूँ। एक मैं आपकी बात का जवाब देना चाहता हूँ, आपने अभी कहा कि मौलवी साहब के गोया मैंने सवाल का जवाब नहीं दिया, इसके बावजूद कि मौलवी साहब बड़े प्रिपेयर्ड आए थे, हवाले उनके पास थे, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उनका जवाब दे दिया है। ठीक है जिनको समझ आनी थी उनको समझ आ गई है। जी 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 बिल्कुल सबने देख लिया। अब मैं ये चाहता हूँ कि अकबर चौधरी साहब आप ही की कम्युनिटी के हैं जिन्होंने, जिनकी वजह से शो क्रिएट किया गया, जे उन्होंने बताया जी कि ये यहाँ से हवाला हुंडी से पैसे बाहर जाते हैं और उसकी वजह से प्रॉब्लम होती है, जो भी बात है
वो आप बात कर लीजिए, ठीक है। लेकिन जातियात पे अकबर चौधरी साहब आप भी ना आए, डॉक्टर साहब ये भी नहीं चाहिए। देखें जी, पहले आप एमडी थे, आपको निकाल दिया, इस तरह की बात है। ठीक है, चलें। मैं इससे पहले कि अकबर चौधरी साहब, जज़ाकअल्लाह, आप दोबारा आए हैं, आपका कल का मैंने शो देखा था, कल के शो के बारे में मेरे कुछ सवालात हैं, अगर आप बुरा ना मनाए तो। ठीक है, पहली बात तो ये है कि ऑफशोर कंपनियों का कंपनी बनाना, क्या ये कोई नाजायज बात है? क्या ये ऐसी बात है जिसकी इजाजत नहीं है? ठीक है, क्या ये नाजायज बात है जो आप इतना ज्यादा इसको इश्यू बना रहे हैं? नहीं, इसका कल जवाब दे दिया था और आर्टिकल में भी जवाब दिया हुआ है इसके। फॉर द सेक ऑफ रेपिटेशन मैं ये कह दूं कि बिल्कुल गलत बात नहीं है। कोई कोई बंदा जो है किसी, मैंने कल ये जवाब दिया था कि किसी टैक्स के लूप होल के लिए या किसी चीज का फायदा उठाने के लिए कोई बंदा ऑफशोर कंपनी बनाता है तो ठीक है, मगर अगर वो दूसरों के दिए हुए चंदों का पैसा एक ऑफशोर कंपनी में पार्क कर रहा है तो सवाल तो उठेंगे ना। देखिए, जब आपका ट्रस्ट होता है, जब आप किसी से चंदा लेते हैं, मोहतरम अकबर भाई मेरी बात सुने, मैंने छोटा सा सवाल किया है, उसके बाद चले मैंने आपके हर सवाल का जवाब दूंगा इंशाल्लाह। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये जो चंदों के जहां तक ताल्लुक है, ये आप ये बात बताना आवाम को गालबन भूल गए कि ये कोई नवाज शरीफ जैसे कोई मामला नहीं है कि गोया कोई आवाम के टैक्स का पैसा था, कोई चोरी का पैसा था जो इधर से एक मुल्क से दूसरे मुल्क में चला गया है। क्या ये बात दुरुस्त है ना? ये चंदे का पैसा है जो कि हम एमडीओ के पैसे हैं, हमने कहीं और से नहीं लिए, ये किसी का टैक्स नहीं है, ये गरीब अवाम के पैसे हैं। देखें, अपनी बरादरी के गिर्द एक दीवार बना के कहें कि हम बरादरी के अंदर बेशक गरीब लोगों को मारे, उनका पैसा लूटे, ये नहीं हो सकता। वो गरीब लोगों का दिया हुआ उनकी खून पसीने की कमाई का पैसा है, उसको बाहर रखने की जरूरत क्या है? इतनी सी बात थी। मैं बता देता हूँ आपको, आप मुझे चंद मिनट दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि कल आपने को तकरीबन दो घंटे लिए, मुझे चंद मिनट दीजिएगा। देखें, सीधी बात, आप सवाल करें, एग्जैक्ट सवाल। मैं मुझे थोड़ा सा मौका दे। बात यह है कि वो जो आप कह रहे हैं कि जमात अहमदिया के गरीब अफराद, जमात अहमदिया के गरीब अफराद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से क्योंकि मुसलमान हैं, कुरान पाक को मानते हैं और उनको ये पता है कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने मसलन फरमाया, बेशुमार आयात हैं कि लंत नालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून, के तब तक तुम खुदा को नहीं मेरे भाई अच्छा नहीं लगता। आपने गरीब अवाम की बात की है जमात अहमदिया के, मैं एक बासियत अहमदिया आपको बता रहा हूँ, हमें इस बात पे फख्र है कि हम ये, आप हमें भी शक ना माने कि हमें हमारे बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माना लहे वसाबी के उनका जो मेरी बात को दौरान में नहीं, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ, पनामा पेपर का सवाल पूछे, उसके अंदर हदीस कहाँ से आ गई? मैं बताता हूँ, आप बार बार कह रहे हैं गरीब अहमदी, देखिए हम सहाबा इकराम क्यों नहीं, हम सहाबा कराम को फॉलो करते हैं, सहाबा खजूर भी बतौर अल्लाह के राम में देते थे, आधा आधा माल भी देते थे, तीसरा हिस्सा भी देते थे, तो गरीब अहमदी भी चंदा देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, दिल से देते हैं, खुशी से देते हैं और अमीर भी देते हैं। अगर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा था कि अगर खलीफा वक्त को भी जवाब दे होना पड़ता है तो आपका खलीफा वक्त क्यों जवाब दे नहीं है? अच्छा, ठीक है, अगर सवाल पूछता तो जवाब दे नहीं है, जबकि खिलाफत राशिदा के खुलफा ने कहा था कि हम जवाब दे हैं। जी मेरे भाई, मैं उसका भी जवाब देता हूँ आपको, जब उन्होंने फरमाया था कि हम बैतुल माल का जो पैसा इकट्ठा होता है लोग गरीब लोगों का, उसका हम जवाब दे हैं, तो आप लोग क्यों जवाब दे नहीं है? मेरे भाई, पनामा की बात क्लियर कर लें एक दफा, अब आप टॉपिक चेंज कर रहे हैं, पनामा की बात क्लियर हो जाए। अब देखें अब बात कहाँ तक क्लियर हुई कि जमात अहमदिया का जो चंदा का पैसा है उसमें चाहे गरीब देते हैं चाहे अमीर देते हैं, दिल की खुशी से देते हैं अल्लाह के फजल से, और हमारे आप लोग बात ही नहीं, ये तो गरीब, आप नहीं है,
मेरे भाई आप बार बार गरीबों का पैसा साहब, इसको कहते हैं स्ट्रॉ मैन। आपने एक ऐसा पॉइंट बना लिया जो कि मेरा पॉइंट था ही नहीं। मैं तो कहता हूँ कि वो बिचारी अपनी खुशी से देती है गरीब लोग, मैंने तो कहा ठीक है चले पैसे इकट्ठे हो गए, आप पैसे इकट्ठे हो गए, वो जवाब दे क्यों नहीं है। जी जी आप पैसे इकट्ठे हो गए ठीक है, पैसे पाकिस्तान में पड़े हैं, मैं अब आपको इसका जवाब दे रहा हूँ इंशाल्लाह, आपने हर बात का जवाब दूंगा। आप पाकिस्तान मेरे भाई चंदे के पैसे इकट्ठे हुए और पाकिस्तान में पड़े हैं, हम एमडी जो हैं वो जब चंदा देते हैं तो हमारी दिली ख्वाहिश होती है कि हमारे जो रकम है वो या इस्लामी राहों में खर्च हो ठीक है, इस्लाम के प्रोपोगेट करने के लिए, या वो रफाही कामों में खर्च हो ठीक है। पाकिस्तान में जो आप बार बार आप कह रहे थे ना, ये एक और चैरिटी निकली है, सिर्फ एक चैरिटी निकली है जो, ये उसका जवाब भी है इसमें। पाकिस्तान में हमारी वाहिद ऑर्गेनाइजेशन है जिसके ऊपर ये पाबंदी है, ना कोई रफाई काम कर सकती है और ना ही वो कोई अल्लाह के राह में काम कर सकती है। बिल्कुल रॉन्ग बात है ये, मेरे पास मेरी बात, मेरा मेरा जवाब नहीं हुआ मेरे भाई, आपको रफाई काम करने की इजाजत नहीं है। नहीं है, मैं बताता हूँ आपको, कोई सर्कुलर है, कोई लॉ है, जी, कोई जी, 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 मैं बताता हूँ आपको। अभी ये कराची में क्या हुआ, जबरान साहब ये पाबंदी है इसको साबित करें, मैं कह रहा हूँ कि ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। जी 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 बिल्कुल, आपने स्कूल भी खोले हुए हैं, आप इबादत गाहें भी नहीं खोलते हैं, आपने अस्पताल भी खोले हुए हैं, तो अब आप कह रहे हैं हमारे पे रफाई काम पे पाबंदी है, ये बिल्कुल ये गलत बात है। या तो इसका मुझे सर्कुलर दिखाएं, सबूत दिखाएं, वरना ये गलत बात से आगे जो भी बात बनाएंगे वो गलत ही होगी। जी जी अब मैं बोल लूं, अब मैं बोलूं जनाब, मेरे भाई बात ये है, हमारे ऊपर जुल्म क्या हो रहा है। नहीं नहीं आपने कहा रफाई, मेरी बात तो सुन लेना, मैं वही बताने लगा हूं ना यार, मेरी बात तो सुन लेना, आपने सही कहा कि गलत कहा साहब, इनको समझाएं कि आपने काम करते हैं, आपने ये बात नहीं करने दे रहे, ये ठीक बात नहीं है। हौसला पैदा करें मेरे भाई, मैं ये कह रहा हूँ पाकिस्तान के अंदर हमारे ऊपर दो तरह से पाबंदियां हैं, एक पाबंदी है जो कि आईनी तौर पे है ठीक है, दूसरी पाबंदी खतब नबूवत के मुल्ला और उसके बाकी मौलवी हजरात ने खुद क्रिएट की हुई है। अच्छा आप कह रहे हैं कि उनकी पाबंदी से आप रफाई काम नहीं कर सकते। मैं बताता हूँ आपको, मैं बताता हूँ ठीक है, जिस मुल्क में नारा ये लगता हो कि शिजान ना इस्तेमाल करो वरना ये हो जाएगा, जिस मुल्क में जबरान साहब जैसे आदमी, नासर जबरान साहब जैसे, वो रफाई काम करने के लिए कराची में गए थे ना अभी दो तीन हफ्ते पहले, क्या हुआ उनके साथ मेरे भाई, क्या हुआ उनका सामान ही किसी ने नहीं दिया, वो कहते जी कादियानियों का सामान है, ये सारे मीडिया पे आया था ठीक है। नहीं, मेरी बात खत्म नहीं हुई, मेरी बात खत्म नहीं हुई, हौसला पैदा करें मेरे भाई। आप देखें, मैंने जिस तरह मैं दोबारा कर रहा हूँ, पाकिस्तान में हमारा चंदा इकट्ठा हुआ ना, हमें रफाही काम के ऊपर करने की इजाजत दी जाती है, ये गलत बात है, आप फिर झूठ बोल रहे हैं। मिसाल नहीं, आप गलत बयानी कर रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहा, आप गलत बयानी कर रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहा, इजाजत नहीं दी जाती लफ्ज़ से, इजाजत नहीं होता है भाई, मेरी बात सुने, ये लफाजी के ऊपर ना जाए, पाकिस्तान के माहौल में, पाकिस्तान के माहौल में अहमदी चंदा, आपने कहा कि ये पाबंदी हकीकी पाबंदी नहीं है, ये पाबंदी तो वो खत्म नबूवत वालों की है, अभी आप कह रहे हैं हमारे पे फिर पाबंदी है, भाई झूठ नहीं बोलना, झूठ नहीं बोलना, चले अब आप सच बोलते हैं ना, अब आप ये बताएं कि पाकिस्तान जैसे जो वहां पे माहौल क्रिएट किया गया है, क्या कोई अहमदी किसी भी रफाही काम में बाहर जाके स्टॉल पे ये लगा के मैं एमडी हूँ वहां पे तकसीम कर सकता है राशन? अच्छा बताएं मुझे, अभी कोरोना, मेरी बात सुनिए, अभी अब मैं इसका जवाब दे देता हूँ। रफाही काम के लिए आपको, अब मेरा जवाब सुन लीजिएगा, रफाही काम के लिए आपको एडवर्टाइजमेंट लगाने की जरूरत नहीं होती, आपको बैज लगाने की जरूरत नहीं होती, आपको अपने आप को करने की, रफाही काम दिल से होता है। आगा खानी जो है कम्युनिटी, उनकी बस पे हमला हुआ, उनकी इबादत गाहों पे हमला हुआ, वो रफाई काम कर रहे हैं कि नहीं? वो सारे पाकिस्तान में रफाई काम कर रहे हैं। जो ये दाता दरबार पे हमला हुआ, शिया जो हमारे हैं अहले तशी उन पे कितने हमले हुए, उन्होंने रफाई काम छोड़ दिए?
तो अभी आपने पहले एक झूठ बोला है कि रिफाई काम पे पाबंदी है। पाबंदी का मतलब होता है कि हुकूमत की या किसी रेगुलेटरी बॉडी की तरफ से पाबंदी हो। वो आपने खुद ही एडमिट कर लिया कि नहीं जी हुकूमत की तरफ से नहीं। ये अच्छी बात है आपकी कि आपने एडमिट कर लिया, मगर एडमिट करने के बाद दोबारा उसको आपने एज ए सबूत पेश कर दिया। रिफाई काम करने में किसी पे कोई पाबंदी नहीं होती। हाँ, अगर आप जाके एडवर्टाइज करेंगे हकीकी इस्लाम, अहमदियत हकीकी इस्लाम, तो लोग तो परेशान होंगे ना। देखिए यूरोपियन यूनियन की जो है ना ह्यूमन राइट्स की कोर्ट, उसने एक फैसला किया हुआ है बड़ा मजेदार। वो कहती है मेरी बात सुन ले, बस 30 सेकंड। मेरे राइट्स वहां पे एंड होते हैं जहां अगले के राइट्स शुरू होते हैं, ठीक है। तो आपके हकूक जो हैं वो आपको अपनी इबादत करने के लिए, अपनी रफाही अदारों के लिए आपको हकूक है। आप आके कहें कि मिर्जा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये द रियल मसीहा, मिर्जा गुलाम अहमद, मसीह माउद, इस तरह के पोस्टर लगाएंगे ना, तो आप मुसलमानों के हकूक के अंदर तजावज कर रहे हैं, उनके अंदर तजावज कर रहे हैं। जब आगा खानी फाउंडेशन वाले आते हैं कोई रिफाही काम करने, तो वो पोस्टर नहीं लगाते कि जी जनाब आगा खान, द प्रिंस आगा खान, ये वो जो हमारे इस्माइली जो उनके अकायद है उनके पोस्टर नहीं लगाते। तो अगर आप पोस्टर के बगैर काम करें, अगर आप अपना नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल हुए बगैर, जिस तरह वो वकार साहब कह रहे हैं ना, छेड़खानी किए बगैर अपने रिफाही काम करें, तो इंशाल्लाह वो काम जो है आपको करने की पूरी इजाजत है। अच्छा चलें, आपने जज़ाकअल्लाह, आपने काफ़ी लंबी बात कर दी। मैं जो छोटी सी बात कर रहा था, और महज अल्लाह ताला के फजल से आपने मेरी बात को डिनाई करने के अंदर रहते हुए आप मान गए हैं। आपने खुद कहा कि आप ये ना ये आवाज तो छोड़े, ये आवाज तो छोड़े कि वो ना बोले, मैं आराम से सुनूंगा। आप खुद ही मेरे पे सवाल करें, मेरे भाई हौसला पैदा करें। देखें ये तो आप है। अब मैं कहूँगी आप मान गए, ये बहस के असूल। मैंने तो अभी बात ही नहीं किया, पहले तो आप परेशान हो गए हैं। ये टेक्निक मैंने तो अभी बात ही नहीं की, पहले परेशान हो गया मेरे भाई। मैंने तो अभी बात ही नहीं की मेरे भाई, मैंने तो अभी बात ही नहीं की। आप आवाम पे छोड़े, ये टेक्निक आप आवाम पे छोड़े। आपको वकार साहब ने कहा था कि पर्सनल नहीं होना, जब आप मैंने कहा पर्सनल होगा, मैंने कहा पर्सनल होगा, मान गए हैं। देखिए ये जाती है आपकी, आप मिडल में बोल पड़े, आप बोल पड़े हैं मिडल में। मेरी बात मेरे भाई, आपने कल 2 घंटे लिए, 2 घंटे अब एक अहमदी आया है अल्लाह के फजल से, तो आप परेशान क्यों हो गए? आप करके खामोश हो गया। देखिए अब आप परेशान, जब आप खत्म हो जाएंगे ना तो मुझे बता दें। आप पर्सनल बात हुए बगैर कर ही नहीं सकते। आपको ये कहने की क्या जरूरत है? आप डर गए हैं, आप मान गए हैं, आप डर गए हैं। ये जो चीजें हैं ना, ये बचकाना होती हैं। मैंने एक दफा भी कहा कि आप डर गए हैं, आप मान गए हैं, मुझे आपका आप लफ्ज कहने की जरूरत ही नहीं है। मैं तो एक हकायक की बात कर रहा हूँ, एक फैक्ट की बात कर रहा हूँ। मुझे याजा साहब को पर्सनली उनके बारे में बात करने की कि वो डर गए हैं या वो खौफजदा हो गए हैं या वो मान गए हैं, ये बहस के तरीके नहीं होते सर, ठीक है। इसके बगैर कोई बात करें, चले अब आप में ये हौसला है मेरे भाई का, फिर आप पे फिर आप पे आ गए मेरे फिर बोल पे। अच्छा चले चले जी, नाजरीन मैं नाजरीन क्यों कह रहा हूं, मैं नाजरीन के यहां का हूं। आप मुझे ना कराम मेरे भाई के जो प्रोग्राम सुन रहे हो, हौसला आप मान गए, आप डर गए, आपका हौसला आप मान गए, आप डर गए। देखिए अकबर चौधरी साहब, अकबर चौधरी साहब आवाम देख रही है, आप देख रही है, उनको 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 ये अंदाजा हो रहा है कि आप खबर आ गए हैं, ठीक है। अकबर चौधरी साहब आप है, मुझे बात करने दें, मुझे बात करने दें, मुझे बात करने दें, बात नहीं करनी। अच्छा चले आपकी बात नहीं करते, चले नाजरीन आप इस प्रोग्राम में ये बात डिस्कस हो रही है कि पनामा लीग जो है वहां पर उसके जरिए जो ऑफशोर कंपनियों के जरिए जमात अहमदिया के पैसे बाहर क्यों जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ उसकी वजह क्या, ठीक है जी। ऑफशोर कंपनियां ये सब माने हैं कल के प्रोग्राम में, उसको बनाना कोई गैर कानूनी काम नहीं है। जमात अहमदिया मुसलमान के जो गरीब अवाम और जो दूसरे जो मतवस्त तबका के दूसरे लोग जो चंदा देते हैं, हमारी ये ख्वाहिश होती है कि हमारी जो रकम है वो रफाही कामों में इस्तेमाल हो, और हमारी ये ख्वाहिश होती है कि वो अल्लाह के रस्ते में जो दीन फैलाने के लिए, इस्लाम को फैलाने के लिए वो इस्तेमाल हो। पाकिस्तान में हमें परेशानी क्या है,
परेशानी ये है कि एक जमाने तक हमें इजाजत थी वहां तबलीग की, हमारी इजाजत थी अपनी किताबें छापने की, हमें इजाजत थी वहां पे रफाही काम करने की, ठीक है। अब रफ्ता रफ्ता माहौल एक ऐसा हो गया पाकिस्तान में कि हम ना ही वहां पर खुल के रफाही काम कर सकते हैं, बहुत महदूद पैमाने पे हम फिर भी करते हैं। मसलन वो जो जलजला आया तो हमने वहां पे किया, हमने फिर अभी और जमात जो है वो हमेशा कोशिश करती है। और फिर जो जहां तक मजहबी काम है वो आप सबको पता है वहां पे पाबंदियां हैं। अब जो जमात अहमदिया मुसलमान के जो अफराद हैं, हम पैसा इसलिए नहीं देते कि वो पाकिस्तान में पड़ा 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 गल सड़ जाए, ठीक है। और एक बात, और दूसरी बात ये है कि जब हम तो अपने आप को मुसलमान समझते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक मोमन को एक जिस्म करार दिया है, तो हम क्या करते हैं कानूनी तरीकेकार से वो पैसा जो पाकिस्तान में पड़ा पड़ा गल सड़ जाना था हम ऑफशोर कंपनी के जरिए उसको बाहर लेके आते हैं। और यहाँ पर जमात के मसलन एमटीए चल रहा है, अफ्रीका में रफाही काम हो रहे हैं, हमारे मसलन कुरान पाक के तराजम छप रहे हैं और मसाजिद बन रही हैं। और मसलन कल भी बात हुई थी कि हम जो हमारे दफातर में काम करते हैं मुरब्बियान सिलसिला काम करते हैं उनके लिए घर खरीदते हैं, बजाय इसके कि किराए देता रहो वो तो पैसे ज़ाया होते हैं, तो हम घर खरीद लेते हैं, प्रॉपर्टी खरीद लेते हैं। तो वो पैसा जो पाकिस्तान में पड़े पड़े खराब हो जाना था, ज़ाया हो जाना था, हम ऑफशोर कंपनी के जरिए अगर बाहर ले आते हैं और उसको हम रफाही कामों में और जो जो खुदा के काम हमारे नजदीक तो वो खुदा के काम है हम उसको इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें हर्ज क्या है? चले ठीक, आपका सवाल हो गया। अच्छा जी बिल्कुल, थैंक यू। इस तरह बड़ी अच्छी बात होगी आप ना हाँ, इसके अंदर जिस तरह मैंने कल कहा था कि अगर अहमदिया यूके के मुरब्बी, एक मैं मिसाल दे रहा हूँ, अहमदिया यूके के मुरब्बियों को रहाइश की जरूरत है, तो अहमदिया यूके वो पैसा खुद से लगाए रहाइश में, कोई ऐसी बात नहीं है। वो एक ओपेक ऑर्गेनाइजेशन जिसके अंदर शफाफियत नहीं है, मिर्जा शरीफ अहमद फाउंडेशन जिसकी ना कोई शूरा है, ना कोई आमला है, ना कोई अमीर है, ठीक है, उसके अंदर उसको पैसे दे के तो उसके जरिए इन्वेस्ट करा रही है, तो सवाल तो उठेंगे ना कि जब आप खुद कर सकते हैं तो आप खुद करें। इसी तरह पाकिस्तान की जो जमाती अहमदिया कादियानिया है, अगर उसके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं तो वो उनको स्टेट बैंक के थ्रू भेजे, ऑफशोर कंपनी की तो जरूरत है ही कोई नहीं। और वो ऑफशोर कंपनी भी वो जो कि पर्सनल नामों में रजिस्टर है, वो सैयद खानदान की और मिर्जा मसरूर साहब के नामों में रजिस्टर है, वो जमात अहमदिया के नाम पे रजिस्टर नहीं है, वो पर्सनल नामों पे रजिस्टर है। यानी कि कैश जो है वो पर्सनल नामों के जरिए हुंडी के जरिए बाहर जा रहा है और वो एक ऑफशोर कंपनी में जा रहा है। पाकिस्तान से तो स्टेट बैंक आपको इजाजत देगा, आपके जमाती अहमदिया सदर अंजमन अहमदिया रबवा के बैंक अकाउंट में से डायरेक्ट पैसे यूके अहमदिया के अकाउंट में जाएंगे। आपको ये जो हेर फेरी है, ये जो दुनिया हेरा फेरियां यूज करती है टैक्स बचाने के लिए, कारोबारी लोग यूज करती हैं, इसीलिए पनामा पेपर में कोई और मजहबी जमात नहीं है, कोई और चैरिटी पनामा पेपर में नहीं हमें मिली, एक यही चैरिटी है जिसको ये मसला है। तो अगर तो आप कहें कि स्टेट बैंक आपको किसी एमटीए के लिए पैसे बाहर नहीं भेजने देता तो उसका सबूत दें, तो सवाल तो उठेगा ना, क्योंकि एफएटीएफ वाले कह रहे हैं कि हमें ट्रांसपेरेंसी चाहिए, हमें इंटरनेशनल पैसे की जो है तरसील उसके लिए ट्रांसपेरेंसी चाहिए। तो जब आप सीधा बैंक अकाउंट से भेज सकते हैं तो आपको पर्सनल नामों में 20-20 21-21 22-22 ऑफशोर कंपनियां बनाने की क्या जरूरत है? अच्छा कर लिया आपने। अच्छा, पहली बात तो यह है जनाब, एक बात तो बहरहाल आप अग्री करके फिर के जो जहां तक अच्छा अब बात यह है मेरे भाई, आप कहते हैं कि जी स्टेट बैंक के जरिए क्यों नहीं भेजते, ऑफशोर कंपनियां बनाने की क्या जरूरत है, ठीक है। अब इतना तो दूसरे बंदे को हक देना चाहिए कि एक ये तरीका है, एक ये तरीका है, आप खुद मिडल में नहीं बोलना। हाँ, आप बोलने लगे थे, ठीक है, बोलने लगा। हाँ बिल्कुल, वो अमान देख रही है मेरे भाई। अच्छा बात ये है कि एक तरीका है स्टेट बैंक के जरिए, एक तरीका है ऑफशोर कंपनी के जरिए। यहाँ इस प्रोग्राम में खुद दोस्त माने हैं कि ऑफशोर कंपनी के जरिए भी पैसे ट्रांसफर करना कोई गलत काम नहीं है, ये भी गलत नहीं है,
वो भी गलत नहीं है, तो फिर उसके ऊपर इतराज क्यों, एक बात। दूसरी बात यह है कि आपकी चले मैं छोड़ देता हूं, इस प्रोग्राम में किसी एक भी बंदे ने अभी तक कोई एक भी सबूत फराहम नहीं किया कि जमात ने फलां जगह पे फ्रॉड किया है, धोखा किया है, बल्कि इस प्रोग्राम में लोग माने हैं कि 1000 अगर इधर से गया तो 1000 उधर से निकला है, ठीक है। तो इसलिए अगर पैसे पाकिस्तान से हमारे चंदा के ऑफशोर कंपनियों के जरिए बाहर गए, जो कि बिल्कुल लीगल तरीका है बाहर भेजने का, और जितने पैसे इधर से गए उतने ही बाहर काउंट भी हो गए, और फिर उसके बाद अगर स्प्रेड हुए हैं तो हर ऑर्गेनाइजेशन जो है, अब पहली बात यह कैसे इतराज कोई नहीं होना चाहिए, दूसरी बात यह आपने कहा मिर्जा शरीफ अहमद फाउंडेशन, हमारी जमात का अपना एक स्ट्रक्चर है, हाँ पैसे अगर गड़बड़ हो रहे हो तो फिर तो क्वेश्चन उठने शुरू होने चाहिए, लेकिन आपको शायद इल्म नहीं होगा हमारी जमात के अंदर ऑडिट का सिस्टम है, हमारी जमात के अंदर हर जमात के अंदर ऑडिटर होता है, हर सतह पे ऑडिटर हैं, जो नेशनल लेवल पे सतह पे ऑडिटर से मौजूद हैं, और वो पढ़े लिखे जो बाकायदा जो कहते हैं ना जिनका काम ही ये है कि वो ऑडिट करते हैं, ठीक है। फिर अगर किसी तरह की कोई घपला हो ही नहीं रहा, अब एक और जमात कोई फ्रॉड भी नहीं कर रही, तो एक ऐसे बात को इश्यू बना देना, ये मेरे नज़दीक इंतहाई गलत बात है, इंतहाई गलत बात है, क्योंकि पैसे का देखें नवाज शरीफ साहब की बात पर मिसालें दी गई, ओ भाई मेरे भाई वो तो टैक्स का पैसा था, अवाम की चोरी जो चोरी के शुदा पैसा था, यहाँ पे तो मेरे जैसे एमडीओ की वो है, ठीक है, और हम मुतमिन हैं कि जो कर रहे हैं। और मैं आपको बताऊं, मैं खुद शूरा में शामिल रहा हूं कई साल जाके, शूरा में सबसे बड़ी डिस्कशन जो होती है वो हमारी फाइनेंस कमेटी की होती है, और पूरे साल का बजट को खंगाल देते हैं वो, ठीक हो गया जी। अच्छा जी, पहली बात आपने की कि मैंने नोट नहीं लिया, तो मुझे अगर भूल जाए तो मुझे आप याद करवा दीजिएगा। पहली बात आपने ये की कि ये भी एक तरीका है, मगर यहां पर मैं आपको कंट्राडिक्ट करूंगा, जो लीगल चैनल से भेजने का तरीका है वो लीगल है। अगर आप FATF की गाइडलाइन दे देखें तो ऑफशोर कंपनी के जरिए पैसा ट्रांसफर करना जो है वो सस्पिशियस है, और खासकर एक ऐसे अदारे के लिए कि जो कि अपने आप को मजहबी कहता है, उसके लिए तो अखलाकी तौर पे हुंडी के जरिए पैसा भेजना, क्योंकि ऑफशोर कंपनी को आप अगर बैंकिंग के थ्रू नहीं भेज रहे तो ऑफशोर कंपनी को भी तो आपने बैंक के थ्रू भेजना है ना, अगर बैंक के जरिए नहीं भेज रहे तो हुंडी के जरिए भेज रही है, तीसरा तो कोई तरीका है नहीं है। तो अगर ये किसी बैंक के थ्रू नहीं गया, ये कैश गया है पर्सनल लोगों के जरिए गया, तो हुंडी के जरिए गया, तीसरा तरीका दुनिया में कोई नहीं है पैसे भेजने का। तो अभी आपने ये कहा कि चूंकि बैंक में से नहीं गया, मेरी बात नहीं करनी याद है आपको, आपने मेरी बात नहीं करनी, ठीक है। अगर मुझे इजाजत नहीं है तो आपको भी इजाजत नहीं है मेरे भाई, मेरी बात नहीं करनी आपने, आपके हवाला नहीं दिया कि आप हार गए मान गए, ये नहीं कहा मैंने तो आपका एक स्टेटमेंट की बात की है, आपकी एक स्टेटमेंट की बात थी कि आपने ये फरमाया है। अच्छा जी, अब आगे आ गई, हाँ तो ये जो है ऑफशोर कंपनी वाला इंतहाई सस्पिशियस तरीका है, और अगर कोई और अच्छा तरीका हो तो उसको अपनाना चाहिए, ना कि गलत काम करने चाहिए, क्योंकि ऑफशोर कंपनी में बगैर बैंकों के पैसा भेजना सिर्फ हुंडी का काम है। दूसरी बात यह कि आप कहते हैं जितने इधर से आए उतने उधर से निकले, ये बिल्कुल गलत है, इसका कोई सबूत नहीं हमारे पास। उसकी वजह जो है ना, ताहिर हाउस 22 डियर पार्क एवेन्यू लंदन में, उसकी रहन उसकी मॉर्गेज टीजे होल्डिंग ऑफशोर कंपनी के पास थी कई साल, तकरीबन 15 साल उसकी मॉर्गेज टीजे होल्डिंग के पास रही है, और टीजे होल्डिंग के जो डायरेक्टर रहे हैं वो मिर्जा फैमिली के मेंबर रहे हैं, वो जमात नहीं रही है, यानी कि मिर्जा फैमिली के मेंबर एक ऑफशोर कंपनी के जरिए उन्होंने आपके ताहिर जमात के ताहिर हाउस को उन्होंने मॉर्गेज किया हुआ था, यानी कि वो जब चाहते उसको वो बेच सकते थे। ये क्यों हुआ कि वहां से पैसा अगर ऑर्गेनाइजेशन भेज रही है, इधर से भी ऑर्गेनाइजेशन ले रही है, तो बीच में इंडिविजुअल्स क्यों है? तो इसकी ये बात गलत है कि इधर से जितना पैसा निकला उधर उतना ही बाहर आया, ये बात गलत है, इसका कोई सबूत नहीं हमारे पास। हाँ, ये मैं कहता हूं कि एक कंट्री के अंदर, पाकिस्तान के अंदर आपकी बुक्स ऑडिट होती हैं, यूके के अंदर आपकी बुक्स ऑडिट होती हैं, मगर ये कि यूके से हुंडी के जरिए कितना पैसा आया या पाकिस्तान से हुंडी के जरिए कितना पैसा गया, इसके बारे में कोई सबूत नहीं है, और उसके मालकान
इंडिविजुअल्स हैं, जमात नहीं है। तीसरा सवाल इसी चीज पे आया कि आपने कहा कई साल मैंने मजलिस शूरा अटेंड की है, उस मजलिस शूरा में कभी मिर्जा शरीफ अहमद फाउंडेशन का किसी बोर्ड मेंबर आके जवाब दे हुए कि उन्होंने कितने पैसे लगाए हैं, कितनी प्रॉपर्टी बेची है? अगर वो प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो बेचते भी तो होंगे ना, तो वो अगर आपकी जो जिस तंजीम में लोग चंदा दे रहे हैं, लोग चंदा मिर्जा शरीफ अहमद फाउंडेशन को नहीं दे रहे, लोग चंदा दे रहे हैं जमात अहमदिया यूके को, जमात अहमदिया यूके आगे से हिस्सा 30% दे देती है एएमजी इंटरनेशनल को, एएमजी इंटरनेशनल उसमें से 7 लाख पाउंड दे देती है मिर्जा शरीफ अहमद फाउंडेशन को। मगर जहां पे अवाम जवाब दे मांगते हैं, आपकी मजलिस शूरा बड़ी अच्छी एक अदारा है, उसके अंदर आपका बजट डिस्कस होता है, पर उसके अंदर ये डिस्कस नहीं होता कि मिर्जा शरीफ अहमद फाउंडेशन ने वो प्रॉपर्टी खरीदी, बेची, क्यों बेची, चूंकि वो तो जवाब दे ही नहीं है। तो सारा जो मसला है ना मुझे वो ये है कि जवाब दे और अच्छे भले मजहबी एक अदारे में से पैसे निकाल के आप गैर जवाब दे इदारों में और गैर मुहज्जब तरीकों से और जो गैर कानूनी तरीके हैं उनसे आप पैसे को जो है वो अलग किया जाता है। क्यों किया जाता है? अगर कोई वजह नहीं है तो क्यों किया जाता है? अगर हम शक करते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है तो आप उस शक को रिमूव करें। जो आपके FATF वाले हैं वो कहती है AML का पहला असूल है कि हमेशा शक करो कि मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है जब तक कि साबित ना हो कि ये पैसा किससे जा रहा है, क्यों जा रहा है। बस जी। अच्छा, पहली बात तो यह है जनाब, आपने इसीलिए मैंने आपके ये बात मेरे भाई पहली पूछ ली थी, ऑफशोर जो है आपने खुद माने हैं इस प्रोग्राम में लोग कि ऑफशोर जो है वो बिल्कुल जायज तरीका है। अब उसको ये कहना कि सस्पिशियस है, ठीक है, तो ये एक तरह से जो बंदा अब इसको सस्पिशियस कहेगा उसको ये कहा जाएगा कि आप अपनी पहली बात से ना हट गए हैं, ठीक है। जब एक बात आप मिडल में नहीं बोले, मैं आपसे वो खत्म नहीं कर रहा, मैं आवाम को कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, ऑफशोर कंपनियों को जब ये मान लिया गया कि ऑफशोर कंपनियां जायज तरीके से कर रही हैं, तो अब उसको सस्पिशियस कहना ये खाम खा को कहते हैं ना शोशा छोड़ना, मेरे प्यारे भाइयों उससे ज्यादा नहीं है। फिर दूसरी बात ये है कि ये कहा गया कि हमारे पास कोई सबूत नहीं है कि जो इधर से पैसे आए उतने ही उधर गए, तो इसका दूसरी एंगल से देखें तो इसका मतलब ये निकला कि किसी के पास कोई सबूत नहीं है कि जितने पैसे इधर से चले हैं उतने उधर नहीं पहुंचे, उसका ये भी तो मंतिक नीति चाहे ना। तो जब आप किसी के पास सबूत ही नहीं है कि पैसों में इधर से आने में उधर से आने में हेरा फेरी हो रही है, तो ये सारा स्टंट खड़ा करने की जरूरत ही क्या है, ठीक है जी। इस अवाम का जो हमारे जैसों का टाइम जाया हो रहा है। दूसरी बात, TJ होल्डिंग कंपनी के जो भी कोई होंगे सरबरा, मैं सिर्फ आप छोटा सा एक सवाल पूछूंगा, आप उनका नाम बता सकते हैं TJ होल्डिंग कंपनी के कौन थे? आप बोलिए, मैं ये ऑनलाइन चेक करता हूं। जी, मेरा ख्याल है जहां तक मुझे याद आ रहा है कि वो क्या नाम है इनका, मेरे दिन से भी अभी निकल गया, चलिए कोई बात नहीं, बताएंगे तो मैं बात कर लूंगा। अच्छा, फिर देखें ऑडिट्स की जहां तक बात हो रही है, जब हम मान गए कि ऑडिट्स हो रहे हैं, पाकिस्तान में भी हो रहे हैं, यहां पे भी हो रहे हैं, अब हुंडी वाली बात, अगर ऑडिट्स हो रहे हैं तो ऑडिट्स वालों को पता चल जाना चाहिए कि ये पैसे हुंडी के जरिए यहां से गए हैं। आज तक मेरी नजर में ये बात नहीं गुजरी कि ऑडिट ने ये पॉइंट उठाया हो, चाहे पाकिस्तान में चाहे यूके में, कि बाकी सारे पैसे तो ऑफशोर कंपनियों के जरिए गए लेकिन इतने पैसे एक्स अमाउंट जो है ये हुंडी के जरिए गई है। और अगर उन्होंने ये पॉइंट उठाया है तो बताएं, अगर नहीं उठाया तो फिर खाम खा का ये सोचा छोड़ना, मेरे प्यारे भाइयों ये जो है ये इस्लामी तरीका नहीं है, इस्लाम ने हमें इजाजत नहीं दी कि इस तरह के सोचे छोड़े जाएं। फिर ये बात कल भी की गई कि जनाब प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो फिर चंदा लेते हैं और जब बेचते हैं तो बताते नहीं है। पहली बात तो ये है कि मैं भी जमात अहमदिया का अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिव मेंबर हूँ, हमारी ज्यादा प्रॉपर्टी जो है वो मस्जिद की शक्ल में है, मेरी नजर सामने कोई एक भी ऐसी मस्जिद नहीं है। मुमकिन है शाजो नादर हुआ हो कि हमने मस्जिद बेची हो, वरना जब मस्जिद बन जाती है तो वो मस्जिद ही रहती है। अगर कोई प्रॉपर्टी अगर किसी ने बेची है, अव्वल तो शाजो नादर हुआ होगा, दूसरा ये कि आपको शायद पता नहीं होगा हमारा बाकायदा जनाब फाइनेंस डिपार्टमेंट है, और फाइनेंस डिपार्टमेंट जो है उसके अपने ऑडिटर्स हैं, हर चीज का जो है वो हिसाब रखा जाता है अल्लाह के फजल से। फिर
कहते हैं जी आवाम जवाब मांगती है, कौन सी आवाम जवाब मांग रही है जी? हम जो पैसे देने वाले हैं, हम जो पैसा देने वाले हैं, हम मैं आपको वो आवाम जो जवाब मांगने से पहले मैं आपको चीज दिखाना चाहता हूँ। हमारे पास क्योंकि डेटा आता है कि कौन बंदा कब कब किस किस पोर्शन को रिपोर्ट कर रहा होता है, तो मैं अभी आपको दिखा सकता हूँ कि किस तरीके से अहमदिया जमात के लोग जिनकी प्रोफाइल अहमदिया है वो कैसे रिपोर्ट करती है। अभी तक हमारी जो डिस्कशन हो रही थी ना, देखिए पहली चीज तो ये होती है कि जी फंडेड, फिर वो, फिर उसके बाद अब क्या हुआ, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ ताकि थोड़ा आइडिया आपको क्लियर हो जाए। और ये चेक कीजिएगा कि ये चीज जो है ये कल भी हुई थी और आज फिर हो गई, और आज जो है वो क्या हुई है कि एग्जैक्टली हम, मैं अभी जो रुका हुआ था कि मैं आपको दिखाऊं कि डिस्कशन करते हुए जैसे आप पर्सनल हो जाते हैं ना, ये चेक कीजिएगा। अच्छा, अब ये चेक कीजिएगा कि इस वक्त जो ट्रांसमिशन है हमारी वो, उसके ऊपर जी ये एक कम्युनिटी की तरफ से पोस्ट हो गया जी कि जो जो भी डिस्कशन हो रही है कादियानियों पे ये सही नहीं हो रही, इसलिए हम इसको बैन करवाना चाहते हैं। तो तकरीबन 1000-2000 लोगों ने ये यूके और जर्मनी से रिपोर्ट किया हुआ है, और ये देखें ये लिखा रहे जी वकार जगह आपका अकाउंट जो 30 दिन के लिए टर्मिनेट करते हैं, तो 30 दिन के लिए नहीं, ये तो मैं सुबह खुलवा लूंगा, लेकिन ये कल भी यही हुआ। तो अगर अहमदिया जमात को प्रॉब्लम नहीं है डिस्कशन से तो वो खुले दिल से आके डिस्कस करे, पर्सनल ना हो, फंडेड है, आप भी कादियानी है, आपका अकाउंट हम बैन करवाने के लिए रिपोर्ट करते हैं, रिपोर्ट करने के लिए। और ये जो डेटा अगर आप कहेंगे तो मैं आपको भेज भी देता हूं, और आज हमारी जो बात शुरू हुई थी ना असल, वो मैं अभी ऑडियो रिकॉर्डिंग भी चाहता हूं कि किसी तरह मैं आपको दिखा सकूं कि ऑडियो रिकॉर्डिंग शुरू यहां से हुई थी कि जो सेक्रेटरी है आपके जो वेबसाइट पर लिखा हुआ है उस वेबसाइट के ऊपर उनको जब कॉल की गई, क्योंकि कल ही आपके बंदे ने बोला जी आप उनको बुलाए, मैंने ठीक है जी, तो कॉल की, उन्होंने कहा जी ये नंबर है। अच्छा, मैंने कहा जब किया तो उन्होंने कहा आप ईमेल कर दे और रात को आ जाते। अच्छा, आप ये कहते कि हम नहीं आएंगे, वकार साहब आप हमारे लेवल पे नहीं है, जो भी बात है ना कि आप आलिम दीन नहीं है या जो जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू होता है ना, एक क्राइटेरिया होता है, रेसलिंग के अंदर भी होता है जी मैं चैंपियन हूं तो मैं क्यों लड़ूं। तो पॉइंट ये है कि पहले तो मुझे वो ऑडियो कॉल अभी सुनवाने का, मैं देख रहा हूं कि जी सुनवा दूं, जो सेक्रेटरी साहब ने बोला कि जी वकार दगा साहब आप ईमेल कर दें और हम यकीनी तौर पे लाइव सेशन एक रख लेते हैं। 11 बजे का बोल के वो गायब हो गए। ठीक है, वो मिर्जा मसरूर साहब हैं, आपके बड़े हैं या जो भी हैं, लेकिन पहले आपके सेक्रेटरी को ये नहीं कहना चाहिए कि जी हमें बात आपको करनी है, क्योंकि मैं पागल तो नहीं हूं कि पोस्टर बना के रखूं, है ना, उस पोस्टर का मुझे बाउंड्री डी को स्पॉन्सरशिप तो नहीं मिल रहा, पेप्सी ने तो नहीं बोला, आपको 50 लाख देंगे आप इनको ले आइए, आतिफ असलम है, ऐसा तो नहीं है ना, ना स्पॉन्सरशिप है ना वो है, और अब वो रिपोर्टिंग भी हो रही है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये रिपोर्टिंग जो होनी है या फिर मना है, आप पहले मना कर देते, मैं वो पोस्टर नहीं लगाता। और ये मैं आपसे अभी अर्ज कर रहा हूँ कि आप वो सेक्रेटरी साहब से पूछें क्या वकार जगह को, पहले मैं चाहता हूँ वो बोले कि मैंने नहीं बोला, फिर मैं रिकॉर्डिंग दिखा दूंगा कि उन्होंने क्या बोली। तो आपके ख्याल में एक डिस्कशन के तौर पर सही लगता है कि या ये साहब मैं आपको बोलूं, आप बोले हाँ यार वकार साहब 11 बजे मुलाकात करते हैं और 11 बजे आप गायब हो जाए और उसके बाद जी मेरी रिपोर्टिंग भी शुरू हो जाए, ये मतलब लॉजिक नहीं समझ आ रहा ना। मना कर देते कि हमें नहीं आना तो मैं कोई और शो करता। मैं बोलूं एक मिनट जकात साहब, आपको हल बता रहा हूं, अगर आप बुरा ना बनाए तो मैं भी कुछ स्क्रीन शेयर करना चाहता हूं। ठीक है, मेरी ये स्क्रीन अगर आवाम को अगर आप दिखाएं, मैं आपको इसका हल बता रहा हूं कि ताकि आइंदा ना हो। आपको ये मेरी स्क्रीन नजर आ रही है? जी जी बोले। आपको मेरी स्क्रीन नजर आ रही है? एक मिनट रुके, स्क्रीन कैसे नजर आएगी आपकी यहाँ पे जब डायरेक्ट आप शेयर करेंगे तो आएगी ना? मैंने शेयर करती है। हाँ बताएं इसके बारे में क्या चीज़ है। जी जी, आपको नजर आ रही है ना, ये रियल इस्लाम। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ कि क्यों आपसे शिकायत क्यों हुई है लोगों को, मैं आपको इस मसले का हल बता रहा हूँ। हुआ ये है कि देखें, आपने प्रोग्राम को एडवर्टाइज किया और मैं भी ये प्रोग्राम को चलाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रीम यार्ड के ऊपर, एवरी संडे रात को 8 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आता है वो। ठीक है जी, होता यह है स्टीम यार्ड पर यह फैसिलिटी मौजूद है मेरे भाई कि आप लिंक वहीं पे शेयर करें, जिसने आपको कॉल करनी है वो कनेक्ट कर ले। आप देखें, मैंने आपको बार बार आज ये कहता रहा कि प्लीज ये देखें, सलाम, प्लीज सेंड मी द लिंक टू जॉइन एंड पार्टिसिपेट इन टुडेज प्रोग्राम, आई होप यू विल गिव मी एन अपॉर्चुनिटी, जजाकल्ला डॉक्टर मोहम्मद याया। अब मेरे भाई, मैं बार बार आपको भेजता रहा और मुझे पता है कि और भी दोस्त आपको भेजते रहे। आपने स्टीम यार्ड का लिंक जो कल वाला था, जो थोड़ी देर के लिए था, उसको खत्म कर दिया। जिन लोगों के पास वो लिंक था वो खत्म हो गया। ठीक है जी, आज वाला लिंक आपने शेयर ही नहीं किया। मुझे भी मैं
मैं बताने लगा हूँ मेरे भाई, मैं बताने लगा हूँ। हमारी सोशल मीडिया की एक अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक्टिव टीम है, ठीक है। हमें बाकायदा एक कंपेन चलानी पड़ी है, मैं आपको साफ बात बता रहा हूँ, कंपेन चलानी पड़ी है कि खुदारा इस प्रोग्राम का कहीं से लिंक ढूंढो तो कुछ तो भाई, और मेरी बात खत्म हो रही है मेरी भाई बात खत्म हो रही है। जो अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपने कहा मुझे तो पता ही नहीं था कि इस शो में क्या बात होनी है, सुनिएगा आपकी यहाँ पर वीडियो है, मुझे पता ही नहीं था इस शो में क्या बात होनी है, ये हवाले दे रहे हैं, मुझे तो पता ही नहीं था मैं आ गया। अब आप कह रहे हैं कि जी हमने कैंपेन चलाई और हमें एग्जैक्टली पता था क्या होना है, ठीक है। नहीं, मैंने ये नहीं कहा, लफाजी आपको आती है तो लफाजी मुझे भी आती है, मैंने ये नहीं कहा भाईजान, ट्विटर लफाजी ना करें मेरे भाई, ट्विटर के ऊपर लिंक गए हैं ना सबके पास, ट्विटर के ऊपर लिंक गए हैं ना सबके पास, मेरे पास नहीं आया। आप चेक करें, आप चेक करें, आप चेक करें, मेरे पास आए, आपके पास आपने ट्रांसमिशन को लाइक नहीं किया होगा, आपने सिर्फ ट्वीट किए होंगे, जब नहीं किए तो जिसने किए उसके पास लिंक गया, उसने आपको भेज दिया, वो भी अहमदी है जिसने भेजा, वो अहमदी है ना जिसने भेजा आपको, मैं आपको लिंक दिखा सकता हूँ जी। जी मैं आपको बताता हूँ, आपको ये कह रहा हूँ जिसके पास वो अहमदी है या नहीं है, मैं बताता हूँ आपको, मुझे तो बोलने दें यार, मुझे तो बोलने दें मेरे भाई, मेरे भाई मौलाना साहब के टाइम पे फिर ज्यादती की है आपने, मुझे तो मेरे भाई मुझे तो बोलने दें, आपको आप थोड़ी सी ना, मैं मतलब मुझे बात करने दें। हमें बाकायदा ऐसे ऐसे बंदे जो हैं हमारी टीम के करने पड़े, जिनको फिर 3200 ने जब आपको किया तो एक को लिंक मिल गया, फिर हमें भी मिल गया, ठीक है। यहां तक आने मुझे एक टोपी ड्रामा करवा दिया कि उनके कॉलर ने बोला जी आप ईमेल करें वकार साहब, बिल्कुल वो रात को अवेलेबल होंगे। मैंने कहा ठीक है जी, कॉल रिकॉर्ड करके मैंने रख लिया अपने पास, मैंने कहा आप जी बताएं, उन्होंने कहा जी आप ईमेल में तफसील लिख दे, सवालात लिखे और उन सवालात से डिविएट नहीं हुईगा। मैंने कहा बेहतरीन हो गया, सवालात भेज दिए, हर चीज हो गई और रात को फिर अब कॉल नहीं उठाई गई। फिर उसके बाद मुझे कहा गया जी कि जी अभी नहीं आ सकते। मेरा सवाल यह है कि आप पहली कॉल में ये बोलते वकार सका हम नहीं आना चाहते, ये जो शरारती अंदाज है ना आप लोगों का कि शरारत करना ये है गड़बड़, तो आपको सूट नहीं करता, ये कोई 16 साल के बच्चे थोड़ी हैं आप, ये इसको बुला लेते हैं फिर बोले मैं तो नहीं आ रहा। भाई आप बोले मैं हमें बात नहीं करनी वकार सका, यू आर नॉट एलिजिबल, यू आर नॉट अप टू दैट स्टैंडर्ड, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, जो भी आपके प्रोटोकॉल्स है। अब बोले जी खलीफा जो है हमारे वो आम लोगों से बात नहीं करते, वो सिर्फ उनसे बात करते हैं जो हैवी चैरिटी दें, या जस्टिन ट्रूडो हो या फिर किसी मुल्क का प्रेसिडेंट हो, पकार जगह से बात नहीं करता, बात खत्म हो जाती। वो पूरी कन्वर्सेशन मैं अभी यहाँ इसलिए नहीं डालना चाहता कि वो एक इंतजार फैलाएगी कि वकार जगह ने पब्लिसिटी के लिए किया, लेकिन जब आपके लोग कहेंगे नहीं ऐसा नहीं हुआ तो मैं वो डाल दूंगा। और ये रिपोर्टिंग भी दिखा रही है मेरे भाई कि आपको भी प्रोटोकॉल फॉलो करने हैं, अगर आप उतने ट्वीट नहीं करेंगे आपके पास लिंक नहीं आ सकता। अगर आप लिखे अस्सलाम वालेकुम वकार जगह साहब मैं आना चाहता हूं, मेरे पास 1000 ट्वीट आते हैं, उसमें से जो ज्यादा ट्वीट करता है उसके पास जाता है। आप में से जिसके सोशल मीडिया वाले ने ज्यादा ट्वीट किए उसके पास लिंक चला गया, उसने आपको दे दिया। मैंने आपको कहीं काटा नहीं है इस पूरी डिस्कशन में, कहीं रोका नहीं है, मैं हट गया बीच में से। तो अगर मुझे आपको काटना होता या मुझे कहना होता नहीं, तो जो आप अपने पर्सनल हुए थे ना, फैमिली पे आए थे, तो फैमिली पे आने पर तो डंडा चढ़ा दिया जाता है बड़े बड़ों के, तो वो अभी मैंने आपको बोली नहीं कोई बात। मैंने कहा ये फैमिली कहां से लेकर आ गए भाई बीच में, कि जी आपकी फैमिली भी ये होगी, तो मैं अभी आपको ये बात कह रहा हूं कि मैंने आपकी फैमिली, आपके अब्बू, या ये नहीं पूछा कि आपके शनाख्ती कार्ड पे फादर की जगह पे कितने लोगों के नाम लिखे हैं, बिल्कुल ऐसी कोई गंदी बात नहीं थी आपने की, मैंने फिर भी आपको बोला कंटिन्यू करें। और अब आप पता क्या करें कि जी मुझे पता था कि ये ऐसा हो रहा है, हमारी सोशल मीडिया कैंपेन चल रही थी, तो ये तो यार ऐसी ज्यादती वाली बात है कि आज का शो आपके लिए डिजाइन नहीं हुआ था, मिर्जा मसरूर साहब के लिए हुआ था, उनको कहना चाहिए था सेक्रेटरी को कि मुझे नहीं आना, हमें आपसे बात नहीं करनी, तो ये शो होता भी नहीं। आपको क्या लगता है उस पोस्टर को बनाने से क्या पेप्सी का स्पॉन्सर मुझे मिल रहा है? क्यों आपके बंदों ने ओके किया, क्यों आपने आके फिर बोला जी मुझे तो पता ही नहीं है, फिर ये हवाले दे रहा है? भाई पता तो था ना क्या बात हो रही है, या नहीं पता थी? जी जी आप बोल लें, अब आप बोलेंगे, आप बोल लें, अब आप बोल लें, जी बोले। थैंक यू वेरी मच। बात यह है मोहतरम के मैंने आपको इस सारे मसले का हल बताने लगा था, आप जज्बाती हो गए, हल मैं बता दूं, मैंने कहीं आपको ये बोला कि आपका मुंह सुअर जैसा लगता है? नहीं बोला ना,
ये ज्यादा क्या आप जज्बाती हो रहे हैं, ये पर्सनल ना हो। मैंने आपके पूरी उस डिस्कशन में कहीं ये बोला कि आप ऐसे लग रहे हैं, आपकी फैमिली ऐसी है, कहीं नहीं बोल रहा। आप फिर कहते हैं जज्बाती हो गए। प्रॉब्लम आ रहा है यहां पर। मैं आपसे बड़े तहम्मुल मिजाजी से ग्लोबल बात कर रहा हूं कि आपके मिर्जा मसरूर साहब ने ओके, उनकी जो भी सेक्रेटरी थे, जो नंबर लिखा है मुझे नहीं पता, सेक्रेटरी थे जो, ओके किया तो मैं आया। मैंने ये तो नहीं बोला कि आप मोटे लग रहे हैं, आप भद्दे लग रहे हैं, ये नहीं किया करें। आप बोले हाँ मैं ये बात करना चाहता हूं कि क्यों नहीं हुआ, क्या वजह थी, और हामी भरते हुए आप बोलते नहीं यार हमें नहीं आना। हाँ क्यों कर दी उन्होंने, ये मैं पूछ रहा हूं। आप मेरे से पूछ रहे हैं इस बात को या कोई और आपको नजर आ रहा है? अच्छा ठीक है, बात ये है जब मैं उस काफी शरारत है आप में, मैं फिर कहूंगा मेरे भाई हौसला पैदा करें बात सुनने का, तो फिर आप कहेंगे मैं पर्सनल हो गया हूं। ठीक है, देखें अब मैं आपने कितना कुछ नहीं कह दिया, लेकिन कह दिया है मेरे बारे में, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह इन्नल्लाह मसाबिरीन। मैं अब आपको टू दी पॉइंट आपकी बात करता हूं। आपने कहा कि मुझे पता नहीं था, फिर आप कहते हैं कि नहीं मुझे पता था। मोहतरम मेरे भाई, मैं आपको ये बता रहा हूं, जब मैंने कहा ना कि मुझे पता नहीं था, तो मैं उस वक्त मुअय्यन तौर पर यह बात कर रहा था कि वो मौलवी साहब कौन सा टॉपिक डिस्कस करना चाहते हैं। मुझे नहीं पता था, मैं उस टॉपिक की बात कर रहा था। ठीक है, प्रोग्राम का तो मुझे पता था कि आज प्रोग्राम हो रहा है, प्रोग्राम का पता था तो मैंने वहां पे आपको मैसेज भेजता रहा हूं मुहतरम। ठीक है, दोनों बातों को गड़मड़ आपने कर दिया है, मैं माजरत खा हूं, मैं शायद समझा नहीं सका। अच्छा, दूसरी बात यह है, मैं आपको हल बता रहा हूं। बहुत अच्छी बात है, आप अगर जमात अहमदिया मुसलमान से के बारे में डिस्कशंस करवाना चाहते हैं जरूर करवाएं, लेकिन उसका एक मैं आपको बताता हूं कि कौन किस तरह से डिस्कशन हो सकती है, और अवाम और हमारे एमडी भी आपको इस बात पे पसंद करेंगे। आप इस तरह करें, टॉपिक मुकर्रर करते हैं मोहतरम, ठीक है, मौजू मुकर्रर करें, हमारी तरफ से भी एक दो आदमी हो जाएंगे, बल्कि एक ही हो, ज्यादा फिर शोर पड़ जाता है एक से ज्यादा का, और फिर उससे ये होगा कि मौजू पता हो, वक्त पता हो, वो जो लिंक है जिसने कॉल करनी है, जो हमारी तरफ से हो, वो लिंक शेयर हो जाए उनको, वो दोनों बात करें और अवाम जो है वो आराम से सुने। ठीक है, उससे ये होगा आपका प्रोग्राम जो है उसकी रिपोर्टिंग भी नहीं होगी। जब पता होगा कि मुझे लगता है कि आज अहमदी भाइयों को ये गया है कि उनके साथ अनफेयर सलूक हुआ है, ठीक है, इसलिए रिपोर्टिंग होती है। मैं आपको बता रहा हूं कि शायद ये लगा उनको अनफेयर, आपको कहीं रोका कहीं काटा? नहीं, मैं देखें, वो मुझे रोकने की एक और बात है, और इस प्रोग्राम में आने से पहले जो पापड़ बेलने पड़े मैं उनकी बात कर रहा हूं मेरे भाई। मेरी बात तो मिर्जा मसरूर साहब को अभी आप कॉल पे ला सकते हैं? नहीं ना, आप कहेंगे जी हमारे खलीफा वक्त है, वो तो ऐसे नहीं आएंगे। मैं बोल रहा हूँ प्रोटोकॉल वकार ज़का भी भाई कोई चीज है, ऐसी उठ के हर कोई नहीं बात कर सकता मेरे भाई। वकार ज़का होगा, लेकिन कहाँ मिर्जा मसरूर अहमद साहब और कहाँ वकार ज़का? कहाँ मिर्जा मसरूर, कहाँ वकार ज़का, ये भी बात है। कहाँ नहीं, कहाँ वकार ज़का, ठीक है ना। इसलिए मेरे भाई देखे, वो एक लाख, देखे मेरी बात सुने, बुरा ना मनाइएगा, वो लाखों अहमदी मुसलमानों के लीडर हैं, ठीक है ना। मैं आपको बता तो रहा हूँ कि फिर उनको कहना चाहिए था उनके सेक्रेटरी को कि हम इंटरव्यू नहीं देंगे। मौजूद नहीं था मेरे भाई, हुआ का मुझे नहीं पता। अच्छा कॉल सुनवा दी तो आप एमडीए छोड़ देंगे? क्या मतलब कॉल सुनवा दो कि उन्होंने ऐसे उगलेबाजी की तो छोड़ देंगे एमडीए? मैं अगर यहाँ पे एक बात करके कहूँ कि आपकी ऑफशोर कंपनी वाले पूरी बात मैंने गलत साबित कर दी, आप एमडीए हो जाएंगे? मैं पहले सवाल मेरा जवाब दे, जो कल आपने किया था सवाल के जवाब में सवाल नहीं होता। नहीं, मैं एमडीए इसलिए नहीं छोड़ूंगा कि मैं एमडीए को अल्हम्दुलिल्लाह सच्चा समझता हूँ। दूसरी बात यह है, मेरा जवाब आ गया, उनके सेक्रेटरी ने ईमेल करने को लिए क्यों बोला मुझे? ईमेल आपने ईमेल कर दी ना, तो ईमेल करने के लिए बोला था यार उन्होंने 11 बजे का टाइम। मैं आपको कॉल सुनवाऊं तो आप हैरान, मैं अभी कॉल इसलिए सुना रहा कि वो पर्सनल प्राइवेसी के अगेंस्ट होती है। फिर आपके बंदे आ जाएंगे, अच्छा बंदे क्या करेंगे, थोड़ी देर रुकेंगे, बात ही सुनेंगे, रिपोर्ट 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 रिपोर्ट, ये है ज्यादती वाली बात। अगर कॉल चुनाऊंगा तो वो कहेंगे जी यूट्यूब को ये देखें जी, इन्होंने हमारी प्राइवेट कॉल सुना दी, साइबर क्राइम के कानून के खिलाफ है। चले अब आपने आपका सवाल का जवाब दे दिया, अब आप मेरे सवाल का जवाब दें। जो कल मैंने तो कह दिया कि मैं जमात अहमदिया को नहीं छोड़ूंगा अल्हम्दुलिल्लाह। आपका सवाल भी गलत है, मैं बता तो रहा हूँ, पानामा लीक हो या कोई भी चीज आ जाए, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ
कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के किसी भी मानने वाले को कभी भी मैं नहीं मानूंगा, चाहे मेरे सामने आके दज्जाल खड़ा हो जाए, कोई भी ये बोलते, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट 100% मेरे ओपिनियन के मुताबिक गलत है। जैसे अगर मैं सिगरेट नहीं पीता और आप पीते हैं, तो मैं आपको कहूंगा सिगरेट पीते हैं या नहीं पीता। मेरा पॉइंट ये है, आपकी पूरी तहरीक मेरे मुताबिक मेरी पूरी फैमिली, मेरा पूरा खानदान बचपन से आज तक लड़ता आया है इस बारे में, और अभी भी मैं आपको बता रहा हूं कि यही बात जो आपने की है, ये मेरे लोगों ने भी बोली थी कि जैसे बोलोगे तो फंडेड या तुम कादियानी, दो बातें होंगी। मैंने हाँ ठीक है ठीक करते हैं। तो यहां पर मैं आपको ये क्लियर कर दूं, इस जमात का कॉन्सेप्ट पूरा का पूरा चैरिटी के अराउंड घूमता है। मैं कभी भी कुछ भी हो जाए नहीं आ सकता, नहीं कन्वर्ट हो सकता, नहीं मानूंगा। आपकी मर्जी है, देखिए मेरी, देखिए बात यह है, मेरे मैं अब अपने लिहाज से बता देता हूं, मैंने कुरान पाक का अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता हूं अल्लाह के फजल से, कुरान पाक का भी जो कॉन्सेप्ट है वो बार बार जहाँ पे इस बात पे होता है ना कि अकीम सला, और साथ ही होता है आतुल जका, ठीक है। तो पैसे का कॉन्सेप्ट जो है ना, जो आप कह रहे हैं मेरे मोहतरम, अगर आपको पता हो, अगर जरूर पता होगा, कुरान पाक में भी दीन के लिए पैसा खर्च करने का कॉन्सेप्ट तकरीबन हर रुकू, हर रुकू और हर चैप्टर में घूमता है। तो हम तो इस्लाम को फॉलो करते हैं मेरे भाई, आपको अगर अच्छा नहीं लगता तो मैं आप ही की वीडियो आपको दिखा रहा हूँ, और ये देखिएगा और अप्रिशिएट कीजिएगा इस चीज को कि अकबर चौधरी साहब को तो हमने कट किया हुआ है लेकिन आपको रखा हुआ है। तो प्लीज जाके अपनी जमात में ये जरूर बताइएगा कि वकार जका ने ओपन ग्राउंड दिया था, वो ये नहीं कर रहा था कि मुझे म्यूट कर देता था और दूसरे को बोलने देता था। नहीं नहीं नहीं, बहुत अच्छी बात है, अच्छी बात है। और ये भी बताइएगा कि मैंने अपनी फैमिली के ऊपर बिला वजह हिट किया, फिर भी उसने कोई मुझे इस तरह नहीं बोला, और उसने बोला चाहिए जी कंटिन्यू रखें। मेरी जगह कोई और होता कहता भाई इसको तो पहले हटाओ। तो मैं कोई एडिट नहीं कर रहा चीज, मैं अब आपको दिखा रहा हूं कि रबुआ में एक गैर कानूनी जगह पे कब्जा कैसे हुआ है। आप इसको डिनाई कर सकते हैं, डिनाई कर सकते हैं, मैं आपको फैक्ट दिखा रहा हूं, ठीक है। फैक्ट दिखाने के बाद आप बता सकते हैं। और हम फिर कोई बात कर रहे हैं कि कोई पर्सनल नहीं है जी हर चीज पे, किस तरह से रबुआ में कहा जाता है जी जुल्म हो रहा है और किस तरह से कब्जा हो रहा है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ जी। ये देखिएगा जी, फुटेज आ रही है आपके पास, ये आ रही है फुटेज जी? जी आ रही है जी। ये रबुआ में गैर कानूनी जमीन के ऊपर कैसे किया हुआ, ये देखिएगा। उनसे भी मैं कहूंगा कि फौरन तौर पर इसको रुकवाया जाए, इससे पहले कि
हम एहतजाज करें या कुछ करें। जी जी आइए साहब, मैं रेकमेंड ये करूंगा आपका, आप म्यूट हुए हैं। जी जज़ाकअल्लाह, आप आवाज आ रही है, आवाज आ रही है आप। जी अच्छा, अच्छा। यही सब मैं जी जी बिल्कुल मैं रिक्वेस्ट ये करना चाहूंगा कि पूरे इस प्रोसेस को मेरा आज जो पॉइंट ऑफ व्यू था, और ये चीज आप अप्रिशिएट करेंगे कि कोई भी टीवी होस्ट मीडिया का ये टॉपिक नहीं उठाता, कोई भी नहीं उठाता, क्योंकि दो जे आमिर लियाकत साहब के वीजों के ऊपर आप लोगों ने रिपोर्टिंग की हुई है और चीजों के ऊपर बहुत सारा मसले मसाइल किए हैं कि उनको वीजे नहीं मिलते अब, ठीक है। बड़ी क्लियर बात है, उन्होंने गलत बात भी की थी, मैं अभी ये कह देता हूँ, मारने मुड़ने की बात नहीं करनी चाहिए, ठीक है। मैं कहूँ जी यार आपका कदम, दिस इज रॉन्ग, आई कंप्लीटली, बट आप ये भी अप्रिशिएट करेंगे कि आप 100% सही नहीं हो सकते। द मोमेंट यू स्टार्ट सेइंग यार तुम ऐसे हो, तुम का मतलब ये हो गया कि मैंने पॉइंट आउट कर दिया। ये मैंने आपको जो कब्रिस्तान दिखाया है, ये एक इलीगल कब्र है जिसके ऊपर एक पिटिशन भी मेरी फैमिली में से ही एक बंदे ने फाइल कर दी है कि जी ये इलीगल कब्जा है, ठीक है। वो पिटिशन फाइल करने से हमें पैसे नहीं मिलने ना फेम मिलनी है। पॉइंट ये कि इंसान का ना दिल दुखता है इस बात से कि हाँ यार एक गलत काम हो रहा है। कब्रिस्तान का चंदा नहीं होता, वीआईपी कब्रिस्तान नहीं होता, ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है, ये हमारा अपना मानना है। और जो मैं फिर वहीं पर आ जाता हूं कि मेरा इस पूरे शो को करने का और मिर्जा मसरूर साहब को बुलाने का मकसद ये नहीं है कि हजरत ईसा के आने जाने के ऊपर बात कीजिए, फाइनेंसेस के ऊपर मेरे पास यहाँ लातादाद कादियानी मौजूद हैं, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अप्रोच करते हैं डिफरेंट कामों के लिए, ठीक है। अच्छा, मुझे ये आइडिया कैसे आया होगा कि जी रमजान में मुझे कादियानियों पर शो करना है पहली बार, और दो दो घंटे का करना है, क्योंकि आपके ही कादियानी हजरात हैं जिन्होंने प्रूव करके, ये वीडियो भी उन्होंने भेजी हुई है, मेरे पास तो रबुआ की वीडियो नहीं आने वाली, क्योंकि मैं रबुआ तो गया नहीं, ना ही मैंने प्लान करके मंगाई होगी। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि मुझे आप छोड़ दीजिए, आपकी अपनी जमात में लोग बहुत सफर कर रहे हैं, बहुत तंग आए हुए हैं, और यकीन मानिए मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगा कि इस वक्त मेरे पास एक लिस्ट मौजूद है जो कह रहे हैं कि हमसे चंद, मैं आपको एक गिटारिस्ट का नाम बताता हूँ, आमिर जकी नाम है उसका, ठीक है। हमारी मीट जब पहली दफा मुझे कादियानियत का पता चला, वो आप लिख लीजिए अपने पास बेशक, 2016 में मुझे पहली बार पता चला कि कादियानी क्या होता है, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि मेरा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट नहीं है इस तरफ। पता ही चला जी कि रमजान में ईदी ट्रस्ट में उनकी कब्र को उनके उनको छोड़ दिया गया, ठीक है। और मैं गया, मैंने कहा इनको दफन क्यों नहीं कर रहे, तो उन्होंने बताया स्टील टाउन में एक कब्रिस्तान है कादियानी का, और वहां इसलिए दफन नहीं कर रहे क्योंकि ये जो है म्यूजिक से ताल्लुक है इनका, इनको अलग कर दिया गया था और इन्हें चंदा नहीं दिया हुआ। मैंने कहा चंदा नहीं तो कहीं भी दफन कर देते हैं, फिर उनकी फैमिली इन्वॉल्व होगी, इनका वकार था आप क्यों बोल रहे हैं हमारे बारे में ये वे, और बाद में मतलब अगर मैं ज्यादा बोलूंगा तो उनकी फैमिली पे भी प्रॉब्लम होगी, तो मैंने उन्होंने मुझे जो भी बोला मैंने बोलने दिया। उसके बाद ये जो स्टील टाउन का कब्रिस्तान है इसके अंदर बाकायदा रखा हुआ है कि जी फलाना दफन हो सकता है, फलाना दफन नहीं हो सकता, सही। तो मेरा वहां से रिसर्च करने का ये शुरू हुआ कि कादियानी कौन क्या, और ये आप पे नहीं, मुझे लोग कहते हैं कि मैं गौहरशाही का मानने वाला भी हूं, क्योंकि मैंने लंदन में काफी टाइम गुजारा है, गौहरशाही साहब के जो रिप्रेजेंटेटिव है वहां पे उनके साथ बड़ा टाइम गुजारा है, उनकी मजलिसों में भी बैठा हूँ, और मैं आपके जलसा सालाना जब मिर्जा ताहिर अहमद होते थे तब अटेंड भी किया, और वहां मैंने ये भी देखा कि अफ्रीका से जो लोग आए हुए हैं, तंजानिया से जो गरीब है जो रोटी के ऊपर मुसलमान हो जाते हैं, और अफ्रीका के बादशाह आए हुए हैं, तो मैंने उन पॉइंट्स को नहीं ला रहा कि जी अफ्रीका के बादशाह को टिकट देके क्यों बुलाया, या अफ्रीका में तंजानिया के लोग ही मुसलमान क्यों होते हैं, और अगर 3-3 लाख मुसलमान हो रहे हैं तो आपके जब MTA का चैनल ऑन एयर आता है तो उस ऑन एयर आने में उनके व्यूअरशिप सिर्फ 10,000 होते हैं, मुझसे भी बार दफा कम होते हैं। तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि पॉइंट मेरा ये है कि जो अहमदिया जमात का फाइनेंस का इशू है, देखिए आप ह्यूमन ही है ना, नाउज़ुबिल्लाह नबी तो नहीं है, ना कोई और नबी आपकी जमात में, तो जैसे मुझसे कोई गलती हो सकती है इसलिए अहमदिया जमात से भी गलती तो हो सकती है, या आप समझते नहीं मिर्जा मसरूर साहब से गलती नहीं हो सकती? अगर तो आप ये कहेंगे गलती नहीं हो सकती तो डिस्कशन यही खत्म हो जाएगी। अगर आप कहते नहीं ह्यूमन है, he can make comparison Panama and that can be an error, ये बात हो रही है, गलती हो सकती है या नहीं हो सकती, ठीक है। मैं अच्छा, पहली बात तो ये है, आपने वो जो अकारी मोहम्मद ज़ियाउल्लाह सियालवी साहब की वीडियो दिखाई, ये मैंने पहले वीडियो देखी हुई है, ये जो भी आपने दिखाई थी, इससे एक बात वो साबित होगी जो मैं पहले अर्ज कर रहा था आपके प्रोग्राम में कि पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली दो तरह की हुकूमतें चल रही हैं,
आप गए कोर्ट में ले गए, कोई बात नहीं, आपने जो भी आप लीगल रास्ता इख्तियार करें। अब आप ये बताएं किसी भी आलिम का, किसी भी मौलवी साहब का इस तरह से उठ के एक कब्रिस्तान में जाके इस तरह की बातें करना, क्या आपके नज़दीक ये कानूनी तौर पे ठीक है? क्या उनको ये नहीं चाहिए था कि कोई कानूनी चाराजाई करते, बजाय इसके कि वहां जाके खाम खां का एक रोब डाल के एक बेचारे वो गरीब आदमी जो वहां पे खड़ा था उसको जो जो सुनाने लगे। ठीक है, ये मैंने यही बात की थी वो पहले कि हमें दो तरह के लोगों से दो तरह की पाबंदियों का सामना है, हुकूमत अलहदा है और मौलवी हजरात अलहदा हैं। फिर प्यारे भाई मैंने आपसे बात, आपने ये बात की कि जो MTA है उसके ऊपर 3-3 लाख जो है वो अगर आपके लोग हैं तो MTA पर सिर्फ 10,000 क्यों उसकी जो होती है व्यूअरशिप, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आपको शायद गलती लगी है इस बात पे, मैं आपको सिर्फ बताना चाहता हूँ कि हमारा जो TV है वो ना सिर्फ ये है कि वो MTA जो है वो ऑनलाइन आता है, बल्कि जो हमारा TV है वो अल्लाह के फजल से बाकायदा एज ए TV स्टेशन भी आता है। तो हमारे जो अक्सर, मैं भी अक्सर MTA को TV स्टेशन के जरिए यानी TV के जरिए देखता हूँ, ना कि ऑनलाइन, और वो आपको पता नहीं होता कितने लोग देख रहे हैं, इसलिए अपनी तसीह कर लें। फिर आपने आखिरी जो बात की कि लोग नाखुश हैं, तो मैं आपको सिर्फ याद दिलाता हूँ कि ये जो नाखुशी वाली बात है ना मोहतरम, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी बाज़ लोग नाखुश थे। आपको याद होगा वो जो बद्दू ने हमारे प्यारे नबी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गर्दन के ऊपर वो बाकायदा चादर डाल के, तो ये कहा था खुदा का तकवा इख्तियार करो, खुदा का तकवा इख्तियार करो, नऊज़ु बिल्लाह, हालांकि वो अल्लाह के नबी थे। फिर हजरत अबू बकर से बड़े बड़े कबायर सहाबा, और आपको पता है वो तो बागे फिदक वाला जो वाकया था, नाखुश थे। हजरत उस्मान के ऊपर इतने नाखुश थे कि खलीफा वक्त की शहादत हो गई। ठीक है मेरे भाई, तो इसलिए ये जो नाखुशी वाला अंसर कम ज्यादा ये इस्लामी तारीख का हिस्सा रहा है। अगर आपको बाद लोग मिले हैं तो होंगे नाखुश, लेकिन हमने ये देखना होता है, मैं आपको पते की बात बताता हूँ, हमने ये देखना होता है कि बहसियत मजमुई एक निज़ाम, अगर एक निज़ाम है तो वो बाकी निज़ामों से बेहतर है या नहीं। हमारे नज़दीक, और ये मेरा अपनी मुशाहदा भी है और लाखों अहमदियों का अल्हम्दुलिल्लाह मुशाहदा है, कि हम जिस निज़ाम में खिलाफत में रोए गए हैं ये अपनी ठीक है, जब देखें निज़ाम खुदाई है लेकिन इंसान चला रहे हैं, जब इंसान चलाते हैं तो गलतियों का एहतमाल रहता है। हमारे खलीफा वक़्त भी उसके ऊपर बार बार खुतबात में हमें जो है निशानदेही करते रहते हैं, लेकिन बहसियत मजबूरी मैं जो अर्ज कर रहा हूँ, निज़ाम खिलाफत में परोए हुए अहमदी मुसलमान बदरजहा बेहतर निज़ाम से मुंसलिक हैं एज कम्पेयर टू, आप बाकी देख लें हमारे जो देवबंदी भाई हैं, बरेलवी भाई हैं, मैं बाकी नाम नहीं लेता, लेकिन आप देख लें तितर बितर हैं बेचारे, एक आवाज़ पे नहीं बैठते हमारी तरह, एक आवाज़ पे खड़े नहीं होते। वो जो एक यकजहती है और वो जो हम मिल के उसका फ़ायदा देखें, पूरी दुनिया में हम अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का पैगाम पहुँचा रहे हैं, कुरान पाक के तराजम हो रहे हैं, लिटरेचर तकसीम हो रहा है, तो नहीं मैं कह रहा हूँ कमजोरियां होंगी, लेकिन भी तो देखें ना। देखिए अगर मुझे लंबी कर दी हो तो मैं कितनी लंबी कर सकता हूँ, टू द पॉइंट बात करें ताकि और लोगों को भी मौका मिले ना आने का। हमें तो नहीं पता कौन और कहाँ से क्या है, हमने कहा जी ठीक है जी लिंक जिसको मिल गए आ जाए। आप ये भी अप्रिशिएट करें कि हमें नहीं पता आप कौन है, आपकी मेरी कभी सलाम दो हुई नहीं, आपको लिंक कहीं रोकने की कोशिश की अभी? नहीं नहीं नहीं, अब तो डिस्कशन हो रही है, मैं तो आपको अप्रिशिएट कर रहा हूं जनाब। मैं ये कह रहा हूं कि देखें एक एक लर्निंग होती है ना, देखें लर्निंग प्रोसेस ये है कि ठीक है आपकी फील्ड डॉक्टर है तो आप, मैं आपको पैनाडोल खाऊं तो आप बोले नहीं वकार से का पैनाडोल ऐसे नहीं ऐसे खाते, तो मैं एज अ होस्ट आपको एक समझाने की कोशिश कर रहा हूं। दो चीजें होती है, एक तो डिस्कशन में ना लंबी नहीं करते, मुख्तसर रखते हैं, जो बात हो रही है वो करते हैं, दूसरा किसी के पर्सनल अटैक नहीं करते। ये मैं आपको बताऊं, ये तो वकार जका था जो एकदम हल्का फुल्का उछल कूद करके चला गया। मेरी जगह कोई और होस्ट होता या कोई और होगा ना, वो क्या करेगा, अपनी पूरी टीम को बोलेगा कि लगो पीछे यार, कभी याया साहब आए तो इनको देखो। क्योंकि मैं आपको वैसे बता रहा हूँ, कादियानियों के जब कत्लो गारत मैंने पिछले 2 सालों में रीड किया ना, मुझे 2 साल हुए रिसर्च करते हुए, सच्ची बात है, आपने तो मेरे पूरे खानदान को ही कादियानी कर दिया। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि 2 साल में मैंने ये रियलाइज किया कादियानी कत्ल क्यों होते हैं, ठीक है, कादियानियों को क्यों मारा जाता है, इसलिए
कि जिस किस्म की शरारत, जिस किस्म की डिस्कशन करते करते जहां पर बात हो रही होती है ना, एकदम वो एक अजीब सी बात करते हैं, तुम्हारी फैमिली ये होगी, तुम फंडेड हो, दूसरा अब दूसरा जरूरी तो नहीं है कि दूसरा इलिटरेट हो, दूसरा गांव देहात का भी हो सकता है ना, तो वो एकदम उछल कूद करना शुरू कर देता है कि यार तुमने मुझे कैसे बोला, और हर किसी का रिएक्शन है। तो मेरी पर्सनल एडवाइस है कि आप अपनी जमात में बताइए कि जब भी कोई डिस्कशन हो पर्सनल बात ना करें, दूसरी बात लंबी ना करें, जो बात हो रही है उस पर करें। देखिए मैंने आपके ऊपर ना स्क्रीन पूरी लाके छोड़ दी, पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि अहमदी कादियानी को बुलाओ, ये लो भाई हमारे मीडिया पे आके, ये लो पूरा टीवी तुम्हें मिल गया। और यही बात मैं अभी कह रहा हूं आपसे कि मिर्जा मसरूर साहब से जो बात हुई थी, क्या आप मिर्जा मसरूर साहब, देखो मैं अभी आपके साथ दलाल नहीं पेश कर रहा, मैं कह रहा हूं क्या मिर्जा मसरूर साहब को आप कह सकते हैं मेरे बिहाफ पे कि आइए और इल्मी डिस्कशन, कोई बदतमीजी नहीं, कोई गंदी बात नहीं। लेकिन अगर आप ये कहते हैं नहीं वकार जगह का लेवल नीचे है उनका ऊपर है, वो भी आप बता सकते हैं कि नहीं नहीं तुम नीचे लेवल के, हम नहीं आएंगे, मिर्जा मसरूर तुमसे बात नहीं करेंगे। अब देखें आपका ये इंटरनेट रुका हुआ है, मैंने कोई जादू नहीं किया हुआ, इंटरनेट रुका हुआ है। ये आपका है यही साहब, मेरा नहीं है। हेलो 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 हेलो, ये मैंने नहीं किया भाई, खुद ही हुए हैं जो भी हुआ है। और जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो वालेकुम अस्सलाम, बड़ी मेहरबानी आपने किया इस मौके पे, आप कहाँ चले जाते हैं, आकर चले जाते हैं लोग, ये मुझे मैं आपको एक कर्ज करूं, मैं यानी ये आपने मुझे सिखा दिया है लाइव आने का तरीका का, जो है ना अभी खुद ट्राई किया, सब कुछ किया। एक मिनट जी, आवाज आ रही है आपको? हेलो जी जी जी, असल में हमारे यहाँ थोड़ा सा सिग्नल प्रॉब्लम है। हेलो हेलो, देखिए मैं जितने कादियानी हजरात है उनसे कह रहा हूं, ये जो आपने रिपोर्ट की है तो अभी 24 आवर्स के अंदर अंदर मेरा अकाउंट जो है वापस आ जाएगा, कि आपकी पावर है तो हमारी भी है, यूट्यूब पे भी ऐसे ही होगा। लेकिन बच्चों वाली हरकत नहीं करनी चाहिए बेटा, रिपोर्ट करना, हटा देना, क्योंकि आपको पता है कि इस वीडियो में क्या बात हो रही है, चंदे की, चंदे फ्रॉड की। तो अगर ये कादियानी डरते नहीं तो कभी भी ये रिपोर्ट नहीं करते, और मैं रिपोर्टिंग की लिस्ट भी दिखा सकता हूं। और फिर मैं बता सकता हूं कि देखें मैंने मिर्जा मसरूर साहब को बुलाया था, उन्होंने अगर ओके नहीं किया होता मैं कभी यहां लिस्ट नहीं डालता। उसके बाद एक पूरा है वो चला दिया वकार जका फंडेड, वकार जका कादियानी, वकार जका, ये ऐसी बातें पता क्यों करते हैं, ताकि देखने वाले अरे ये हो रहा था। अकबर चौधरी साहब ने भी ये बोला। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम यार, आपने कादियानी मना दिया, वो मैं हैरान हो गया हूं। आप यानी इसी बात से, असल में इन्होंने आपको मशकूक करने के लिए, ताकि लोग जो हैं वो आपके खिलाफ हो जाएं, और कि आप किसी एजेंडे पे काम कर रहे हैं सब कुछ। हजरत ये ऐसे ही करते हैं, ये मुल्क और कौम के साथ भी जिस तरीके से करते हैं, इनके साथ जो है इनके फ्रॉड आप और हम समझ नहीं सकते। ये इतनी बड़ी इस बंदे ने चाल है। कल वाले बंदा जो था, कल वाले बंदे ने बोला वकार जका को खत्म नबूत वालों ने हायर किया है और पैसे दिए हैं, आज वाला कहता है कि तुम्हारी पूरी फैमिली कादियानी है। वैसे मैं बड़ा खुश हो रहा था जिस तरीके से वो पानी पी रहे थे ना साहब, और सब कुछ हो रहा था। अच्छा उनको चाहिए था जवाब देते, ठीक है ना जी। अच्छा, और जवाब देते आप इजाजत तो उनको मैं ले लेता हूं ताकि एक डिस्कशन हो सके, ले लूं? नहीं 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 करना चाहता, वजह यह है क्योंकि मैं इस मामले में बहुत हसास हूं, ठीक है। उमर सिद्दीकी साहब के आपका जो हसासीपन है वो दिखाएं, इनको पता चलना चाहिए कि अगर किसी के साथ कुछ करें तो कैसे सीख होता है। मैं आपको एक कर्ज करूं, मैं उमर सिद्दीकी साहब की तरह जो है ना नरम गोशा रखने वाला नहीं हूं। नहीं रखे ना जी, मैं चाहता हूं। मेरा सिर्फ इतना सा इतनी सी बात है, मैंने इनसे ये सिर्फ कहा था। जी जी, मैंने आप फील देकर इनसे बात करें, लेकिन डॉक्टर साहब ये देख ले, अब ये काजी साहब है, ये कारी साहब है, ये वो हल्के वकार जगह या वो नहीं है जो तमीज से बात करेंगे। आप पर्सनल हो, तमीज से बात करें, मुझे हमें इनसे जाती तौर पे कुछ नहीं है। अरे हम तो
अगर कोई जानवर का बच्चा हो ना, तो अगर उसको भी कुछ हो रहा हो तो हमें तकलीफ होती है। इनके साथ जो हमें दुश्मनी है या इनके साथ हमें नफरत है, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा की खातिर है कि इन्होंने ये सब कुछ किया। अच्छा, मेरी आज जो आपकी वो चंदे और वाली बात थी और वो जो कब्रिस्तान था यहिया साहब, जी जी जी, मैंने वीडियो की और वो क्या नाम है रबवा के पास मैंने बनाई थी, क्योंकि आपका कहना है कि जो मौजू है उसके ऊपर हम आए। जी जी जी। तो वो जगह पे आप लोगों ने कब्जा किया हुआ है, जिसका यानी उस पर आप क्या कहेंगे? अच्छा, पहली बात तो यह, जज़ाकअल्लाह जी, पहली बात तो यह है कि सिर्फ आप ही नहीं है जिनके सामने अगर जानवर का बच्चा आ जाए तो रहम करते हैं, मैं भी करता हूँ, ठीक है, हम भी करते हैं। दूसरी बात यह है कि वो जो आपने कहा ना कि वो जो रब्बा वाली जो जमीन का है मोहतरम, आप मैं यहाँ यूके में बैठा हूँ, आपको अगर कोई मसला था तो आप वो हमारे हैं सलीमुद्दीन साहब हैं उनके पास जाते, आप वहां पे जाके करते, लेकिन वो क्या वो आपकी वीडियो है वो जो अपनी दिखाई थी? अच्छा मोहतरम, अच्छा, मुझे नहीं पता कि वीडियो इन्होंने दिखाई है कि नहीं, क्योंकि जी, मैं जी, एक, नहीं एक एक वीडियो में मैंने नाम भी लिखा था, जी ज़ियाउल हक सियाल भी आपका ही नाम है, ठीक है जी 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 जी, मोहतरम मोहतरम मौलाना साहेब, मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि देखें, ये अच्छा नहीं लगता मुझे, वो वीडियो देख के बहुत ही अफसोस हुआ था, मैं आपको अपने दिली जज्बात बता रहा हूँ, ठीक है? ठीक है। आप एक आलिम आदमी हैं, आपको इस्लामी तालीम जो है वो पता है, ठीक है, मेरा मतलब है, अब इस्लामी तालीम में ये कहाँ हमें इजाजत है कि एक आप जैसा आलिम आदमी, एक बेचारा बंदा जो वहां पे काम कर रहा था, जो कि वहां पे वर्कर था ना, वो जिसको आपने ये सारी बात की, उसको जाके इस तरह की बातें करे और फिर साथ वीडियो का इंतजाम करे और उस वीडियो को अपलोड करे सोशल मीडिया पे, ये बात कुछ ठीक नहीं लगी मुझे इस्लामी नुक्ता निगाह से, ठीक है? आपको चाहिए था जी, आपको चाहिए था कि आप अदालत का खटखटाते दरवाजा, आप कोई ऐसी बात करते, कानूनी चारा जो ही करते, लेकिन इस तरह से वीडियो बनाना अच्छा नहीं लगा। अच्छा, मैं आपको एक अर्ज करूं, मेरी पूरी पूरी मेरी गुफ्तगू के अंदर उस जो शाह साहब वहां पे थे उनके साथ जो मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ, कोई गैर शास्त्र मेरा एक लफ्ज आप बता दें कि मैंने इस्तेमाल किया, वो जो मेरी वीडियो है मैं आपको दिखा सकता हूँ कि आप लोगों ने उसके ऊपर किस किस तरह की गालियां दी हैं आप लोगों के बंदों ने। असल में मैं इसलिए ज्यादा परेशान नहीं हूँ आप लोगों की गालियों से, कि मैं समझता हूँ कि मेरी गुफ्तगू में अगर आपको कहीं गाली नजर आई हो, हमने हुकूमत से कहा है, कोई शोर शराबा नहीं किया, कोई बदतमीजी नहीं की, कोई बद अखलाकी नहीं की, कोई बद तहजीबी नहीं की, क्योंकि वो एक महकमा मादनियात की जगह, आपके जरिए से मैं अभी यहां एक ऐलान करता हूं कि आपके सलीमुद्दीन साहब को मैं ये बात कह रहा हूं कि वो मुझे, मैं उनके पास रबवा में जो आपका जमात खाना है मैं वहां आ जाता हूं, मेरा दिन बता दें, मुझे टाइम बता दें, मैं वहां उनके पास आ जाता हूं आपके जमात खाने, मुझे आप लोग दिखा दें कि ये हमारी जमीन थी, ये कब्जे की नहीं थी, ज़ियाउल्लाह सियालवी ने झूठ बोला है, मैं उसी जगह पे खड़े होके आपकी जमात से माफी मांगूंगा। और अगर ऐसा नहीं हुआ और आप लोगों ने गलत मेरे खिलाफ प्रोपोगंडा किया कि मैं खुदा ना खास्ता कोई बदमाश हूं, मेरी गुफ्तगू के अंदर अगर गैर शाइस्ता कोई बात थी तो मुझे आप बताएं। ये तो हक किसी को नहीं है ना कि गवर्नमेंट की जगह के ऊपर जो है वो कब्जा करके और वो कब्रिस्तान के जो जिसका आप बाकायदा चंदा लेते हैं और सब कुछ मामलात हैं और इस तरीके से। अच्छा, आपको कोई बात लगी कि उन साहब के साथ मैंने कोई? जी जी, मैं बताता हूं मोहतरम मौलाना साहेब, बात ये है, आपको मैं शायद अपनी बात समझा नहीं सका, आपका इस तरह से वहां पर जाकर उस शख्स से गुफ्तगू करना ही मैं कह रहा हूँ कि वो गलत थी। मैं तो कह रहा हूँ वो पूरी बात, मेरी बात माजरत खा हूं, इस तरह से किसी शख्स का, किसी आलिम का, किसी गरीब आदमी के पास जाकर इस तरह की गुफ्तगू करना, इस तरह से जाना, गुफ्तगू तो बात की बात है, इस तरह अच्छा, से मैं अगर, मेरी अगर, बात रिपीट होने दें, मेरी बात मैं सुन अच्छा, जी अगर मैं उसके पास गया हूं, मैं गया हूं, मेरी वीडियो देख लें, मैं गया हूं, वो शख्स खुद चलता हुआ मेरे पास आया,
वो खुद वहां से अगर उसने आपको इज्जत के लिए खुद चल के आया है तो आपको वहीं पे चाहिए था कि ये बंदा खुद आया, मैं कहूंगा जी आप कौन है, वो कहेगा मैं मुलाजम हूँ वो और क्या क्या ये बात दुरुस्त है कि उसने आपको आखिर गुफ्तगू के दौरान कहा कि आप ये मेरे साथ क्यों कह रहे हैं, आप जाके उनसे बात करें। एक बात, दूसरी बात, एक मिनट जी आप मुझे सिर्फ ये बताएं, दूसरी बात है हम जगह पे आते हैं कि वो जो जगह है मौलाना साहब जगह है, आप यहाँ ऐलान करते हैं कि अगर वो जगह सरकारी है तो आप सारी जगह जो है वो वापस करते हैं। मौलाना साहब मेरी ये दूसरी बात यही थी, देखें बात यह है हर बात करने का एक प्लेटफॉर्म होता है, ये जिस प्रोग्राम में अब आप बात कर रहे हैं और जिस शख्स से आप बात कर रहे हैं, ना मेरा उस जगह से कोई ताल्लुक, मैं यूके में बैठा हूं, ठीक है, ना ये प्लेटफॉर्म है कि हम यहाँ पर महकमा मदनियात की जमीन का यहाँ पे हिसाब लेके बैठ जाए। मौलाना साहेब दो गलती, देखें ज्यादती वाली बात क्या होती है कि कल भी जो साहब आए ना जब उनसे पानामा की बात हुई तो उन्होंने कहा इस पे तो मैं बात नहीं करूंगा, ठीक है। अभी आप कह रहे हैं ना प्लेटफॉर्म नहीं है ये या ये वो जगह नहीं है, देखें बात सुने, वो ये पूछ रहे हैं एज अ ह्यूमन इंसानी तौर पर आपको क्या लगता है कि अगर सरकारी जगह पर कोई कब्जा हुआ है तो वो गलत है या सही है, वो ये पूछ रहे हैं। मुझे पता है मैं भी फैसला करने वाला नहीं हूं, आप भी फैसला करने वाले नहीं है, लेकिन इंसानियत के तौर पर उन्होंने पूछा कि यार आप ये बताएं कि अगर उस जगह पे कब्जा हुआ है ये सही है या गलत है, ये पूछा जा रहा है, ये नहीं पूछा जा रहा है ये फैसला हो जाएगा, ठीक है। अच्छा दो बातें इसमें मैं इसका जवाब दे देता हूं, पहली बात तो यह है कि अगर वाकई गलत कब्जा किया हुआ है तो गलत बात है, दूसरी बात एक और भी है, पाकिस्तान में जो हालात बन गए हैं जमात अहमदिया के आजकल बदकिस्मती के साथ, वहां पर धोंस और क्या कुछ कर करा के जमात के खिलाफ फैसला ले लेना कोई बड़ी बात नहीं है, इसलिए अगर कोई ऐसा फैसला आ भी गया तो मेरे जैसा मुनसिफ मिजाज शख्स उस फैसले के ऊपर ये जरूर नजर डालेगा कि इसके पीछे क्या क्या जो अवामिल कार फरमा है कि कहाँ कहाँ पे सिफारशियाँ लड़ाई गई हैं, कहाँ कहाँ पे उसको जो है ना, आपको तो पता है पाकिस्तान में हमारा जब अगर गलत है, अगर नाइंसाफी है, अगर नाइंसाफी पे है तो क्या ये जमीन वापस करनी चाहिए? मैंने तो आपको सुने, मैं ये कह रहा हूँ अगर किसी भी कादियानी गरीब इंसान को कत्ल किया जाता है तो वो गलत है, ये मैं कह रहा हूं, ठीक है, ये मैं कह रहा हूं। अब मैं ये भी कह रहा हूं कि अगर आप लोगों ने कब्जा किया हुआ है तो आईन के मुताबिक ये वापस करना चाहिए या नहीं, इसके ऊपर मैं अगरचे मैं मेरी कोई हैसियत नहीं, लेकिन अगर कब्जा की अगर मेरी बात तो सुन ले, मेरी बात तो सुन ले मैं यही कह रहा हूँ जो आपकी बात करने लगा हूँ, अगर कब्जा किया हुआ है तो जमात जाहिर वापस देगी बात सही है। अच्छा अब मैं अर्ज करता हूँ, मैं ये वकार भाई आपके तवस्सुस से ये ऐलान करता हूँ, मेरे को ये डेट बता दें, मैं रबवा में चला जाऊंगा, मैं अकेला चला जाऊंगा पुरअमन तरीके से, अकेले जाके सलीमुद्दीन साहब से मिल लेता हूं और वहां पर बैठकर वो मुझे इसकी जगह के कागजात दिखा दें कि जनाब ये हमारी है, आपने हमारे खिलाफ प्रोपोगंडा किया है, आपने गैर शास्ता और गैर इखलाकी काम किया है, तो फिर मैं वहीं पर खड़ा होके जहां पर मैंने वीडियो बनाई है वहीं पर खड़ा होके मैं माजरत करूंगा। अच्छा देखिए मेरी बात सुने, बात यह है मैं फिर दोहरा रहा हूं मेरे दोनों मोहतरम दोस्तों, मैं यूके में बैठा हूं, आप दोनों पाकिस्तान का मामला, मैंने तो उसका तो जवाब दे दिया, कितनी आप लोग जवाब लेंगे, मैं ये कह रहा हूँ देखिए और सुने, ना मैं कानून हूँ ना ये कानून है ना आप कानून है, हम तो ड्राइंग रूम में बैठे हैं, आप चाय पीने आए हैं, आप क्रिश्चियन हैं, यहूदी हैं, एथियस्ट हैं, हम आपस में बात कर रहे हैं, ये है ना हमारा असल, ठीक है ना। अच्छा एक बात मैं बता दूं, ये मौलाना फरमा रहे थे मेरे पानी के ऊपर, मैं यूके में हूं और शायद आपको अंदाजा नहीं हुआ, यहाँ पर हमारी गुफ्तगू के दौरान ही इफ्तार हुआ है, मैंने ये पानी जो है वो रोजा खोलने के लिए मैंने लिया है, अभी तक मैंने खाना वगैरह नहीं खाया, तो आपको खुशी हो रही होगी पानी के ऊपर
लेकिन मैंने रोजा खोल के यही बैठा हूँ, ठीक है। मैं जब तो मुझे भी खाना खिलाएं आप, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि इस पूरी डिस्कशन के अंदर देखें जरा सा ना, आप अपनी कम्युनिटी में जाके ये जरूर बताइएगा कि यार वकार जका ने मेरा पूरा पूरा फ्रेम सामने खोल दिया कि आप बोले। नहीं नहीं वकार साहब, मैं तो कह रहा हूँ आपसे, मेरी बात सुन ले, अब आपसे बुनियादी गलती ये हुई कि इस जमात का, इस प्रोग्राम का लिंक आपने ठीक तरह से शेयर नहीं किया। मेरी आपसे ये दरख्वास्त है, और कैसे लिंक भाई, आप लोगों को आना ही नहीं था, मिर्जा मसरूर साहब ने आना था। मैं फिर कह रहा हूँ उन्होंने नहीं, मेरे लिंक था ही नहीं। मैं पहली बात यही है कि मैं कह रहा हूँ कि नहीं है। मुझे एक बात बताएं, अब ऑनेस्टली बकार साहब, बकार साहब मुझे एक बात बताएं, मुझे एक बात, आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, उसके बाद जितने सवाल, क्या मिर्जा मसरूर साहब को मेरे साथ इस तरह आना चाहिए या नहीं, या वो ऊपर लेवल के? ऊपर लेवल के कहा वकार से कहा और कहा हजरत मिर्जा मसरूर अहमद साहब, कौन से खलीफा, कौन से वो अपर लेवल पे चले गए, फिर कौन से खलीफा? आम, मैं आम इंसान हूँ, आम इंसान के साथ बात नहीं करना चाहते, तो ये कौन से खलीफा हुए भाई? आपने अच्छा, सवाल किया, मैंने आपको जवाब दे दिया, अब आपको बुरा लगा तो मैं माजरत खा हूँ, लेकिन हकीकत यही है, ठीक है। जमात का पूरा सीन क्लियर हो गया, आपने शुक्र क्लियर कर दिया, बड़ा टाइम जाया हो रहा था कि भाई वो अपर लेवल पे है, यानी लेवल सेट हुए हुए किसी आम इंसान से गुफ्तगू करने के लिए, तो ये तो फिर ये आप अजीब बात कर रहे हैं। एक आदमी लाखों अहमदियों का सरबराह और कहां वकार जिया साहब, आपको तो ये सवाल ही नहीं पूछना चाहिए। अहमदी या मुसलमान, अहमदी या मुसलमान, क्या हमारे हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेनी पड़ती थी किसी को? आपकी आवाज कट गई है। मैं कह रहा हूं कि हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए किसी को इस किस्म के प्रोटोकॉल से गुजरना पड़ता था? अच्छा वकार जका साहब, मैं माजरत खा हूं, क्या आप वो जो मदीना का एक माहौल था उसको आजकल के माहौल के ऊपर आप इतलाक कर सकते हैं? आपका ख्याल है ठीक है, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, ठीक है। यानी अच्छा ये है एक बात, मसरूर अहमद साहब जो है कोई ऊपर लेवल के प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट है? आपको मेरा जवाब ही समझ नहीं आया। आप 1400 साल पहले के मदीना के जो हालात थे, मेरे साथ नहीं, ये इनके साथ जो है जियाउल आपके साथ, क्या मिर्जा मसरूर साहब इनसे बात करना पसंद करेंगे? चले मैं तो बहुत ही शराबी जानी हूं, हमारे साथ तो कर लें, हमारे साथ तो निबड़ लें भाई। अरे हाँ जी, हमारे साथ कर लें, हमारे एक, मैं आपको बताता हूँ, हमारे सलीम मीर साहब है, एक सलीम मीर भाई। जी जी बोले। मैं आपको एक अर्ज करूं जी, आप जो कुछ मर्जी करते रहेंगे ना साईं, ये मुर्गे की एक टांग वाली इनकी बात रहेगी। मैंने वकार भाई, कुछ दिन पहले इनके कुछ लोगों ने मुझे मैसेजेस वगैरह और बड़ा वो किया और कहा कि आप हमारे साथ मुनाजरा करें। वकार भाई जी, कारी साहब, वकार साहब चले गए हैं, मैं आपसे, मैं आपको बताता हूं जाने वालों में से जी जी, मैं तो कारी साहब बड़ी खुशी, कारी साहब बड़ी खुशी की बात है, कारी साहब मैं बात सुने, मराजा करने के लिए हम तैयार हैं, मौजू शरायत तय करें, लाइव मनाजरा होगा, ठीक है जी, यही काम होगा। लेकिन मिर्जा मसरूर साहब नहीं, मिर्जा मसरूर नहीं आएंगे, यानी ये साबित हो गया कि खलीफा वक्त जो अपने आप को कहते हैं जी इमाम मेहंदी, ईसा भी मैं ही हूँ और ईसा आएंगे नहीं, लेकिन वो आम इंसान से बात करने नहीं आएंगे। वकार जका साहब, आपको हमारी शायद पता नहीं है, हजरत मिर्जा मसरूर अहमद साहब का, मेरा जवाब सुन ले, हजरत मिर्जा मसरूर अहमद साहब का ये दावा नहीं है कि वो ईसा है, हजरत मिर्जा मसरूर अहमद साहब का ये दावा नहीं है कि वो ईसा है, वो खलीफा वक्त है। अच्छा, खलीफा वक्त जो सही कर दो, खलीफा वक्त जो है किसी जमात का आम इंसान से बात नहीं करता, जाहिर है इस तरह से आके देखें, हर जगह पे कुछ मुहज्जबाना तौर एतवार होते हैं। कोई वीडियो, वकार जका साहब मुझे बोलने दे, क्या मैं नहीं वीडियो नहीं, अगर आपको लगता है कोई पब्लिसिटी स्टंट है, क्या पर्सनल लंदन पे अपनी टिकट पे आके मैं उनसे पर्सनल एक कमरे में मुलाकात कर सकता हूँ? जाहिर है कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते, सारी दुनिया की करती है, सारी दुनिया की करती है मेरे भाई। वकार भाई, मैंने एक टॉपिक जो है ना, इनके लोगों ने काफी मुझे तंग करने की कोशिश की, तो मैंने फिर इनको एक टॉपिक दिया, मैंने कहा जी आपके ऊपर हम खत्मे नबुवत के ऊपर तो बात ही नहीं कर सकते ना,
क्योंकि वो एक मुसलमा एक हकीकत है, मामलात हैं, ठीक है ना जी। तो इनके जो मिर्जा गुलाम अहमद साहब हैं, वो पीर मीर अली शाह साहब से किस तरीके से गए थे, मैं क्योंकि सामने बैठे हूँ, मैं थोड़ा सा नरम लहजा रखना चाह रहा हूँ। बहरहाल तो हजरत, मैंने तो वो चैलेंज चार तकरीबन एक हफ्ता पहले दिया हुआ है कि मैं अपनी 5 रुकनी टीम के साथ आ जाऊंगा, और टॉपिक मैंने बता दिया है, मैंने टॉपिक बता दिया था कि किस टॉपिक के ऊपर बात होगी, कि उस टॉपिक के ऊपर, और वो लाइव चला जाए, 5 रुकनी टीम के साथ हम आएंगे, और उसमें टॉपिक मैंने बता दिया है कि सबसे बुनियादी टॉपिक क्या होगा। तो मैं, हम तो हर जगह हाजिर है जी। जी मौलाना साहब, जज़ाकअल्लाह। एक और बात जिस उससे हम हट जाएंगे, जो जिस जो आज आपका मौजू था, जो हमारे मौजू था, क्या उस जगह के लिए आप बात करेंगे सलीमुद्दीन साहब से, मुझे टाइम ले देंगे कि मैं वहां पर उनसे जाकर। कौन सा मौजू? वो जो जगह पे कब्जा है रबुआ के अंदर। मेरे मोहतरम मौलाना साहब, मैं तो इस प्रोग्राम में आया था, वो जो पनामा का जो टॉपिक था, ये तो अब शुरू हो गया ना। मैं तो सलीमुद्दीन साहब को यूके बैठा, मैं कहां पर अपॉइंटमेंट बनाऊंगा, वहां से खुद रابطہ कर लें, सबको नंबर पता है उनका। अच्छा, उनको चाहिए था, मैं गलत था ना, तो चाहिए था आपकी जमात को मेरे खिलाफ कोई मुकदमा करते, मुझे कहीं बुलाते और कहते कि आपने हमारी जमात की बदनामी की है। ये मोहतरम जी जी मौलाना साहब, आप गलत प्लेटफॉर्म पे ये बात कर रहे हैं। मैं अब मनाजरे की बात करना चाहता हूँ। आइए मनाजरे का मौजू तय करें ताकि हम अगली निशस्त में मनाजरा कर सकें। मैं मौजूद हूँ आपको। देखिये, ये लग रहा है कि अहमदी जमात, जैसे आतिफ असलम या अली जफर से मिलना बड़ा मुश्किल होता है ना, तो अहमदी जमात के अमीर जमात हो, जैसे लंदन के अमीर जमात आपके 20 साल से चीन नहीं हो, ये भी मुझे मैसेज आया है। एक अहमदी भाई ने बोला कि इनसे ये पूछो कि जी अमीर जमात हमेशा अमीर ही क्यों होता है, रिच क्यों होता है, और इतने अरसे चेंज क्यों नहीं होता, तो पैसों का इनका चक्कर है। वकार भाई, इनसे पूछे। मैंने कहा भाई तुम खुद लाइव आके क्यों नहीं ये बात करते, वो कहने लगा जी मैं लाइव नहीं आ सकता, वरना ये लोग हमें जमात से निकाल देंगे और मेरी बहन बेटियों के रिश्ते खराब हो जाएंगे। मेरा सवाल आपसे ये है कि एक काम कर लेते हैं, ये करते हैं कि आपने तो ये बता दिया कि मिर्जा मसूर साहब कभी भी नहीं आएंगे। खलीफाए वक्त जो होगा वो एक आम इंसान से बात नहीं करना चाहता, पहली चीज तो ये हो गई। तो इसलिए तो मुझे ये जमात बिल्कुल ही वो लगी ऑफ कि जी मैं तो सेलिब्रिटी हूं, मैं तो नहीं बात कर सकता, उसको तो आम आके बात करना चाहिए। आम चाहे वकार जका बुलाए, चाहे अमजद राशिद कोई भी बुलाए, ये स्टैंडर्ड क्यों सेट कर दिया आपने कि ये वकार जका से बात करने में प्रॉब्लम है, इससे बात करने में प्रॉब्लम है, ये क्यों? मैंने तो याया साहब आपसे नहीं पूछा कि जी आप स्कूल कॉलेज कौन सा था, आपकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है। मैंने तो बोला आए जी बात करें, और कम से कम अकबर चौधरी को जितना टाइम मिला है उससे ज्यादा ही टाइम आपको मिल गया अभी यहाँ बात करने का, और जितनी आपने बात की है उसमें बात करते गए। मुझे तो नहीं पता याया की ये मतलब माजरत के साथ ये औकात है भी कि वकार जका से बात करे कि नहीं करे, ना आपकी फैन फॉलोइंग इतनी है, ना फैन पेज आपका इतना है, ना यूट्यूब इतना है, ना आपके 1 मिलियन फॉलोअर है। तो कहने को अल्लाह ताला मुझे मगरूर और गरूर से बचाए कि मैं आपके बारे में ये बोलूं कि यार आपकी तो फैन फॉलोइंग मेरी जितनी नहीं है, आप क्यों मुझसे बात कर रहे हैं। मैंने तो ये बात नहीं की ना, कहीं की मैंने आपको ये बात कहीं आंसर दिया या ये सब जी जज़ाकअल्लाह। अच्छा, पहली बात तो ये है, आपने किसी और बंदे के तवस्सुल से कहा कि हमारे जो अमीर हैं वो अमीर बंदे ही क्यों बनते हैं, उनको बहुत बड़ी गलतफहमी हुई है। हमारे जो देखें, ये भी हो सकता है यहाँ के अमीर साहब, मुझे नहीं पता उनकी माली हालत कैसी है, लेकिन मसला मैं मिसाल देता हूँ आपको, हमारे जो जर्मनी के अमीर हैं वो एक अरसे से अमीर हैं, और वो मेरा नहीं ख्याल को इतने अमीर आदमी हैं, ठीक है जी। और ये आपको गलतफहमी हुई है, जो बंदा जमात के अंदर अच्छे तरीके से, देखिए अमीर के लिए ऑर्गेनाइजेशनल स्किल बहुत अच्छे होने चाहिए बंदे के, ठीक है। और हमारे हमारे यूके माशाल्लाह, मेरी बात सुने एक मिनट मौलाना साहब, हमारे यूके के अमीर साहब की बहुत बड़ी खूबी है कि उनकी ऑर्गेनाइजेशनल स्किल बहुत जबरदस्त है, तो ठीक है, अल्लाह ताला उनको जब तक तौफीक दे रहा है वो काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला जब तक तौफीक देगा। दूसरी बात यह है कि आप जो है, आपने ये बात की कि मिर्जा साहब गोया आम, यानी मिर्जा मसरूर अहमद साहब गोया आम आदमी से बात नहीं करते, ये बात नहीं है। यहाँ पर आम आदमी से बात होने के लिए ये प्लेटफॉर्म नहीं बनाया गया। मैंने तो आपको कहा आप यहाँ पे आए, अब यहाँ पे आए आपकी मुलाकात हो जाएगी, यहाँ पर बात हो रही है ऑनलाइन डिबेट की, ठीक है। काम करते हैं, चले जी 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 नहीं ना,
अच्छा हमारे साथ जियाउल्लाह साहब है, तो जियाउल्लाह साहब अगर आए तो आपके मिर्जा मसरूर साहब मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे जी यार साहब, उधर टाइम सेट करें यार, इसको फाइनल कर दिए। जी जियाउल्लाह साहब, इससे पहले कि आगे बात चले, आपने अभी बात की कि खतबे नबूवत कर तो बात हो ही नहीं सकती। देखें हमारे नजदीक, मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ, हम अहमदियों के नजदीक हम ये समझते हैं कि खतबे नबूवत और हयात ईसा दो ऐसे मौजू हैं जिसके ऊपर मौलवी हजरात उलमा हजरात को पता है कि इनकी दादनी गलती, इसलिए ये बहाना लगाते हैं कि खतबे नबूवत पर बात नहीं करेंगे क्योंकि उम्मत का इजमा है। क्यों? इसलिए कि खतबे नबूवत का मौजू ही तो बुनियादी मौजू है। अगर आप लोगों को ये ख्वाहिश है कि हम आपके करीब आए तो आपको खतबे नबूवत का मौजू हमें समझाना पड़ेगा और उसके लिए मुनाजरा करना जरूरी है मोहतरम। इसलिए मेरी सुन ले, एक आदमी आए, वकार भाई जरा कहिएगा, एक आदमी आए और वो कहे कि मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हूं और कहे कि मैंने क्योंकि पहना हुआ है लिबास वैसा जैसे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का है, मैंने कैप भी वैसे पहनी है, मेरी शक्ल भी मिलती है, मेरी सब कुछ है, और पता ये चल जाए कि नहीं वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं है बल्कि वो फ्रॉडिया है, ठीक है, क्या मैं उसको कहूंगा उसके बाद वो कहे कि यार जो कुछ भी है आप जो है ना मेरी क्योंकि कपड़े वैसे हैं, मेरा सब कुछ ऐसा है, तो अब आप मुझे अपनी यूनिट का जो है ना वो दौरा जरूर करवाएं क्योंकि मेरी सब चीजें मिलती है। मैंने इनको मौजू एक दिया है, मौजू ये दिया है कि पूरी जो कादियानियत है इनको चैलेंज है। मैं 1 करोड़ रुपए का ऐलान करता हूं आपके सामने, चाहे किसी, चाहे हम दोस्त यार कर लेंगे, मैंने तो अपने इनको ऐलान किया था कि मेरी जो जायदाद है ना वो सारी की मैं सारी जमातें हम जो इनकी कादियानियत है उनको दे दूंगा। एक मौजू किसी जमात का जो होता है बड़ा लीडर जो होता है उसकी शख्सियत कैसी होनी चाहिए, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम की जो शख्सियत है वो कैसी शख्सियत है कि आज हर कोई मान रहा है। हमने इनको कहा कि एक यहूदी सॉरी एक सिख, एक ईसाई और एक क्या नाम है सिख ईसाई और हिंदू, ये आप पंडित जो है इनको आप ले लें। मौजू ये होगा कि मिर्जा एक शरीफ इंसान था, सिर्फ इतना मौजू कि क्या वो एक शरीफ इंसान था, एक शरीफ इंसान कहलाने का काबिल है? ऐसा बंदा जो शरीफ इंसान कहलाने के काबिल नहीं है, अगर हम साबित ना करें कि वो मिर्जा झूठ, मिर्जा ने उम्मते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गद्दारी की है और अय्यारी और मक्कारी की है, उम्मत को नुकसान पहुंचाया है और अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा है इस उम्मत मुस्लिमा को, जितना आप देखें मीर सादिक एक आदमी था, मीर सादिक की एक की गद्दारी की वजह से आप देखें कि टीपू सुल्तान के साथ क्या हुआ और 2 साल जो है 200 साल मुसलमान जो है ना गुलामी में रहे। लॉरेंस ऑफ अरेबिया एक गद्दार था और उसने सब कुछ ये किया, वो बाकायदा मुसलमान बन के आया ना, उसने कहा मैं मुसलमान हूं, कलमा भी पढ़ता था, सब कुछ करता था, मगर काम किसी और के लिए करता था। हम इनको दलाइल से साबित करेंगे कि इनकी पुश्त पनाई कौन करते हैं, ये उम्मत के साथ इन्होंने गद्दारी की है, उम्मत को नुकसान पहुंचाया है, उम्मत को बखेरा है और इन्होंने अंग्रेजों को जो उस वक्त अंग्रेज थे उनको फायदा दिया है और आज भी उनके लिए काम कर रहे हैं। आप मुझे एक बात बताएं, क्या कुरान की रूह से जवाब दे दूं, क्या यहूदो नसारा जो कुरान हमें कह रहा है हमारे दोस्त हो सकते हैं? सर मेरी बात मुकम्मल हो जाए, क्या यहूदो नसारा हमारे दोस्त हो सकते हैं? नहीं, कुरान हमें कह रहा है, कुरान के बाद तो कभी नहीं, चाहे हम आपस में मिलें, मगर एक बात है, इनके क्यों दोस्त हैं, इनकी क्यों पुष्प बनाई हो, इनको क्यों पनाहें दे रहे हैं, उसकी व्हाट इज द रीजन? भाई मैं आपको बताऊं, मैं जियाउल्लाह सियालवी, हो सकता है मुझे इनके खिलाफ बात करने के ऊपर हो सकता है मुझे बर्तानिया का वीजा ना मिले, इनके खिलाफ बात करने पर क्यों मुझे वीजा ना मिले, ठीक है ना जी? बिल्कुल सही बात है। बात यह है कि मेरा मुनाजरा इतना सा है, मेरा इतना सा इनके साथ मुनाजरा है, मैं 5 रुकनी टीम लेकर आ जाऊंगा, ये मिर्जा मसरूर के साथ लाइव ये रखें, मौजू ये होगा कि मिर्जा एक शरीफ इंसान था, ये साबित कर दें, 1 करोड़ रुपए इनको इनाम दे देंगे। और देखिए मैं एक बात बड़ी क्लियर कर दूंगा, जैसा आप देखें बात सुने,
मैं इसमें मॉडरेटर मेरे भाई मैं इसको रिस्पॉन्ड करना चाहता हूँ पहले प्लीज। डिस्कशन जो है वो पर्सनल नहीं, क्योंकि आप पर्सनल हो जाते हैं ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ पर्सनल नहीं, जो सवाल है उस पर कीजिएगा जनाब। मैंने कब मैं अब पिछले कोई दो घंटे की डिस्कशन होगी उसमें एक बात पे अच्छा वो एक आप अभी तक नहीं मेरे भाई वहीं पे अटके हैं, मैं आगे चले आगे चले। अच्छा मैं तो एक बात करूं, मुझे परेशानी होती है कि इस तरह की बात कर दे तो वो होगा जो एक बात का होगा उसमें परेशानी होगी कि है ये क्या बात हुई। तो मसला ये कि आप पर्सनल हो जाते हैं ना, तो इनके साथ पर्सनल आओ, आप नॉर्मल डिस्कशन करें वो ज्यादा बेहतर होगा। ये है बात, आप जो मर्जी बोले। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है इन्नल्लाह मा साबरीन, तो मैं आपकी बात पे सबर करता हूँ। अच्छा मौलवी साहब आपने मौलाना साहब आपने ये फरमाया अच्छा मैंने तो ये बोला है कि भाई देखो जो भी एक बाप का होगा वो ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि उसे काफर या उसकी फैमिली को बोला जाए। तो मैं गरी साहब की बात कर लूं आप इनके साथ ना पर्सनल मत होइएगा, क्योंकि इनके बहुत सारे जो चाहने वाले हैं ना वो फिर गलत तरीके से रिएक्ट करेंगे, तो इसलिए कह रहा हूँ आपके लिए। फिकर ना करें इंशाल्लाह। अच्छा कारी साहब, कारी ज़ियाल्ला सियालवी साहब, मैं बड़ा ही माजरत खा हूँ, आपने ये जो मिसाल दी ना कि एक जर्नैल हो और उसको वो उसने ये लिबास पहना हो और वो ये दावा करे कि एक शख्स यानी जर्नैल होने का दावा करे और पता चल जाए कि वो फ्रॉडिया है। मोहतरम मौलाना साहेब देखें, ये आपने बुरा मत बनाइएगा, यहाँ पे खुदाई का दावा कर दिया है। क्यों? सिर्फ खुदा जानता है कि अल्लाह ताला की तरफ से कौन सच्चा मामूर बना है और कौन नहीं। आपने कहा कि अगर पता चल जाए, ठीक है, अब हजरत मिर्जा साहेब ने दावा किया मुझे खुदा ने भेजा है, हमारे नजदीक सिर्फ अल्लाह ताला को ये अथॉरिटी है कि उसको पता है कि वो सच्चे हैं या नहीं। आप को इंसानों को ये अथॉरिटी नहीं है। दूसरी बात, आपने ये बात कहा कही कि जी आप देखें, एक तो बात तो ये कि खत्म नबूवत के मौजे से तो आप फिर चले गए ना, खत्म नबूवत पे तो आप नहीं टिके। आपने कहा कि कैसे भाई कैसे कर लूं मैं अपने एक बंदा जिसका ताल्लुक ही नहीं है। जी आप मुझे ये बताएं, कल भूषण जो है वो यहां आके कहे कि जनाब मौलाना साहब मैं जवाब दे दूं मौलाना साहब, देखें आपने फरमाया कि जी शख्सियत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी होनी चाहिए गोया, जिस वरना मिर्जा साहब की तो शख्सियत ऐसी थी वैसी थी। अब देखें आप, मुझे उम्मीद है कि आपने कुरान पाक को पढ़ते होंगे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में वही कुफार जो पहले कहते थे सादक और अमीन, जब दावा किया तो उसके बाद उन्होंने कहा क्या कहा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते थे वकाल काफिरूना हाजा साहिरुन कज़्ज़ाब, खुदा ना खास्ता मतलब है क्या ये बात दुरुस्त नहीं कि वही मेरा जवाब कंप्लीट ही नहीं हुआ। इससे क्या साबित हुआ कि जब भी खुदा की तरफ से कोई मामूर आता है तो वही लोग जो पहले सादक और अमीन कहा करते हैं, जब वो खुदा की तरफ के तरफ से होने का दावा करता है वही लोग उस शख्सियत को साहिर भी कहते हैं कज़्ज़ाब भी कहते हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये कुरान पाक कह रहा है, ठीक है जी। फिर आपने ये बात की कि जी साबित करें कि मिर्जा साहब एक शरीफ इंसान थे। मोहतरम मौलाना साहेब मुझे उम्मीद है कि आप बाकी जो मजाहिब हैं उनकी कुछ वीडियो सुनते होंगे, आप यकीन करें हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इसी तरह की बातें ईसाई मिसाल नहीं दीजिएगा, दूर की मिसाल नहीं दीजिएगा। नहीं मैं मेरे लिए आप ये जसारत करते हैं, आप ये देखिए फिर वही शरारत, देखिये इसमें क्या शरारत है। ये तो आपकी बाती है साहब, देखें एक मिनट, हमारे आखिरी नबी से ऊपर क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी आखिरी नबी से ऊपर है? मैंने ये बात की है, मैंने तो ये बात नहीं की। आप कंपेयर नहीं कर सकते, आप बकार बकार और नहीं देखो ये मैं आपको बता रहा हूँ, दिस इज द रीजन बिकॉज ये आप जमात अहमदिया के खिलाफ नफरत अमेज ऐसी बात ना करें प्लीज। नहीं, ये गलत बात है।
आखिरी नबी की एग्जाम्पल नहीं दे सकते आप, आखिरी नबी की एग्जाम्पल नहीं दे सकते, और जहां ये बात होती है रिपोर्टिंग शुरू हो जाती है। मैं आपको बता रहा हूँ, मोहम्मदी बेगम का किस्सा आपकी किताबों में लिखा हुआ है, मोहम्मदी बेगम का किस्सा हमने नहीं हजारों लोगों ने उठाया हुआ है। मैं नहीं जाना चाहता जातियात पे, जिस तरह आप जातियात पे जाते हैं जी, वकार से आपकी फैमिली कादियानी है, लेकिन मोहम्मदी बेगम की अगर मैं किताब अभी उठा के आपको दिखाना शुरू करूं तो पता चल जाएगा आई लव यू की वही आई हुई है, या आई लव यू की वही आ सकती है। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, आप बात ये तोड़ मरोड़ रहे हैं, तोड़ मरोड़ रहे मेरे भाई। नहीं नहीं, मैं बुक दिखा देता हूं, मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, आई लव यू की वही आई हुई है मोहतरम, वो और मामले में थी, आप कहां पे कर रहे हैं? मैं किताब आपकी किताब से दिखाता हूं, एक मिनट, वो है ना, मैं कब कह रहा हूं कि वही नहीं है, आप इस बेगम बेगम गलत तौर पर जोड़ रहे हैं, मतलब अभी आया हुआ है जो भाई किसी की बेगम के साथ चक्कर चला रहा है। देखें, किसी की बेगम के साथ चक्कर चलाना गलत बात है, उसकी बेगम कहीं और आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एग्जांपल नहीं दे सकते आप। अब बात करें, मैं आपको कह रहा हूँ, मैं आपको बात कह रहा हूँ कि आप एग्जांपल नहीं दे सकते, इसके ऊपर ही कॉन्फ्लिक्ट है। आप रखें मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी भी दर्जे किसी भी वही में ऊपर नहीं आ सकते, तो उसके ऊपर इमोशंस आएंगे और भड़केंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है, इल्तिजा है, दरखास्त है कि आप प्लीज बात उनकी एग्जांपल ना लाया करें, वो तो सरवरे कायनात की एग्जांपल मत लाया करें इनके साथ, ये डिस्प्यूटेड पर्सनैलिटी है, आपके लिए सही है हमारे लिए डिस्प्यूटेड है। तो इसलिए प्लीज रिक्वेस्ट है, गलबा आना है अहमदिया जमात का, वो गलबा आके नहीं दे रहा, पता नहीं कब आना है वो गलबा। तो रिक्वेस्ट ये है कि आप आखिरी नबी का एग्जाम्पल मत दें, जब भी आप देंगे मोहम्मदी बेगम की एग्जाम्पल में ले आऊंगा, मैं आपके रिएक्शन में बोलूंगा, कभी एक्शन में नहीं बोलूंगा। मैं फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के लिए हर कोई लड़ने के लिए तैयार है, चाहे वो शराबी हो, जानी हो, जो भी हो, लेकिन प्लीज मेरी आपसे इल्तिजा है, आपको पर्सनल जाने का शौक है, आप एग्जाम्पल रखें, मुझ पर रख दें, किसी और पे रख दें। देखिए, आपने मुझे बोला कि मिर्जा मसरूर और वकार ज़ा का आपका लेवल ऊपर है, मैंने ठीक है भाई आप बोल रहे हो सही है, लेकिन आप अपने मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को आखिरी नबी के एग्जांपल में नहीं सेट कर सकते। ही कैन नेवर बी अबव हिम बाय एनी मींस। अगर नाउज़ुबिल्ला इमाम मेहदी मान भी लिया जाए, सब कुछ मान लिया जाए, फिर भी यार आखिरी नबी तो ऊपर होंगे ना, उनकी एग्जाम्पल मत दो भाई, रिक्वेस्ट ये है। बाकी अगर आप देना चाहते हैं आप करें, मैं ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा इस चीज। जी जी जी, वकार ज़ा साहब, अच्छा वकार भाई, वो मिडल में बोल पड़े थे, ये मेरा मुनाजरा, फिर आप हमारा मुनाजरा रखें, आप 1 करोड़ रुपए का मुनाजरा रखें, जो मैंने कहा है कि मिर्जा गुलाम कादियानी एक शरीफ इंसान था, ये मैं आपको कह रहा हूँ ना, आप रखें। कारी साहब, मैं उसी को जवाब दे रहा हूं आपको, अल्हम्दुलिल्लाह आपने ये बात की। देखें, पहली बात तो ये है, ये वकार ज़का साहब की आप जरा इसलाह कर दें, क्या ये बात दुरुस्त नहीं है कि कुरान पाक ने हमें ये तालीम दी है कि जब भी कोई मुतनाज़े बात हो तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लुटाओ। ठीक है सर, मैं आपको बताऊं, आप असल में बहुत गलत तरीके से लेके जाते हैं बात को। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि ये मैं कोई जज्बात में नहीं, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक मिनट। आपके मिर्जा मसरूर साहब के भांजे जो पहले कादियानी थे, अब जो है उन्हें छोड़ दिया, वो उनको भी मैं चाह रहा हूँ कि आके वो बात कर लें और आपको दिखा दें कि क्या चीज है। लेकिन मैं आपको किस बात पे मैं इतना चिढ़ रहा हूं, किस बात पे इतना उछल कूद मचा रहा हूं कि देखें, आप लोग क्या करते हैं, थोड़ी सी शरारत करते हैं, शरारत के बाद जो है ना, बंदा जब तैश में आता है, आप लोग दुनिया में जैसे फेसबुक पे भी रिपोर्टिंग की, वकार ज़का देखें क्या बोल रहा है वकार, ये नहीं करें ना, वो लहजा टॉपिक है यार, आप किधर जा रहे हो। अच्छा एक मुझे बात बता रहा, मैं एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, कहीं जब आप आए, मैंने पूछा आपकी अम्मी क्या करती है, अब्बू क्या करते हैं, कुछ पूछा? मैंने पूछा आपको? नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, मैंने पूछा, मैं जवाब देता हूँ। हाँ, नहीं पूछा। आप क्या बोला? मैंने रिसर्च किया, आप कादियानी है, ये बात थी कहीं?
नहीं है ना बात, ये टॉपिक ऑफ डिस्कशन नहीं है, ये कहां से डिस्कशन निकाली, क्योंकि बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन हो रही है, आप फिर वहीं पे चले जाते हैं। मोहतरम बात ये है, मैंने तो नहीं पूछा कि आपके एक वालिद साहब है या दो वालिद साहब है, ये मैंने भी नहीं पूछा आपको, मैंने भी आपको नहीं पूछा, मैंने पूछा आपको ये कि मेरे वालिद साहब दो तीन हो गए, ये ना करे ना, क्योंकि मेरे वालिद साहब, मैंने भी नहीं पूछा, मैंने बिल्कुल नहीं पूछा, देखे 3 घंटे हो गए मैंने आपको नहीं पूछा, मैंने आपको नियत पे शक तो नहीं किया, नाना का डीएनए टेस्ट कराए, मैंने भी नहीं किया, मैंने भी नहीं किया, ये टॉपिक ऑफ डिस्कशन नहीं था, मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह करने लगा हूं आपके आलम से, मैं कहता हूं कि मैं मिर्ज़ा से मैं मुनाज़रा तय करने लगा हूं, आप किधर चले गए, ये मैंने अभी बोलना पड़ा मुझे, क्योंकि आपने मुझसे बोला कि वकार ज़का आप प्रूफ करें कि आप कादियानी हैं, निकाल ले मेरे भाई, अब भाई बड़ा ये तो कह रहा हूं, मैं तय करने लगा हूं आपके आलम साहब से, टॉपिक ऑफ डिस्कशन नहीं था ये, टॉपिक ऑफ डिस्कशन नहीं था, यही मैं कह रहा हूं, समझे बात को, आपकी इस बात से, आप तो लंदन में रहते हैं, रबुआ में कोई गरीब रहता होगा उसका कत्ल हो जाएगा, सिर्फ आपकी इस बात से होगा, मेरी वजह से नहीं होगा, आप किस बात से होगा, आप बार बार ये बात कर रहे हैं कि अहमदियों के कत्ल इस वजह से होते हैं, बहुत गलत बात है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बीच में मत लाएं, एग्जांपल में हमारे लिए वो हमारे लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, मैं आपकी बात नहीं मानूंगा मेरे भाई, मैं आपकी बात मानूंगा, या साहब एग्जांपल यूज नहीं करते, मैं आपको कह रहा हूँ कि मिर्ज़ा मसरूर, एक मिर्ज़ा मसरूर को आप वकार ज़का के लेवल पे नहीं समझते, तो आप आखिर नबी को इस डिस्कशन में समझते कि हमें लेना चाहिए, आप मैं कहता हूँ चैलेंज करता हूँ कि आप मिर्ज़ा मसरूर को लाइए, कोई आलिम है नहीं, मैं अगर उनको 5 मिनट टाइम शुरू करके, टाइम शुरू होगा 5 मिनट में, अगर उन्होंने अहमियत ना छोड़ दी तो मैं आइंदा कभी टीवी शोज बनाऊंगा ही नहीं, ये कह दिया मैंने, इतनी बड़ी बात रिकॉर्ड कर ले, इसको मजाक समझे, रेटिंग समझे, सब्सक्राइबर समझे, मैं कहता हूँ 5 मिनट लाइव मिर्ज़ा मसरूर साहब आएंगे, जो दलाइल मैं अभी नहीं दे रहा वो दूंगा, अगर उन्होंने ये नहीं बोला कि मैं अहमदियत छोड़ देता हूं तो वकार ज़का हमेशा के लिए मीडिया बंद कर देगा, कभी मीडिया पे नजर नहीं आएगा, ताकि ये ना लगे कि ये सब्सक्राइबर के लिए हुआ, ये मेरा खुला चैलेंज है, ना एक्सेप्ट करें, यही मैंने ईमेल में लिख के, मुझे बड़ा पसंद आया, इसलिए पसंद आया कि ये अक्सर यही होता है कि चैलेंज ऐसा दो जो कि नामुमकिन में से हो, ताकि अगला बंदा जो है ना छोड़ दूंगा, मैं छोड़ दूंगा मीडिया, आपको पता है कि मिर्ज़ा मसरूर साहब नहीं आएंगे तो आप चैलेंज देते रहे, मुनाज़रा तय हो रहा है, देखे मुनाज़रा तय होने लगा है, वाला है तो वो खुद आएंगे, हाथ भी मिलाएंगे, मिलेंगे भी, 2 बिलियन चंदे का अगर मैं भी बता दूं, खुद आएंगे मिलेंगे, मैं कह रहा हूं आएंगे नहीं आएंगे नहीं आएंगे, मैं कहता हूं आप ऐलान करें 2 बिलियन का 2 ट्रिलियन भी आपसे नहीं लेंगे, अच्छा गारंटी हो गई, हाँ गारंटी नहीं लेंगे, इसके ऊपर तैयार हो गए कि ये कर दो, हाँ क्योंकि हमें पता है, हम नेक लोगों से जिनके बारे में हमें ये हो कि ये जमात के साथ मुखलिस हैं उनसे चंदा लेते हैं, उसके अलावा हमें पैसे की परवाह भी नहीं है, कोड़ी की परवाह नहीं है, अच्छा अगर मैं अभी आपको यार ये ना हासिल, मैं इसलिए हंस रहा हूँ कि मैं अभी नाम, असल में होता है पूरी नहीं, आप 3 ट्रिलियन का ऐलान करें ना, करें तो सही ऐलान, मैं बता नहीं, मेरी औकात नहीं है इतनी भाई, मैं क्यों करूं ऐलान, जितनी ना है, मैं बता रहा हूँ कि 5 मिनट मुझे मिर्ज़ा मसरूर साहब के साथ चाहिए, और मेरा चैलेंज है कि 5 मिनट देंगे, अगर नहीं छोड़ी तो मैं अपना सोशल मीडिया बंद, कभी सोशल मीडिया के अकाउंट में नजर नहीं आऊंगा, ये तो वही बात है, मैं कहूँ कि सदर ट्रंप मेरे सामने बिठा दो, मैं 2 मिनट में उसको कॉल कर लूंगा, वरना मैं ये छोड़ दूंगा, मैं मेडिसिन छोड़ दूंगा अपने, और मुझे पता सदर ट्रंप ने आना ही नहीं, ये तो कह रहे गलबा आएगा, मैं तो अहमदिया, मैं कहता हूँ मैं अहमदी होना चाहता हूँ, आओ तो सही, बताओ तो सही तुम कौन हो, तो मैं कह रहा हूँ भाई खलीफा को बुला लो, ये दर्जे क्यों सेट हुए हुए हैं कि जी खलीफा नहीं आ सकता, खलीफा आपसे बात नहीं करेगा, ये क्या मतलब, वो कोई बहुत बड़ी चीज हो गई, उनको बहुत बड़ी चीज नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो तो तमाम इंसानियत के लिए, अच्छा तमाम इंसानियत के लिए, सिर्फ अहमदियत के लिए क्या, या अफ्रीका के तंजानिया गरीब मुसलमानों के लिए, देखिए वो सबसे पहले जाहिर है वो जमात अहमदिया मुसलमान के खलीफा हैं, फिर बहसियत इंसान हमारी इंसानी खिदमत भी करते हैं, ठीक है, अच्छा तो मैं ये तो कह रहा हूँ कि आ जाए 5 मिनट के लिए और बात कर लें, आज का शो तो तरतीब इसलिए दिया गया था, एमी आ जाए, इसलिए वकार ज़का के, देखे देखे मेरे भाई, बुरा मत मनाइएगा, हर बंदे को अपनी हैसियत जो है वो देख के बात करनी चाहिए,
भाई आते वसलम 60 लाख रुपए लेते हैं, कितने लेते हैं क्या? कितने पैसे लेते, कितने पैसे लेते हैं? कौन? मिर्जा मसरूर। किससे भाई? कितने पैसे लेते हैं आने के? आते नहीं है तो आते हैं उन्हें आने के लिए पैसे होंगे ना। वो कोई क्या गया? आप हर बात को पैसे में क्यों लेते हैं जनाब? पैसों की बात ही नहीं। अच्छा मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, आपने बड़ी कामयाबी से जो है आलम साहब से बात कर रहा था, वहां से जान छुड़ा दिया उनकी। आप लोग आलम साहब जो थे उनसे बात हो रही थी मुनाजरे की, मोहतरम मनाजरे इल्मी बात हो रही थी, आपने मिडल में कौन सी बात शुरू कर दी? आप ये बता दें वो आ सकते हैं और नहीं आ सकते? नहीं आएंगे। वजह नहीं आएंगे, उसकी वजह यह है कि आप देखें कहां वकार जका, कहां हजरत मिर्जा मसरूर अहमद साहब, कहां वकार जका, कहां हजरत, यही तो है। वो तो आपको भी पता है ना, आप जो मर्जी कहें आप, अब वो आवाम को भी पता चल गया है जी। अगर आपकी चंदों का निजाम, जो चंदों का निजाम है, मैं आज गारंटी देता हूँ आज के बाद अहमदियों का चंदा पाकिस्तान से 50% कम होने वाला है। अच्छा जी, ये आप जैसे कहीं आए कहीं गए, ये खुदाई जमात है, ये खुदाई जमात है जनाब, खुदाई जमात है, चंदा पहले से बढ़ेगा इंशाल्लाह। आप देखिएगा पाकिस्तान हवाला हुंडी तो खत्म करवा ही दिया जाएगा, और ये गारंटी है मेरी आपको, आप कर ले मेरी गारंटी है भाई। मैंने कहा कई आए कई गए, खुदाई जमातें जो है वो खुदाई जमातें होती है। अभी मैं गेम समझ गया हूँ कि देखें जो मैंने ईमेल की उसके बाद उनको फिर आपको लाके यहाँ पर बिठाया गया कि जी इनसे बात करें। मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ, फिर अर्ज है मेरी। क्या मतलब लाके बिठाया गया? मुझे तो किसी ने नहीं कहा। कैसे आपको लिंक कैसे मिला? मेरी मुझे मिला, आप क्या मतलब आपका? देखें आपने कहा लाके बिठाया गया, मुझे किसने बिठाया? मैं कह रहा हूँ लिंक किसने दिया आपको? मेरे हमारी टीम जो थी उसने दिया। कैसे मिला उन्हें लिंक? हमारी सोशल मीडिया की टीम है अल्हम्दुलिल्लाह। आपके ये जो बड़े बड़े मौलवी है ना, उनकी जान जाती है हमारी टीम से, अलग फजल से। आपकी टीम से जान जाती है? लेके आए मौलवी साहब, कोई ने कहे हमारे साथ खत्म नबूवत पे करें मुनाज़रा, मेरा चैलेंज है, करें। ये ले आ गए जी, बात सुने, बात सुने। मैंने तो भाई बात बहुत आसान सी बात है, खत्म नबूवत के ऊपर आपने मुनाज़रा करना है, लाइव मुनाज़रा भाई। बात ये है, मुझे एक बात बताएं, मुझे सबसे बड़ी बात ये है वकार भाई, मैंने इनसे कह रहा हूं कि आप मिर्जा को शरीफ इंसान जो है साबित कर दें, उसके आप मुझे ही बताएं, अगर पाकिस्तानी फौज के अंदर एक काना लुल्ला वो सेलेक्ट किया जाए और मान लिया जाए कि ये सिलेक्शन हो चुकी है और ये सही सिलेक्शन है, वो वहां पर जो है फौज के अंदर जो जो इंजर्ड आदमी है काना लुला, वो वहां पर नहीं हो सकता। आप इनसे ये जरा पूछें, हामिद अली हजरत, मैं आपको इनकी क्या क्या चीजें, मैंने जो कहा है, मैंने आपको 1 करोड़ रुपए का चैलेंज दिया है, और वो ये है कि आप मिर्जा गुलाम मोहम्मद कादियानी को एक शरीफ इंसान साबित कर दें। बहुत आसान है, अच्छा, आप लोगों की बुनियाद है उस जमात की। किसी और तरफ नहीं जाए, यार बुनियादी बात है ना, बुनियादी बात है। सबसे क्या आप उसका क्या जवाब दे देंगे जो क्या नाम है हामिद अली, ये कहता है कि ये 45 साल की उम्र में जब नुसरत जहां बेगम से शादी करने के लिए जा रहे थे तो ये नमर्द थे। मौलाना साहब ये तो आज इस्लामी तारीख से क्यों आंखें चुराते हैं आप? बात मौलाना साहब मुझे जवाब देने दे, पहले बात तो सुन ले। हिम्मत है तो मुनाज़रे का मेरा चैलेंज है आपको कबूल करें। जनाबे वाला मैं आपको क्या अर्ज कर रहा हूँ, ये तो ऑनलाइन चैलेंज है। हम इसे कुफ्र समझते हैं कि आप लोगों के साथ हुजूर अलैहि सलातो सलाम के बाद, सुने जनाबे वाला, इसे कुफ्र समझते हैं कि हुजूर अलैहि सलातो सलाम, जनाब आप लोगों के कुफ्र में कोई शक नहीं है, और फिर एक काफिर से मैं दलील मांगू कि खत्म नबूवत की दलील दो, इससे तो इंसान खुद काफिर हो जाता है। अच्छा, कैसी बातें कर रहे हैं? ये किसने लिखा है? कुरान पाक तो फरमाता है, मैं आपको बता रहा हूं, इन कुंतुम सादिकीन, अगर सच्चे हो तो दलील लिख के आओ। ये कानून आपने कहां से मांगा? हुजूर अलैहि सलातो सलाम के लिए तो खत्म नबूवत का कुरान पाक में आ चुका है। हम तो आपको कहते हैं मुनाज़रा करो, सुने एक बंदा, सुने वकार भाई, एक आदमी जो है वो हार्ट स्पेशलिस्ट नहीं है, ठीक है ना, और वो कहता है वो पंचर लगाने वाला बंदा है, वो कहता है मैं पंचर अच्छे लगा लेता हूं, इस वजह से मुझे जो है ना हार्ट सर्जरी भी करने दें, सही है?
यार कैसे बच्चों वाली बात है, एक इंसान, एक शख्स, एक शख्स जो है, सुने सुने, एक शख्स अच्छा इंसान कहलाने के काबिल नहीं है तो हम उसके ऊपर दूसरी डिबेट कर, हर नबी के बारे में यही इल्जाम लगाया, हर नबी के बारे में। मैं तो कह रहा हूँ कि जैसे याहिया साहब, मैंने आपसे देखें पुराने पाक के किताबे की हर नबी के ऊपर इल्जाम लगाया कि ये अच्छा इंसान नहीं है, साबित कर सकता हूँ ऐसा। मैं कह रहा हूँ, एक मिनट रुके, मैं आपको बता रहा, मैं ये कह रहा हूँ, देखें जैसे आपने कहा वकार जका, आप कहां मिर्जा मसरूर कहां, राइट, मैं भी ये कह रहा हूँ याहिया साहब आप कहां वकार जका कहां, और पैरामीटर क्या है, कहता पैरामीटर क्या है, फैन फॉलोइंग, आपको कोई नहीं जानता, ठीक है, फिर भी आपको मौका दिया मैंने, तो मिर्जा मसरूर साहब मेरे सामने कुछ भी नहीं है, पांच मिनट की मार है, पांच मिनट की, सिर्फ पांच मिनट में अगर मैंने उन्हें एमडीए से ना हटा दिया तो मैं बंद कर दूंगा, चैलेंज है। आप हंसते रहे, आप की हंसी बता रही है कि वकार जाके के पास लॉजिक है और वे कर देगा, इसलिए कभी भी नहीं आप डोनाल्ड ट्रंप पे मिलाने सकते थे, तो वो तो इस्लामिक स्कॉलर है, डोनाल्ड ट्रंप को क्या मिला रहे, यहूदी, आप कहना चाह रहे हैं आपके लोग भी यहूदी एजेंडा पे चलते हैं। मेरा चैलेंज ये है कि याहिया साहब आपको जैसे आपकी औकात से बढ़कर यहाँ पर टाइम दे दिया गया है, आपकी फैन फॉलोइंग तो इतनी नहीं है, कोई जानता नहीं है, फिर भी आपको मशहूर होने का मौका दिया, मैं कहता हूँ मेरे 1 मिलियन फॉलोअर है फेसबुक पे, आपके नहीं है, फिर भी आपको यहाँ रखा ना, इसलिए क्योंकि इल्मी डिस्कशन करनी है, तो मिर्जा मसरूर साहब को भी नाजरा करवाएं, मैं तो कह रहा हूँ इल्मी डिस्कशन आगे बढ़ाएं मोहतरम, ठीक है ना, मसरूर साहब को लाए, आप मेरे लेवल के नहीं है याहिया साहब, आपको आपके साथ तो कह ही नहीं रहा, मैं तो उनको कह रहा हूँ जो हाल में आप बात में कहेंगे कि आपके पास इल्म नहीं है, मैं गारंटी दे सकता हूँ घर में तो बच्चे पूछते होंगे अरे कौन आया है, मैं आपको आपको कह ही नहीं रहा, मुझे पता है कि जब डिस्कशन आगे चलेगी तो आप कहेंगे आपके पास इतना इल्म नहीं है, मत भी मैं तो रहा हूँ मिर्जा मसरूर साहब को बुलाए, आप बुलाए तो सही भाई, मैं आपको जब टाइम दे सकता हूँ, मेरे लेवल पे आप नहीं है, मैं आपको मैं अपने लेवल पे आने दिया ना, कार्तिक साहब आपने मिडल में जब जब भी ये क्या बात है कि जब आने देंगे तो फिर जी अस्सलाम वालेकुम इरफान साहब। जी वाले सलाम जनाब, कार भाई हरियत से। इरफान महमूद साहब थोड़ा सा तारुफ करा दीजिए, कौन है आप? जी मेरा नाम इरफान महमूद बर्क है, अल्लाह ने करम किया, मैंने एक कादियानी घराने में जन्म लेने के बावजूद कितना कादियान पर मैंने, और मेरे दादा वो शख्स थे कि जिन्होंने मिर्जा कादियानी बात की बचपन में, और नाउज बिल्ला उसे अल्लाह का नबी और रसूल माना, और उसके बाद जब पार्टीशन के बाद वो लाहौर आ गए, लाहौर में हमारा घर हल्का सुल्तानपुरा कादियानियत के फितने का एक मरकज था, और उस फैमिली से मेरा ताल्लुक है, और हमारे घर में पूरी दुनिया से बड़े बड़े मिर्जाई आते थे मेरे दादे को देखने के लिए, कि नाउज बिल्ला उनके अकीदे के मुताबिक मेरा दादा सहाबी रसूल था नाउज बिल्ला, और उसकी जियारत के लिए वो हमारी घर में आते थे। अल्लाह ने करम किया, मैंने इस बदतरीन फितने में जन्म लेने के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह रिसर्च की, कुरान व हदीस का मुताला किया, और कादियानियत के कुफरियात को पढ़ा, मिर्जा कादियानी अल अकाए, जिसमें उसने अल्लाह रब्बुल इज्जत को नौज अहले बैत इतहार की शान में, सहाबा इकराम की शान में गुस्ताखियां की, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझ पर करम किया कि मैंने वो तमाम हकायक देखने के बाद इस फितने इस्लाम कबूल कर लिया, और अब तक हमारे मेरे हाथ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत के करम से और हुजूर ताजदार खत्मे नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरे रहमत से 500 से ज्यादा बड़े बड़े कादियानी इस्लाम कबूल कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा उस कादियानी फैमिली से ताल्लुक था। जी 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 बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी तारुफ कराइएगा। जी मेरा नाम शमसुद्दीन है और मैं इस वक्त लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी जी, आप जमाते अहमदिया से या सुन्नी शिया कहाँ से? जी मेरा भी तल्लक साबका जमाते अहमदिया से है। साबका? जी जी। और इस वक्त जिनको आप बुला रहे थे मिर्जा मसरूर साहब को पांच मिनट के लिए, मैं उनका रजाई भतीजा हूँ। अच्छा जी जी जी, थोड़ा बताइएगा आप मुझे, एक मिनट इरफान भाई जरा इनसे मैं बात कर रहा हूँ, एक मिनट रुकिएगा जी, थोड़ा तारुफ कराइएगा अपना रियाज भाई, यानी आप भतीजे हैं मिर्जा मसरूर साहब, अभी सरबराह हैं कादियानिया जमात के?
जी उनका रजाई भतीजा हूँ, यानी मेरे वालिद साहब ने और मिर्जा मसरूर साहब ने एक ही माँ का दूध पिया हुआ है। अच्छा। और अल्लाह ने मुझे तौफीक दी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं कादियानियत से निकलकर इस्लाम की तरफ आया और अब मैंने अपनी पूरी लाइफ जो है वो खत्मे नबूवत के लिए वक्फ की हुई है। ये मुझे बताइए ना, बहुत सारे लोग ये समझेंगे रियाज भाई कि ये कोई प्लांटेड और कोई फेक चीज हो रही है, थोड़ा अपना शजर नसब भी बताइएगा और क्यों आपके जहन में तब्दीली आने का इम्कान हुआ वो भी बताइएगा प्लीज। असल में इस वजह से आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, मुझे कादियानी जमात बहुत अच्छी तरह जानती है जी, मैं पूरी तरह जानती है। अभी स्क्रीन आपको दे रहा हूं मैं, आप बताइएगा कि मिर्जा मसरूर जिनको हम बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, जो अभी अपने आपको खलीफा वक्त कहते हैं, आप उनके भांजे भतीजे हैं और आपके साथ ये जो भी कुछ हुआ और जिस तरह का चक्कर था, क्यों आपने छोड़ा वो प्लीज पूरा बताइएगा। असल में जी बात यह है कि मैं कादियानी जमात की तरफ से तबलीग करने के लिए निकला घर से, जिस तरह हर कादियानी की कोशिश होती है। और यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं, ये जिन डॉक्टर साहब से आप बात कर रहे थे ये मेरे फर्स्ट कजन है, मेरी सकी खाला के बेटे हैं। वाह वाह, इनको तो फिर दोबारा बुलाना चाहिए। अच्छा जी, तो बस एक बंदे से मेरी गुफ्तगू हुई, मैंने जमात अहमदिया की दावत दी तो उसके बाद उनसे डिबेट चली, मुख्तसर करतों के टाइम पहले ही काफी हो गया। उन्होंने मुझे बुखारी शरीफ पढ़ने के लिए दी कि 3-4 दिन के बाद मैं आपसे दोबारा गुफ्तगू करूंगा, उतनी देर में आप बुखारी शरीफ पढ़े, मुझे कहीं जाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बुखारी शरीफ लेके मैं अपने घर चला गया, मैंने पढ़ना शुरू किया। तो जब बुखारी शरीफ मैंने पढ़ी तो उसके अंदर जो बाबे नजूल ईसा इब्ने मरियम है, वहां पे जो पहली हदीस है उसमें अल्लाह के नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है कि जरूर तुम में ईसा इब्ने मरियम नाजल होंगे। अब चूंकि मेरा कीदा तो ये था ही नहीं, मेरा तो कीदा था कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं उस वक्त जब कादियानी था, तो मैं बड़ा परेशान हुआ कि ये कैसे मुमकिन है। इमामुल अंबिया जिनके लिए अल्लाह ने पूरी कायनात बनाई है, जो तमाम नबियों के इमाम हैं, वो कसम खा के कह रहे हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम तुम में आएंगे, तो हमने कीदा रखा है कि नहीं वो फौत हो चुके हैं। तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, जिसको उस वक्त जब मैं कादियानी था, मैं अल्लाह का नबी और रसूल भी मानता था जब कादियानी था, तो उन्होंने अपनी किताब के अंदर उजाला हाम के सफा नंबर 513 पे ये कसम खा के बात लिखी है कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। अब मेरे लिए परेशानी थी कि क्या करूं, फिर मैंने मजीद रिसर्च की तो अल्लाह की तौफीक से अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये पता चला कि जो कसम मिर्जा कादियानी उठा रहे हैं वो गलत है, वो झूठ पर मबनी है, और जो कसम इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठा रहे हैं वो हक और सच है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे इस्लाम की तरफ कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद मेरा एक छोटा सा यूट्यूब चैनल है, उसका नाम है रजाई भतीजा शमसुद्दीन आरबी, तो उस पर मैं कुछ वीडियोज अपलोड करता हूँ। एक दफ़ा चैनल हैक करवा दिया गया, दूसरी दफ़ा उसमें से 80 वीडियो उड़वा दी गई, तो बस जितनी अल्लाह तौफीक दे रहे हैं उतना मैं काम कर रहा हूँ। मैं अभी आपको ये बताना चाहूंगा कि कादियानियों का ये जो चक्कर है कि देखें, मैंने भी अभी जब वीडियो की तो वो फेसबुक से माजरत के साथ आपको एक बात बता दूं, मेरा तल्लक खालिस चनाब नगर अबुआ से है। मैंने तकरीबन अपनी जिंदगी के 35 से 40 साल वहां गुजारे हैं, मैंने अपनी बुनियादी तालीम हासिल वहां से की है, मेरे वालदैन मेरा खानदान अभी भी चनाब नगर रबुआ में रहश पजीर है। तो अब आप फरमाइए जी। मैं ये कह रहा था कि मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा आप कि इस पूरे चक्कर में आज मैंने ये देखा कि कल भी ये क्या टेक्निक है, मैंने आज तक कहीं भी ये नहीं देखा कि कभी ऐसा होता हो कि जैसे यहाँ पर जो हमारे कादियानी हजरात है कि देखिये मैंने तो कभी भी किसी को आने से मना नहीं किया, लेकिन कल भी ये हुआ कि पहली बात उन्होंने बोला वकार सका आपको फंडिंग मिलती है जब खत्म नबूवत वालों से, इसलिए आपने टॉपिक शुरू किया। अच्छा मैंने कहा भाई आज मैंने कहा सबूत ले आओ। अच्छा आज उन्होंने बोला यार वकार, अच्छा बात ये कि आपकी पूरी फैमिली कादियानी है ताकि जो बात हो रही हो वही पूरी चेंज हो जाए ना। अच्छा ये टेक्निक के साथ बात करना, और आपका भी मुझे किसी ने बताया तो मैंने कहा ठीक है जी बुलाते हैं। और मेरा ये है कि ये जो
हक महर वाली बात मैंने बोली कि जी इतना हक महर होना चाहिए, फिर बहिश्ते कब्रे वाली बात बोली कि जी कब्र वीआईपी टाइप की जो रखी हुई है, ये चंदे लेने का जो सिस्टम है, ये आप इस चीज से एग्री करते हैं या नहीं है? ये जी मैं आपको यहाँ दो तीन सच्चे वाक्यात सुनाता हूँ। एक हमारे शिदारों में ऐसा था कि उस बंदे ने वसीयत करवा ली, सही है, वो जो कब्रस्तान है जहाँ पे ये वसीयत वाले यानी जिसे जन्नत वाला कब्रस्तान बोला जाता है वहां पे उसने वसीयत करवाई, और जब उनकी वफात हुई तो उनके पूरे ड्यूज अदा नहीं किए गए थे जो थे बकाया जात, तो अब उनको वहां पे दफन नहीं किया जा रहा था, सही है। तो इन्होंने अच्छा अब जब इन्होंने वहां उस जन्नत वाले कब्रस्तान में दफन नहीं किया क्योंकि पैसे पूरे नहीं मिले, तो उसको दूसरे वाली साइड पे दफना दिया गया। अब उन लोगों ने फिर जमात से ये क्लेम किया कि जी आपने, हमने आपको पैसे पूरे नहीं दिए तो आपने हमारे जो बंदा है इसको उस जन्नत वाले कब्रस्तान में नहीं दफनाया। अच्छा जी, तो वो उन्होंने उनसे कहा कि भाई आपने हमारे बंदे को जन्नत वाले कब्रिस्तान में नहीं दफनाया, दूसरे में दफना दिया है, चूंकि हमने आपको पैसे पूरे नहीं दिए तो लिहाजा आप ऐसा कीजिए कि जितने हमने पैसे जमा करवाए हैं वो हमें वापस कर दीजिए। उनका हक था, वो मांग सकते थे, जब आपने वो नहीं काम किया तो आज तक इन लोगों ने उनको पैसे नहीं वापस किए। ये तो हमारे मतलब खानदान का अपना किस्सा है, हम उस बंदे को जानते हैं। तो इसी तरह बेशुमार लोग ऐसे हैं जिन्होंने जमात को पैसे जमा करवाए हैं, आगे वो उसको नहीं चला सके, तो जब वो क्लेम करते हैं तो ये कहते हैं कि ठीक है अगर आपने हमारा फैसला ना माना तो हम आपको जमात से निकाल देंगे। तो वो बेचारे गरीब लोग कि हम जमात से हमें निकाल देंगे, हमारे आगे रिश्तों का बड़ा मसला बनेगा, कारोबारी बड़े मसले बनेंगे, वो बेचारे खामोश होकर बैठ जाते हैं। क्लियर कर दीजिए, मुझे ये क्लियर कर दीजिए रियाज भाई, ये मिर्जा मसरूर इन्हीं की बात कर रहे हैं आप? जी जी जी, यही मिर्जा मसरूर साहब, ये मेरे रजाई चाचू हैं जी। ठीक है, अच्छा ये है, और यानी आप खानदानी तौर पे अहमदी है ना? जी जी बाय बर्थ जी, बिल्कुल जी। अब बताइए प्लीज, ये चंदों का हमारा भी मसला ये है कि आपका कोई भी फिक्का कुछ भी हो, लेकिन ये चंदों वाला जो चक्कर है ये बड़ा गड़बड़ वाला है भाई। अच्छा दूसरी जो बात आपने की थी, जैसे वो डॉक्टर साहब ने आपसे ये कहा था कि अगर मैं ट्रंप को मुखातिब करूं तो वो कैसे नामुमकिन है, हालांकि ये बात बिल्कुल गलत है। इनका एक मुजरम जो पाकिस्तान में यहाँ पे सजा याफ्ता था, वो जब जेल से निकला है और निकल के वो बंदा सीधा ट्रंप के पास पहुंच जाता है और वहां जाके ये कहता है, आपने भी वीडियो देखी होगी कि जी मैं तो यहाँ अमेरिका में अपने आप को मुसलमान कह सकता हूँ, पाकिस्तान में नहीं कह सकता। वाह वाह क्या बात, जबरदस्त। ये मैं अभी कह रहा हूं कि आपने जबरदस्त बात कर दी कि ट्रंप जो है एक आम रबुआ के बंदे को जो कहता है मैं किताबें भेज रहा था, मेरे साथ बड़ी ज्यादती हो रही है, शांत असीर मुझे लेकर आए गाड़ी में बिठा के वीआईपी तरीके से 5 स्टार होटल में रख के, और मुझे उसने खर्चा पानी सब उठाया है, तो आप मेरी बात सुन ले, ट्रंप उसकी तो सुन रहे हैं लेकिन ये हमारी नहीं सुन सकते। वाह वाह क्या बात है जबरदस्त। तो फिर वो देखे उस पर फर्दे जुर्म भी आयद हो चुकी है, वो पाकिस्तानी कानून के मुताबिक मुजरम था, उसने सजा भी काटी है, तो एक मुजरम होके जाके सीधा डायरेक्ट ट्रंप से मिल सकता है, तो क्या जकात साहब जाके मिर्जा मसूर से नहीं मुलाकात कर सकते? बिल्कुल सही बात है, वो डॉक्टर साहब आने के लिए कह रहे हैं, तो डॉक्टर साहब को ले आइए, हमने कब डॉक्टर साहब, मेरे कजन है मैं तो क्या लिखेगा पाकिस्तान जी। डॉक्टर साहब आगे आपके अपनी जमात का बाय बाय कर दिया है। जी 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 जी, ये इनकी कहानी मैं यहाँ पे बता नहीं सकता, वरना फिर वो पर्सनल हो जाएगी, सबको पता है क्या हुआ था। ठीक है, अगर ये इजाजत देंगे मैं बता दूंगा, इजाजत दें मैं बता देता हूँ।
जी मोहतरम शमसुद्दीन साहब, आपको इजाजत, आपकी तरफ से इजाजत है कि मैं बता दूं कि आपका जमात से इखराज क्यों हुआ था 2003 में। डॉक्टर साहब आप मुझे, डॉक्टर साहब मैं काफी घंटे से देख रहा हूँ आप गुस्से में लग रहे हैं। नहीं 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 नहीं, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। मैं कह रहा हूँ इजाजत दो, बादशाह आप इजाजत दें, मैं सबको बताता हूँ कि आपका 2003 में इखराज किस वजह से हुआ था। मेरी बात तो सुन लीजिए। जी जी देखिए, अभी आपसे थोड़ी देर पहले जकार साहब एक बात कर रहे थे कि पर्सनल नहीं होना चाहिए बंदे को, ठीक है। नहीं नहीं सही बात है, आप सुने मेरी बात तो सुन लीजिए, डॉक्टर साहब तसल्ली तो रखिए, सुन तो लीजिए। देखिए आप और हम एक खानदान के है ना, तो फिर बहुत सारी बातें ऐसी निकलनी है जो इस लाइव स्ट्रीमिंग में आ जानी है, ठीक है। तो मैंने तो आपकी जातियात पे अटैक ना करना है ना मुझे करने की जरूरत है। आपको अगर मुझसे कोई इल्मी इख्तलाफ है तो कीजिए, मैंने आपकी जात को नहीं छेड़ा। मुझे पता आप गुस्से में आए हैं, मगर वो जो बातें आप झूठा प्रोपेगेंडा करना चाहेंगे मुझे उस पर एतराज नहीं है। पहले भी बड़ा कुछ हुआ है, वीडियोज भी बन चुकी हैं, मगर फिर बात वहां आ जाएगी कि फिर अम्मी का मुझे फोन आ जाए, फिर मुझे अम्मी का फोन, अम्मी का मुझे फोन आ जाना है। मेरा सवाल ये है डॉक्टर साहब, देखें आप आए और आपने आते पता क्या बोला, मैं आपकी जातियात पे चला जाऊंगा। तो मैं कादियानियों से यही मुझे प्रॉब्लम है कि यार एक एलिमेंट डिस्कशन हो रही है, उसमें आप आके ये क्यों बोलते तुम्हारी माँ तेरी बहन, तेरा माँ तेरी बहन, ये क्यों करना चाहते हो भाई? यही घटिया सोच, इंतहाई घटिया। आप मुझे नहीं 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 देखें मेरी बात सुने ना, अगर एक शख्स आके कोई इसी और वजह से उसका जमात से खराज हुआ हो मेरे भाई, और वो आके ये तासुर दे कि फलां हदीस पड़ी और फदा हदीस पड़ी तब मैं मुसलमान हो गया, उस जिस बंदे का पहले खराज हो चुका हो, तो ये गलत बयान नहीं है ना मेरे भाई। आप उनको कहें फिर मैं वही एग्जाम्पल देता हूँ आपको। देखें मैंने अभी आपको बताया कि अभी भी YouTube चैनल पे रिपोर्टिंग हो रही है, और रिपोर्टिंग का हमारे भी सोशल मीडिया उतना ही स्ट्रॉन्ग है जितना अहमदिया का। अहमदी कोई मरीख से नहीं आए हुए, हमें भी 2 मिनट लगेगा। आज मैं एक अनाउंसमेंट करूंगा ना, अहमदियों की वेबसाइट हैक करो, 5 मिनट लगेंगे हमें हैक करने में, लेकिन हम ऐसी घटी हरकत कर नहीं रहे। अभी पता क्या हो रहा है, मैं आपको गारंटी से अभी दिखा के आईपी एड्रेस दिखा सकता हूं कि इस वक्त HBR रोड के कहां से कौन लोग हैक करने की कोशिश कर रहे हैं YouTube चैनल, और कितने लोग रिपोर्ट कर रहे हैं। जो अहमदी जमात के लोग इस वक्त एफर्ट लगा रहे हैं ये वीडियो को डिलीट कराने पे, मैं उनको बोल रहा हूँ ये वाली डिलीट नहीं होगी। फेसबुक पे तो मैं रेडी नहीं था ना, अब हमारी टीम भी रेडी हो गई है, तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि ये जो एफर्ट है इसको रोक कर, ये वाली मिशन जो है ना, ये मिशन ही साबित कर रहा है कि आप लोग गलत है। तो मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इन्होंने जो बात बोली है उसको छोड़कर, उन्होंने बोला भाई मैंने फलानी हदीस पढ़ी है, आप इनमें डिस्कशन करें। उसने तो नहीं बोला कि डॉक्टर याया का बाप कौन है या माँ कौन है, माशाल्लाह हम तो कभी भी आपको इस तरह की बात नहीं बोल रहे। तो फिर आप आते साथ ये क्यों बोलते हैं वकार जका ये तुम ये नहीं करे ना। अभी मैं आपको यहां पर डेटा दिखा सकता हूं कि फेसबुक पे तो हम रेडी नहीं थे, यहां पर जिस तरीके से रिपोर्टिंग हो रही है, रिपोर्टिंग क्यों हो रही है जब एक अहमदियों के रिप्रेजेंटेटिव को पूरा पूरा मौका मिल रहा है जी जी। तो रिपोर्टिंग की बात की, आप तो हक पर है जी जी जी। एक मिनट, एक मैंने भूल गया था आपसे पूछना मोहतरम वकार जका साहब, ये जो वीडियो हमारी आज चली है क्या ये मुझे इजाजत होगी ना अपने चैनल पर अपलोड करने की? हाँ ले ले, डाउनलोड करें, यूज करें कोई को, क्योंकि मैं आपको फिर बता रहा हूं, पहली चीज याद रखें एजेंडा क्या है। कोई भी मीडिया का बंदा इसलिए बात नहीं करता क्योंकि स्पॉन्सरशिप नहीं है इस पे, ठीक है, कोई माउंटेन ड्यू की बोतल नहीं है। दूसरी चीज, इसकी व्यूअरशिप उतनी नहीं है जितनी मैं अगर कोई नंगी बातें कर रहा होता, ठीक है, ये भी हो गया। एमडीए जमात इतनी बड़ी नहीं है कि इतने व्यूज हो, अभी देखे ना 6,000 लोग देख रहे हैं, 16-17,000 लोग मिनिमम देखते हैं, यानी 50% कम है। तो पॉइंट मेरा व्यूअरशिप या सब्सक्राइबर या स्पॉन्सर नहीं है, और ये वीडियो मोनेटाइज भी नहीं होगी। आप इस वीडियो को लेकर इस्तेमाल करें, कुछ भी करें, लेकिन ये रिपोर्टिंग फेसबुक पे और इस वक्त यूट्यूब पे आप लोग कर रहे हैं, ये तो साफ जाहिर कर रहा है ना कि आप लोगों को प्रॉब्लम है इस वीडियो से। इस वीडियो में कौन सी ऐसी बात हुई जिससे प्रॉब्लम है, जब इतना खुला मौका कोई पाकिस्तानी मीडिया पे नहीं। मैं कह रहा हूं जी आपकी ये वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूंगा। हाँ तो मैं यही तो कह रहा हूँ कि आपके लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं, अभी रिपोर्ट करने की वजह तो होनी चाहिए ना, इतना खुला मौका कोई पाकिस्तानी आप लोगों को देगा ही नहीं, ये गारंटी है। मुबशिर लुकमान हो, शायद मसूद हो, जिब्रान नासिर को भी मैं चैलेंज करता हूँ कि आपको फेसबुक पे लाइव ले ले, वो नहीं लेगा, गारंटी है नहीं लेगा, क्योंकि उसके ऑल दो जिब्रान नासिर के पास आपकी तरफ से फंडिंग आती है उसकी उसके लिए, लेकिन वो एक अलग टॉपिक है, आप जिसकी मर्जी पैसे दे, अलग बात है। देखे ये इस तरह की बात है ना, मिर्चा लगा, अच्छा
अब मैं इनकी सवाल का जवाब दे दूं, इनकी जवाब दे दूं, एक मिनट जिब्रान नासिर वाली बात दिखा देता हूं कि आपकी जमात से फंडिंग कैसे आती है, वो भी दिखा देता हूं ताकि आपको प्रूव हो जाए कि हवा में बात नहीं। आप दिखाएं, मैं जरा इनकी बात जो इन्होंने की थी ना हदीस की, उसका इल्मी जवाब दे दूं। लेकिन वो इल्मी डिसीजन, पर्सनल अटैक, इल्मी जवाब, ठीक है। बात ये है कि मैंने, मेरी चूंकि ये आपको शायद पता है कि नहीं, ये मेरे कजन है, ठीक है, और मेरी इनके साथ इल्मी डिस्कशन पहले होती रही है। बात यह है कि अगर किसी शख्स को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के ऊपर ये लगा कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि तुम्हारा क्या हाल होगा, कसम उठा के ये कहा कि जब आप, जब तुम्हारे में इब्ने मरियम नाजल होंगे, पहली बात तो ये है कि वही हदीस यहाँ पे ख़त्म नहीं होगी, वहाँ पे उसी हदीस में जो बुखारी की हदीस है उसमें आगे ऐसी बातें मौजूद हैं, मसलन ये कहा गया वो स्लीब तोड़ेगा, वो जो है खंजीर कत्ल करेगा, जिनके मानी जो बाकी मुसलमान हैं वो भी बिल्कुल हकीकी तौर पर ये नहीं लेते कि हकीकी तौर पर स्लीबें तोड़ेंगे हजरत ईसा अलैहि सलाम, हकीकी तौर पर वो जो है वो खंजीर को नौजबिल्ला सारी जगह पे जा के वो मारेंगे। तो बात ये है कि एक तो ये बात कि जब हदीस के अंदर बाकी तकरीबन सारा मजमून वो इसारतन बयान हुआ है, तो जहां तक नाम का ताल्लुक है कि इब्ने मरियम का नाम लिया गया, तो कुरान पाक से हमें ये पता चलता है कि जब भी आने वाले का जो नाम है वो उसका पेशगोई में कभी भी वो नाम नहीं दिया जाता जो उसका पैदाशी नाम हो। हमारे प्यारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पेशगोई क्या थी, व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बादी इस्मुहू अहमद, अहमद के नाम से पेशगोई हुई, लेकिन तशरीफ कौन लेके आए, जिनका पैदाशी नाम क्या था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए एक बात, दूसरी बात यह है इब्ने मरियम के बारे में, हजरत ईसा अलैहि सलाम के बारे में आपको नहीं पता होगा ज़कात साहब, मैं जो, हम जो आजकल प्रोग्राम कर रहे हैं लाइव, हम बार बार बुला रहे हैं कि हयात ईसा के ऊपर कोई एक कुरान पाक की मुहकम आयत पेश की जाए। ये शमसुद्दीन साहब भी उस प्रोग्राम में आए थे, एक भी मुहकम आयत कुरान पाक से हयात ईसा के अकीदा के हक में आपके मौलवी हजरात पेश नहीं कर सके। तो जब हजरत ईसा अलैहि सलाम के, मैं आपके साथ ये स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ और ये आप देखिएगा, स्क्रीन आपके सामने आ रही होगी, ठीक है। अच्छा, अब हजरत ईसा अलैहि सलाम के बारे में जो आप फरमा रहे हैं, ये आप ही का डॉक्यूमेंट है जो मैं दिखा रहा हूं आपको, ठीक है। अच्छा, दमास्कस यानी दमिश्क का मशरिक की बात हुई है, जहां से इमाम मेहदी का नजूल होगा और वाइट मीनार होगा जहां पर हजरत ईसा उतरेंगे। अब इसके जवाब में जमात अहमदिया क्या कहती है, सुनिएगा। कहती है जी, एक तो जिस सिटी के मशरिक का बात होता है उसके मशरिक में रहना था, एक तो वो आ गए जी सीरिया से भी बाहर निकल गए, फिर कादियान में आ गए, और कादियान में आके उन्होंने कहा इस वाइट मीनार पे, लिटरल मीनिंग नहीं है ये उतरे। अच्छा भाई, मीनार पे नहीं उतरना था, ठीक है, तो मीनार बनाने की जरूरत क्यों पेश आई, चंदा क्यों जमा किया, चंदा जमा करके मीनार बना रहे हैं। और भाई गूगल उठा ले आप, एरिस्टोटल सिकंदर आजम का जमाना उठा ले आप, कोई भी जमाना उठा ले जिसके अंदर आप रास्तों की बात कर रहे हैं, हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के वाक्यात उठा लीजिए, जो रास्ता बताने का वाक्या है, जो रास्ता बताने का तरीका है, वो ये होता है कि अगर मैं बोलता हूँ कराची का मशरिक, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि चाइना को ऑस्ट्रेलिया तक निकल जाए, दमिश्क का मशरिक जो है वो दमिश्क के अंदर ही होगा, दमिश्क से बाहर इंडिया में नहीं आ जाएगा मेरे भाई। ये कभी भी नहीं कहा गया कि इंडिया में आएगा और आपने वहां बना दिया है। ये मैं आपको चैलेंज करता हूं कि आप किसी भी माहिर से माहिर गूगल वाले को ले आए, भाई गूगल एनालिटिक्स नया है ना, वो तो हमारा भाई कोई चक्कर नहीं है। मैं चैलेंज करता हूं, और अहमदी कादियानी को जो कहता है कि भाई मशरिक दमिश्क के जो है वो कादियान बनता है, और कादियान में वो मीनार तो नहीं है लेकिन उस पर हजरत ईसा नहीं उतर रहे, लेकिन अच्छा भाई लिटरल है ना, लिटर नहीं लेना, मेटामॉर्फिज्म टाइप लेना है, तो फिर उसको उतारने की बात क्यों कर रहे। तो आपने जो वाली बात बोली ना कि जी हजरत ईसा के लिए मौजूद नहीं है, सर ऐसा नहीं हो सकता कि दमिश्क का मशरिक चाइना में आ जाए, वुहान में आ जाए, ऑस्ट्रेलिया में आ जाए, ऐसा नहीं हो सकता, ये किसी हदीस से साबित नहीं है, किसी जगह से साबित नहीं है। जी
जी एक मिनट, मैं इसकी आपकी बात का जवाब दे दूं मोहतरम। ये जो दमिश्क से मशरक वाली जो हदीस है हमारे प्यारे नबी आज़ू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसके ऊपर थोड़ा सा गौर अगर आप करें तो आपको इसमें बहुत ही ज़बरदस्त इसमें जो है ना आपका एक पेश गोई आप नज़र आएगी। वो ये है कि दमिश्क के मशरक में से जो है वो अजमी इलाके शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो आपने ये जो फरमाया, एक तो ये था कि दमिश्क का मशरक जो है जो बता रहे हैं कि कादियान मशरक में है, दूसरा ये कि दमिश्क के मशरक में वो वहाँ से अजमी इलाके शुरू हो जाते हैं, गोया इसमें ये प्रोफेसी थी कि अरब में ना उसको देखना, अजम में जाके देखना। लेकिन मेरी बात सुने, लेकिन सबसे बड़ी बात ये है, आप जितना मर्जी हंस लें, आप मुझे ये बताएं, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ अरब में नहीं होगा। अच्छा अरब में चलो मान लिया नहीं होगा, तो क्या व्हाइट मीनार पे उतरना वो? मैं बताता हूँ। अच्छा एक सेकंड डॉक्टर साहब एक मिनट मुझे बात दें। व्हाइट मीनार से मुराद मेरे भाई वो जो सफेद कलर है ना, वो जो इस्तारतन जब इस्तेमाल किया जाए तो उसका मतलब होता है दलाइल, ठीक है, दलाइल बराहीन उसका मतलब था। आपको मेरे भाई, आप किसी भी जो मामूर है उसके आने के बारे में जो पेशगोइयां हैं, आप अगर उसके ऊपर गौर करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि हमेशा बात इस्तारतन की जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है जो आप स्किप कर गए हैं, कुरान पाक की एक भी आयत हयात मसीह के अकीदा के लिए मुहकम आयत मौजूद नहीं है। आप दमिश्क का मशरिक जो है वो कादियान ही था, ये मैंने आपको बिल्कुल जो आज़ू सल क्या कादियान दमिश्क के मशरिक में है या नहीं, आप मुझे ये बताएं कि क्या कादियान दमिश्क के मगरब में है? नहीं, मैं मशरिक में हूं। ओ भाई मैं पूछ रहा हूँ, दमिश्क का मशरिक तो चाइना भी बनता है ना, फिर वुहान भी बनता है, फिर मैं चाइना में, चाइना में क्लेम तो नहीं किया ना किसी ने, कादियान में क्लेम किया। डॉक्टर साहब एक मिनट, मैं आपको ये कह रहा हूँ पहले आप ब्लॉक कर लें इस बात को, तो फिर मैं आपकी ही किताब तस्करा, जो तस्करा तो आपकी किताब है ना उसको मानते हैं जी। अच्छा तो तस्करा जो है अगर उसमें यही बात डिनाई कर दी हो तो कैसा लगेगा आपको? क्या डिनाई कर दी हो? ये इनको पूछ लीजिए क्या इनसे बात हुई थी। चले आप करें डिनाई, करें डिनाई। मैं डिनाई आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, जब तक रिया साहब आप बात कर लीजिए। अच्छा डॉक्टर साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है। सिर्फ मुझे ये बता दीजिए कि जब आपका वो जो लाइव स्ट्रीमिंग हुई थी जिसमें मैं भी आपके उस स्ट्रीमिंग में आया था, तो वहां आपसे क्या बात तय हुई थी भला बताएंगे? जी मैंने आप जी आपसे बात ये तय हुई थी, आपने ये कहा था कि इतना वक्त नहीं है, मैं आज नहीं बयान करूंगा। मैंने फिर आपको ये कहा था, आपने कहा था मैं अभी आयत बयान करूंगा तो लोग उसके ऊपर कॉमेंट बाद में करेंगे। मैंने आपको कहा कि मैं आपको गारंटी देता हूं कि हमारी टीम में से कोई एक भी शख्स जो आप मुहकम आयत पेश करेंगे उसके ऊपर कमेंट नहीं करेगा। इसके बावजूद आपने वो आयत नहीं पेश की, अगर उस दिन नहीं पेश की थी तो आज पेश कर दें, चलें ऐश करें। डॉक्टर साहब सच बोलिए, नहीं आपकी वो रिकॉर्डिंग पड़ी है मेरे पास भी महफूज है। जी ठीक है, आप सच बोल रहे हैं। फिर मजबूरन मुझे यहाँ से भी वो काट के लगाना पड़ेगा। आपसे हमारी बात तय हुई थी, मैं तरह आपके मुंह से सुनना चाहता हूँ। जी तय यही हुई थी ना, आप पहली दफा आए और आपने कहा कि मैं वजू करने, मैंने नमाज पढ़नी है, अजान का वक्त हो गया है, फिर आप दूसरी दफा आए। ये नहीं कहा, फिर आप झूठ बोल रहे हैं। देखिये मैंने कहा था, मैं बताता हूँ, सुन लीजिए ना, आप सुन लीजिए, आप अपनी वीडियो सुन लीजिएगा, आपके पास महफूज है। आपने पूछा था ये कौन सी अजान है, मैंने कहा जी हमारे पाकिस्तान में रात 10 बजे लोग अजाने देते हैं, ठीक है, कोरोना की वजह से सारा दुनिया जानती है, हर जगह पे ये हो रहा है। तो मैंने कहा सिर्फ 5 मिनट मुझे दे दे, अजान खत्म होती है मुझे दोबारा कॉल पे ले ले। मैंने तो आपको भी नहीं कहा था कि मुझे ड्रॉप कर दें। आपने बहरहाल ड्रॉप करने के बाद जब लिया तो मैंने आपसे फिर क्या मुतालबा किया, जब आपने कहा कि एक आयत पेश कर दे तो मैंने आपसे क्या मुतालबा किया था, क्या हुआ था, जरा ये थोड़ी सी जरा स्टोरी सुना दे लोगों को। अच्छा रजाई नतीजे ने आपके प्रोग्राम में क्या पैगाम दिया? क्या भाई, एक मिनट, क्या भाई, अस्सलाम वालेकुम। आप भूल गए डॉक्टर साहब, एक मिनट जरा रुकिएगा।
बरसा अशम भाई, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, मेरे तरफ से सलाम पहले कबूल करें। और दूसरी बात यह है कि आप इनकी ज़हनी हालत का देखें यहिया साहब की, कि उन्होंने डायरेक्ट आते साथ जातियात पे आया। एक आदमी जो इस्लाम की बात कर रहा है उसकी तो आप जातियात की बात करते हैं, हम मिर्जा की जातियात की बात करते हैं तो आपको तकलीफ होती है। हम जब मिर्जा बशीरुद्दीन की बात करते तो आप क्या नाम है कहते हैं जातियात की हम बात करते हैं, जब हम कहते हैं तो आप जातियात की बात करते हैं। नहीं, अगर आपको ये एहसास हो गया है कि आपका ये शोक मुकम्मल तौर पर आप लाजवाब हो चुके हैं, तो मेरी बात तो सुनिए। इस तरह के नहीं, आप मुझे ये बताएं, आप सुनते रहते हैं शम्स साहब को, सुने सुने हेलो जी जी आपके मौलाना साहब पहले बात सुन लेना सर, मेरी बात तो सुने डॉक्टर साहब, एक मिनट। मैंने तो आपको कहा ना वकार भाई, ऐलान करवाएं इनसे अभी यहीं पे बैठ के कि अगर इन्होंने अपनी माँ का दूध पिया हुआ है तो 1 करोड़ रुपए का मुनाजरा है, उसमें बर्क साहब भी होंगे, मतीन खालिद साहब भी होंगे, साईं गुलाम रसूल कासमी साहब भी होंगे, शम्स भाई भी होंगे। हम आते हैं बरतानिया में, ये वहां पर रखें और मुनाजरे का मौजू ये कि मिर्जा एक शरीफ इंसान था और इंसान कहलाने के काबिल था। जी जी, इसका जवाब मैं दे चुका हूं, नहीं दे सके। हर नबी पाक पढ़ता है, आप कुरान पाक पढ़ें, ज़ियाउल्लाह से आदमी साहब कुरान पाक पढ़ें सर, मेरी बात तो सुने। के ऊपर ये काम लगता है जो आप हजरत मिर्जा साहब के ऊपर लगाते हैं। शम्स भाई और कुरान बर्क साहब को लेते हैं क्योंकि ये आपकी अपनी जातियात का ना, बर्क साहब को लें, बर्क साहब जी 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 जातियात क्या जी जी ज़ियाउल्लाह साहब, कुरान पाक में सूरह हामीम सजदा की आयत नंबर 40 है, फरमाया कि तुम्हारे ऊपर कुछ नहीं कहा जाता सिवाय इसके कि जो पहले नबियों पे कहा गया था। सर मैं क्या कह रहा हूं, आप कर रहे हैं मिर्जा साहब के बारे में, आपका कुरान से ताल्लुक क्या है? मैं आपसे ज्यादा कुरान से, वो हमारा कुरान है, वो हमारा कुरान है, आपका कुरान तो मुनकर है, आपने तो वक्त के इमाम के मुनकर हैं, आपका कुरान से क्या तल्लुक है? तो इसका मतलब हुआ कि हम काफिर हैं, आपके मुनकर हैं मौलवी साहब, मतलब हम तो काफिर हुए हैं। नबी सल्लम ने पेशगोई जो फरमाई आप उसके मुनकर हैं, तो आप पहले बात आपका कुरान से तल्लुक है ना, आए खत्मे नबूवत पे कुरान से बात करें भाई, आप तल्लुक है आए कुरान के पर, हजरत ईसा के पर बात करें, बात बात तो सुन ले करते हैं मौलाना साहब भाई, मैंने तो आपके पक्ष क्या तल्लुक है, आपके साथ दो बातें की है, खत्मे नबूवत के ऊपर पैसे कमाते हैं ना आप लोग मेरे भाई, वो एक रुपया नहीं लेता अपनी जेब से लगाता हूं, आप नहीं लेते आपके सारे ये जो खत्मे नहीं लेता ये इरफान महमूद का मकान बना लिया, किसी ने 40 लाख का बना लिया है, ये बर्फ सब आपके सामने है, ये हमारा हमारा सिपा सलार है, हमारा शेर है, ये बर्फ साहब जो है, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, आप जूतों के काबिल हैं, आप कुरान के हैं तो खत्मे नबूवत के ऊपर मुनाजरा करें हमारे साथ कुरान से, भाई साहब कुरान कौन सा है, हयात ईसा के ऊपर कुरान पाक के ऊपर मुकाबला करें, कुरान पाक से मुनाजरा करें, आपका कुरान से क्या तल्लुक है, ये तो लफ्जी है ना, सुनिए जी जी जी, बात सुनिए, मैं आपको बताता हूँ, अब मैं वो सियालवी साहब इसमें आगे, जब आपके प्रोग्राम में आया था तो मैंने आपसे ये रिक्वेस्ट की थी कि डॉक्टर साहब एक फुल फ्लेज प्रोग्राम रखिए, बिल्कुल आप ये बताने से पता नहीं क्यों का असर है, मुझे नहीं समझ आई आपने ये बात क्यों नहीं लोगों को बताई, और हमने उससे अगला प्रोग्राम रखा और आपने नहीं आए, मेरी बात सुन ले, हम उसने उससे अगला प्रोग्राम रखा और आप नहीं आए उसमें, ये भी बताइए प्लीज, मेरी बात तो प्लीज मेरी बात तो सुन ले, मैं जवाब दे रहा हूँ, बिल्कुल बिल्कुल, आपसे मैंने ये कहा था, आपने कहा कोई आयत पेश कर रहे हैं, मैंने कहा अभी आयत पेश नहीं करूंगा क्योंकि आपके प्रोग्राम का टाइम खत्म होने वाला है, और ऐसा करते हैं पूरा प्रोग्राम करते हैं लाइव स्ट्रीमिंग में जिसमें मुझे भी मौका दिया जाए आपको भी दिया जाए, ठीक है जी, और फिर लोग सुनने वाले सुने, बिल्कुल आपने आपने सच बता दीजिए, अपनी ईमानदारी से बता दीजिए, आपसे मेरी वैसे भी टेलीफोनिक बात होती है, सारी बातें हम करते हैं, मैसेज आप मुझे सारे भेजते हैं जो वीडियोज आती हैं, क्या आपने मुझसे किसी किस्म की इस मनाजरे के बारे में जो मैंने आपसे लाइव स्ट्रीमिंग में करना था आपने मुझे इन्फॉर्म किया कि भाई शमसुद्दीन साहब कोई आए मिल के बैठ के शराय तय कर लें तो इंशाल्लाह गुफ्तगु हो जाए, ईमानदारी से बताइए आपने मुझे कुछ भी प्रोग्राम के बारे में बताया? अच्छा शमसुद्दीन साहब मैं आवाम को लाइव दिखा देता हूँ
कि मैंने उस हर प्रोग्राम का जिस तरह बाकियों को लिंक भेजता रहा, मैंने आपको भी, उसके बाद आपको पता ना एक हमने प्रोग्राम किया, उस प्रोग्राम में नहीं आए जिस प्रोग्राम में आपने कहा, आपने देखे आपकी जब मेरी गुफ्तगू होनी, कोई बातें तय होनी कि नहीं होनी, कुछ बातें तय होंगी ना पहले। मोहतरम शमसुद्दीन साहब, आपने ये नहीं कहा कि शरायत आपने पहले तय करनी है, जब लाइव स्ट्रीमिंग होनी है तो क्या आपसे हम तय नहीं करेंगे कुछ? देखिए मेरी बात है, मेरी बात सुने, अभी ना सहरी का टाइम भी हो रहा है, तो एक काम करते हैं कि आप एक तय कर लें आज और कल आ जाते हैं आराम से, और इसके ऊपर आप बात कर लें जी। अब आप तय कर लें जरा, शरायत तय कर लें, शरायत तय कर लें जी। जी, हयात ईसा का हमारा टॉपिक होगा जी, हयात ईसा का अकीदा, और शमसुद्दीन साहब कल साबित करेंगे, कुरान पाक से साबित करना है, ठीक है जी सर? अच्छा, मुझे ये बताइए, मैंने आपसे, शम्स भाई आपसे पहले मैं हूँ, मेरा ये है कि मैंने टॉपिक दे रहा हूँ ना कि मिर्जा को एक शरीफ इंसान साबित कर दे, यार क्या बातें करते हैं आप मौलवी साहब। ये टॉपिक तो कुरान पाक के मुताबिक हर नबी के ऊपर चलता है, पढ़े कुरान पाक भरा पड़ा इस बात से कि वक्त के अपने नबी के बारे में। ठीक है, हजरत ईसा का भी टॉपिक होगा, लेकिन पहला टॉपिक ये होगा कि क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मोहम्मदी बेगम के चक्कर में बिल्कुल लट्टू होके आशिक मिजाज बन के नहीं घूम रहा था? आप हमें गलत प्रूफ कर दे, खत्म होगी बात। देखिये मेरी बात सुने, ये आप उसी तरह हजरत मिर्जा साहब के बारे में किरदार कुशी कर रहे हैं जिस तरह ईसाई आजू सलम की करते हैं, जिस तरह सेमी सैमसन करता है, सेमी सैमसन भी कई हरकतें करता है, यही गौरव करता है। अच्छा वकार से खास साहब, वकार से खास साहब, मेरे बात आपको ले, वकार भाई आपको जरा ले, पहला टॉपिक ये है कि क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी शरीफ इंसान है, ये आप प्रूव कर दे, दूसरा हजरत टॉपिक भी करेंगे। जी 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 जनाब, ठीक है, ये पहले पहले आप ये, मगर उसके जजेस जो है ना सर, तीन जजेस, एक एक काम करें, क्या नाम वकार भाई, एक किसी ईसाई किसी पादरी को ले ले, एक किसी हिंदू पंडित को ले ले, और एक सिख जो गुरु को ले ले, उनको कहें हमारी गुफ्तगू सुने, और उस गुफ्तगू सुनने के बाद वो फैसला करें कि मिर्जा जो है हम मुसलमानों से छोड़ दें, इन कादियानियों से भी छोड़ दें, एक पंडित, ये मिलकर इंसाफ वाली बात, उनसे इनकी किताबों से, उनकी किताबों से दलाइल जो किताबें लिखी जा रही है उनसे ये साबित कर दें। जी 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 जी, उसमें जी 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 बिल्कुल, पहला टॉपिक कल 10 बजे ये रखते हैं कि क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादरी साहब ये पूरे चक्रों में और आशिक मिजाज नहीं थे, ऐसे चक्कर नहीं था, ये एक हो गया, ठीक है। एक बात फिर मेरी तरफ से भी है, अगर आपने हजरत मिर्जा साहब के ऊपर कोई ऐसा इतराज किया जो कि पहले अंबिया पे भी उसके उनके मुनकरीन ने किया है, उनके मुनकरीन ने भी उसी तरह के, तो आपको लाइव स्ट्रीम पर इस उस नबी का भी इंकार करना पड़ेगा। आए मैदान में मौलवी साहब, ज्यादा से आए मैदान में, ये सब सुने सुने, हम आपकी किताब से दिखाएंगे जो आपकी किताब में लिखा है। अच्छा बकार भाई, कुरान पाक से दिखाऊंगा, आप किताबों से दिखाऊंगा कि पहले या के ऊपर क्या क्या इतराजात हुए, आप अंदाजा लगाएं इनकी ज़हनी हालत का अंदाजा लगाएं, आप अंदाजा लगाएं, ये हक है कि मैं आपको कुरान पाक दिखाऊं, कुराने आप इनकी ज़हनी हालत देखें, मेरे भाई कुरान से आप इनका कुरान से क्या ताल्लुक, अरे भाई इनका कुरान तो पूछता है, मैंने वक्त हम मुसलमानों का है, ना खत्मे नबूवत में आप कुरान से मानते हैं, ना हयात ईसा कुरान से, और हजरत मिर्जा साहब की भी जो किरदार कुशी करना चाहते हैं, मैं कह रहा हूँ कुरान के मुताबिक बात करते हैं, फिर आ जाओ आए मैदान में। ओके, पहला पॉइंट देखें, हाँ जी, पहला पॉइंट ये है, जैसे मिर्जा मसरूर साहब वकार जका से बात नहीं कर सकते, कोई लेवल ऊपर नीचे की बात है, राइट हो गया, अच्छा नहीं, हाँ या ना में जवाब दो। जी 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 बिल्कुल, वकार कहाँ, वकार वकार कहाँ, वो तो हो गया, लेकिन मैं ये पूछ रहा हूँ कि जैसे ये लेवल हो गया,
इस तरह डॉक्टर याया कहां वकार जगह कहां, ये भी हो गया। आप कहते रहे मुझे कोई, मुझे क्या फर्क पड़ता है इससे। और नहीं ना याया साहब, दो लोग नहीं आपको आपके घर में नहीं सुनते, मैंने सुना है। अभी मुझे किसी ने मैसेज किया कि आपका आपकी बीवी आपकी नहीं सुनती, तो मैंने अभी सुनने के बाद मैंने बोला आपकी सुनती है मेरी तो बीवी नहीं है, मेरी तो बीवी नहीं है तो फिर आप बात कर ले भी, आपका बात करना बनता है। मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ भी आपके आपके घर से जो मैसेज आ रहे हैं, जो खानदान से मैसेज आ रहे हैं, अल्लाह माफ करे, लेकिन मैं उसमें जाने जाता, मैं आपको ये कह रहा हूँ। खान साहब झूठ ना बोले, आपने बोल दिया मैसेज दिखा रहा हूँ, आपने बोल दिया मैसेज दिखा रहा हूँ, ठीक है। मैं ये कह रहा हूँ जैसे आप मेरे लेवल पे नहीं है, तो एक काम करें, मेरे पास है 1 मिलियन फॉलोअर, ठीक है, आपके जमात में जिसके 1 मिलियन फॉलोअर हो ना, मेरे लेवल पे हो, उसको बुला लें, हजरत ईसा अलैहि सलाम जो आपका टॉपिक है उस पर बात करेंगे, ठीक है, डन हो गया, डन हो गया। आपने म्यूट किया हुआ है। नहीं, मेरी बात सुनिए, ये तो बहाना वाली बात है ना, देखें खत्म नबूवत का मैंने चैलेंज दिया आपके मौलवी साहब, मैं चैलेंज करता हूं मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहब जो है वो एक, आप तो मुझे बोले मेरे मेरे भाई भाई आप बुलाए हार, ये तो खलीफा है, अंबिया को लोग परखने नहीं छोड़ा मेरे भाई साहब, कुराने पाक पढ़ा करें, मैं आपको कुराने पाक पढ़ा भेज देता हूँ, कुराने पाक पढ़ा करें। आपको कुछ आप मेरे लेवल पे नहीं है, आप मेरे लेवल पे नहीं है, अल्लाह माफ करे जी, मैं आपके आपके लेवल तक डाउन जाना भी नहीं चाहता, इतने फॉलोअर आपके है ही नहीं, आपको मुझे लोग मानते हैं, किसी ने आज आपकी गालियां या वीडियो ऑडियो कह रहे थे, आपको मेरे जितने लोग सुनते नहीं है, फिर भी आपकी औकात से बढ़ के आपको टाइम दे दिया मैंने, आपकी इतनी औकात नहीं है कि आपको इतना टाइम मिले, मेरी क्या औकात है मेरे भाई, बड़े बड़े मौलवी दौड़ गए हैं और देखे मुझे किसको ले गए हैं, ये देखे एक दो तीन तो गिन नहीं सकता रे, मुकाबले में सारे लाख मदद से एक एमडी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कह रहा हूँ कि आपकी एमडी कितने मौलवी आए हैं सामने, मौलवी कोई आया नहीं है, आपको मौका दिया है, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि अगर मैं अभी कुछ मैसेज दिखा दूं तो आपकी पूरी फैमिली का तितर बितर हो जाएगा, लेकिन मैं नहीं करना चाहता, प्लीज अपनी फैमिली को समझाएं, प्लीज अपनी फैमिली को समझाएं कि बकार जका को स्नैपचैट, मैं बता रहा हूँ स्नैपचैट पर आपके खानदान की लड़कियां मैसेज ना करें, मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये देखे प्यारे भाई, ये बकार, ये बकार आपने शुरू किया है, आपने शुरू किया यार, मैं हैरान हो गया, आपकी जुबान देखे कितनी गंदी है, अच्छा मेरी जुबान गंदी हो गई, आपने फैमिली के बारे में बात की, मैंने अच्छा मैसेज के बारे में बात की, मैंने आपके बारे में बात की, मैसेज से बुझाना नहीं चाह रहा, चलो अब मैं दिखा, अच्छा आप कहते हैं मैं दिखा दूं, किस भैया आप जी मर्जी दिखाएं, मैंने मुझे क्या, आप ये कहना चाहते हैं कि भले डिस्कशन में हो कि मेरी मां बहन मर्जी दिखाएं, जो मर्जी दिखाएं जनाब, आज तो आपके मौलवियों को अशर हुआ है अल्लाह के फजल से, रखेंगे याद, ठीक है भाई, अबे भाई औकात नहीं थी कि आपको घर में आपको भी पता है कि आपको क्या हुआ है, अल्लाह अच्छा अल्लाह की कसम अपनी बेगम से पूछे, जब आप घर पे नहीं होते वो कहाँ होती है, मजाक से हटके, मजाक से हटके, मजाक नहीं है इतनी, बिल्कुल मुझे पता है, मुझे पता नहीं है, आप फिक्र ना करें, आप अपने आपको पता है क्या होती है, मुझे पता है क्या होती है, ठीक है आप फिक्र ना करें, उठा के बता रहा हूँ, देखिए ये आप देख ले मेरे प्यारे भाइयों, जब नहीं करना आपने कि आप भाग जाए, नहीं, ये पता क्या होता है,